Good afternoon. We'll get started. Thank you so much for coming in. Thank you so much for coming in on 2 days on what is a public holiday weekend as well. So this is so fantastic to see this turnout. Welcome to the 14th edition of the Archives Public Lecture Series. We're very, very thrilled to have Dr. Shekhar Pathak visit us here from Uttarakhand. It's been a rare treat and been seeing so many students interact with him. And I really wanted to thank Ram Guha for introducing us to him, sort of really making this possible. So my job is to introduce Ram, and he's going to do the much more nuanced task of and much richer task of introducing Dr. Shekhar Pathak. So by way of a quick introduction, as most of you very well know, Ram Guha is a very well-renowned historian and biographer on a variety of topics, starting off with environmental histories, cricket, and most recently, biographies of Mahatma Gandhi. His latest book in 2018, Gandhi, The Years That Changed the World, published by North, was chosen as a notable book of the year by the New York Times and The Economist. I believe it that there's so much more one could say, but this is Dr. Shekhar Pathak's day today. Thanks so much. Thank you, Venkat, and thank you all for coming here. I introduced Shekhar on Wednesday, and there may be, how many here were not here on Wednesday? So, okay, almost half, so I'll have to say a little bit again. Shekhar Pathak is a polymathic historian and activist. I won't say based in Nainital because no one knows where he is on any given day. As you will find from his talk today, he is a ghumakkar, a traveler. He also has burrowed deeply in the archives. He's written some pioneering works of social and political history on the Himalaya. And I talked a little bit on Wednesday in a more personal vein about my relationship with him. On Wednesday, he gave an absolutely breathtaking magisterial panoramic talk about the Himalaya in general, the ecology, the culture, the history, the geomorphology, the wildlife, climate change, and so on. And for those of you who missed that talk, it'll be up on YouTube soon. He spoke continuously for 2 hours, and he was absolutely riveting, as he will be today, without question. Today's talk is much more focused. It's on Uttarakhand, his home state and mine. In 1974, when Shekhar was an MA student in Almora, this is a time of considerable ferment in the hills. The Chipko Andolan had just begun. Shekhar, incidentally, is writing a major history of the Chipko movement, which will appear both in English and in Hindi in the next 2 or 3 years. So he knew the Chipko movement as a participant from the beginning. He was involved in students' agitation. The early 70s, you will, those of you who have read history works will know, was a time of student protests all over India. And this is also a time when the movement for a separate state of Uttarakhand arose. Till that time, Uttarakhand was part of Uttar Pradesh. It was the hill districts of Uttar Pradesh, and as is the case in many parts of the world, when in one political unit there are the plains and the hills, the plains exploit the hills. That is a universal truth of global political economy. Bengal is another case, you know, of the Gorkhaland movement in Bengal. So the Uttarakhand movement was starting. And Shekhar decided as a young student, he'll talk more about the inspiration for that march, with three colleagues. Now, before I go on, for those of you who do not know Uttarakhand, this is, of course, a very sacred space because many of our great rivers come from there, our holy temples and so on. And these, culturally, Uttarakhand was divided in the medieval period into Garhwal towards the west and Kumaon towards the east. So ecologically and in terms of economic and social practices, Garhwalis and Kumaonis are very similar, but they had different medieval kingdoms, somewhat distinct languages, slightly different cultural practices. So Shekhar is from Kumaon. That is, he's a native Kumaoni. I was born in Garhwal, though I'm not a native Garhwali, I was born and raised in Garhwal.
And the two regions have had, you know, obviously they share a great deal because they're both, you know, the land they share, landscape, culture, ecology. They also share the sentiment of being exploited by the plains of Uttar Pradesh. And he and a fellow Kumaoni student, Shamshed Singh Bist, along with two Garhwali students, Kumar Prasoon and Pathak Shekhar, organized a march from the eastern extremity of what is now Uttarakhand, which was then just the hill district of Uttar Pradesh, a village called Askot on the Nepal border, right till Arakot, which is on the Himachal Pradesh border. So it's an extraordinary trek of over several months that he and his three colleagues undertook in the 1970s as young idealistic students want to know their homeland deeper with a view perhaps to finding ways in which Garhwal and Kumaon could come together in the movement for a separate hill state. He repeated that track in 84, 94, 2004, 2014. And she is now merely 68 or 67. I think there'll be another track in 2024. And he'll talk about that. Now, as I said on Wednesday, though Shekhar and I are extremely close, I mean, there is no one in the world outside my family to whom I am as close, professionally and personally, we are very different kinds of animals. I can't even climb a flight of stairs in NCBS. I take the lift. All right. And this is partly because of my temperament, partly because I'm an asthmatic and so on and so forth. So I followed his work. We meet in the archives, we attend talks, we translate each other's work and so on. So I have not been on any of these treks. But I have been, of course, as a native-born Uttarakhandi and as someone who also did research on the Himalaya, been closely following his work, been involved with his work. But I have never done any of these arduous treks. Now, I'll just leave you with two personal anecdotes about me and Shekhar. And then I'll hand over the mic to him. One was, you know, so Shekhar, as I said, is always on the move. And I have a collection of postcards, letters, and now emails that he has written to me over the last 35 years from all the places that those of you who are on Wednesday saw. I mean, he has sent me mails on the way to Kailash, from Nepal, from Arunachal, from Ladakh, with the most vivid descriptions of what he's seeing and experiencing. And of course, I would never get to see those places myself, except through his slides or through his writings. But once it came to me to visit a mountain range he had not been to. And I told him I was going for this seminar in Ecuador, and so I'd be out of touch. This is pre-email days, 1994. I said I was going for about a few weeks, so I'd be out of touch. And he sent back a postcard with one line, Andes Parvat ko Himalaya ka pranam. So I suppose that is one thing I could do, is to carry a message to the Andes on behalf of a great son of the Himalaya. So that's one personal anecdote I'd like to share. The second one has to do with when the state of Uttarakhand was actually formed. So 1974 is the march, the first of many marches. And of course, there are many other people protesting. And the protests carry on through the 80s and 90s. Many women are involved with the protests. There's a famous, notorious incident of police firing on Uttarakhandi protesters in Muzaffarnagar, in which many people die. And finally, 2000, the state is created. Shortly after the state is created, I happened to be in Mussoorie giving a talk. Shekhar lives in Nainital, so this was Mussoorie is here, Nainital is here. And this is pre-Sandfall days. I reached Mussoorie. I checked into my guest house. And I went in search of an ISD booth. I don't think those exist anymore. A call booth. And I went to a call booth on the mall. And I called Shekhar in Nainital. And he picked up the phone and I said, loudly, and I always speak loudly as you know, but then literally my voice carried from one end of Uttarakhand to another. And I said, Shekhar, main apne Pradesh mein hoon. I am in our state. Now, that was said in 2000. In the 20 years that have followed, our politicians have let us down, which is commonly the case with those who are involved in social movements. And the Uttarakhand of that Shekhar and others hope to create has not yet come about. But he himself
is the very embodiment of Uttarakhand. And I say this advisedly, you know, he is not just by me, by anyone who lives in Uttarakhand, who knows of him or his work. The only analogy I could draw is again by invoking myself. I now live in Bangalore, and on my desk there is a bust. That is a kind of moral, professional, literary, political anchor to me as I work. That's the bust of Shivaram Karand. Karnataka is a much bigger state in Uttarakhand. It has arguably a much deeper history. But Shekhar Pathak is to Uttarakhand today what Shivaram Karand was to Karnataka all through his life. Shekhar. Thank you, Ram. Thank you, Venkat. Thank you, Director. आप सबका मैं आभारी हूँ. परसों बहुत रुचि आप लोगों ने ली हिमालय को जानने में, और परसों से अभी तक जो है मैं इतना घिरा हुआ हूँ और यहाँ के यंग स्टूडेंट से इतना सीखने का, इतना जानने का, इतना सवाल झेलने का मौका मिल रहा है. ऐसा बहुत कम होता है. जहाँ जहाँ भी कभी कभी हम जाते हैं ऐसे विश्वविद्यालयों में, संस्थानों में, तो आप समझिए कि कल मैं जरा शहर में निकल गया था, उसके अलावा बिल्कुल कोई न कोई दो दो चार चार पांच पांच स्टूडेंट्स जो हैं बहुत सारे सवाल लेके कि मैं सिक्किम में हूँ, मैं अरुणाचल में कर रही हूँ, मैं वहाँ से हूँ, मैं इस पर कर रही हूँ, और इवन कुछ वेरी फंडामेंटल क्वेश्चंस जिनको जिनके उत्तर देने की काबिलियत हम में नहीं है, मुझ में नहीं है, लेकिन उन सवालों को सुनना मेरे लिए बहुत बड़ी एजुकेशन है, क्योंकि उनको टैकल करने, उनको समझने की कोशिश मैं करूँगा. तो थैंक यू सो मच. यहाँ के सभी लोगों का मैं आभार जताता हूँ. परसों जब हिमालय की बातचीत हम कर रहे थे तो मैंने बताया था कि हिमालय जितना बड़ा है उसको समझने की दिक्कत भी उतनी ही बड़ी है, और बहुत सारे जीवन, बहुत सारी जिंदगियां और बहुत सारे समूह हमको चाहिए जो मिलकर के शायद हिमालय की अपेक्षाकृत अच्छी, जिसको कहेंगे चर्चा, और उसका एक उसका जो मिजाज है उसको लोगों के सामने ला सकते हैं. अभी हम जरा जरा जानते हैं. इतना बड़ा है कि एक जिसको कहेंगे कि एक छोटा स्लाइस या एक छोटा अनुभव जो है हम आपको शेयर करते हैं, बावजूद इसके कि हम 30-40 साल से हिमालय में जाते रहे हैं, लेकिन बहुत ज़्यादा उस पर काम करने की और अलग अलग डिसिप्लिन में हुए कामों को जोड़ने की और उसके बाद हिमालय को जानने की कोशिश होनी चाहिए. आज मेरे लिए दिक्कत जरा कम है क्योंकि हम उत्तराखंड में सिमट रहे हैं, और आज मैं हिमालयन वाइल्डनेस और वहाँ का सौंदर्य और वहाँ की उन पर ज़्यादा नहीं हूँ. आज एक तरीके से जो वहाँ की प्रॉब्लम है और जो हमने चेंज देखा वहाँ, उसको एक तरीके से आपको शेयर करने की मैं कोशिश करने वाला हूँ. राम ने एक तरीके से पूरी आज की जो टॉक है उसकी शुरुआत कर दी है. तो इसका अस्कोट आराकोट अभियान नाम है, जैसा उन्होंने बताया कि अस्कोट नेपाल के बॉर्डर में एक कोने पर है और आराकोट हिमाचल के बॉर्डर में दूसरे कोने पर है, और इनके बीच में उत्तराखंड फैला हुआ है. तकरीबन 50,000 प्लस स्क्वायर किलोमीटर में फैला हुआ छोटा सा, 1,10,00,000 की पॉपुलेशन अभी होने वाली होगी. पूरब में नेपाल है, उत्तर में पश्चिमी तिब्बत है, और पश्चिम में हिमाचल प्रदेश है, दक्षिण में हमारा पुराना स्टेट उत्तर प्रदेश है, और करीबन 13 जिलों में बटा हुआ है. 2 कमिश्नरियाँ हैं और बहुत तरीके के रेंजेज उसमें हैं. सबसे पहले तो इंडो-गंगेटिक प्लेन का उत्तरी फ्रिंज आता है, फिर तराई का इलाका आता है, फिर भाबर और दून का इलाका आता है, और फिर आउटर हिमालय, हायर हिमालय के बाद ट्रांस हिमालय तक हम चले जाते हैं. जो मेन हायर हिमालय है उसके बाद भी हमारे पास एक दो वैलीज वहाँ आती हैं जिनको हम ट्रांस हिमालय कहते हैं, जो फिर तिब्बत में मर्ज हो जाती हैं और तिब्बत का जो प्लेट्यू है वहाँ से शुरू हो जाता है.
तो उस अर्थ में वो हिमाचल से जरा भिन्न है, सिक्किम से जरा भिन्न है, बल्कि नेपाल से हमारा मिजाज ज्यादा मिलता है अगर ज्योग्राफिकल इलाकों के लिहाज से अगर देखने की कोशिश करें। मैं वहां से शुरू करता हूं कि जब 74 में हम लोग पढ़ रहे थे, हम लोग एमए के विद्यार्थी थे, मैं अल्मोड़ा कॉलेज में पढ़ता था, तो हम लोग गांव से निकले हुए थे और आजकल की जैसे आप जैसे हम ब्रिलियंट विद्यार्थी नहीं हुआ करते थे, आप लोगों के आजकल तो हाथ में भी नॉलेज होती है, टेलीफोन खुलता है तो उससे भी कुछ चीज आ जाती है। हम लोग जरा पुराने किस्म के थे, हमारे गांव में तो 7वें दिन डेली अखबार पहुंचता था नब्बाल टाइम्स, तब भी 7 दिन बाद भी उसकी खबर बहुत अच्छी लगती थी, लोग उसको पढ़ते थे। 74 में हम लोग पिंडारी ग्लेशियर गए तो पहली बार मुझे पता चला कि मेरे गांव के अलावा और गांव भी हैं और दे आर मच मोर रिमोटर विलेजेज, पहली बार लगा, क्योंकि हम लोग फिर भी मेन रूट के गांव में से थे। पिंडारी से लौट के आए तो मैंने एक छोटा सा लेख, एक शक्ति अखबार निकलता है वहां, उसमें लिखा। उन दिनों हम लोगों के अल्मोड़े में बहुत तरीके की प्रतिभाएं आती थी, तो अल्मोड़ा में एक डॉक्टर बोशीसेन हुआ करते थे, हु वाज आल्सो ए बायोलॉजिस्ट बॉटनिस्ट, और उन्होंने एक विवेकानंद लेबोरेटरी की स्थापना की, उनकी पत्नी अमेरिका की थी, राम शी वॉज एडिटिंग वंस अपॉन ए टाइम एशिया मैगजीन फ्रॉम न्यूयॉर्क, और वो इमर्सन की पोती थी, ये भी मैं बताना चाहता हूँ। लेकिन उसकी मोहब्बत जो है एक बंगाली से हुई और फाइनली दे सेटल्ड इन अल्मोड़ा, और अल्मोड़ा में हमारे कॉलेज के बगल में वो रहते थे और हम लोगों की अच्छी उनसे दोस्ती थी। हमारी मुश्किल सी अंग्रेजी किताबें कैसी पढ़ें, उन्होंने एक किताब हमको दी, हर्बर्ट मार्कूस की किताब थी वो, उसका नाम था वन डायमेंशनल मैन। हम लोग फादर कामिल बुल्के की जो हिंदी अंग्रेजी डिक्शनरी है उसका इस्तेमाल करते हुए अंग्रेजी को समझने की कोशिश करते थे। उस किताब को पढ़ा और कुछ कोटेशन उसके अंडरलाइन वगैरह वगैरह किए, और उस शक्ति वाले लेख में मैंने एक उसका कोट किया कि कार्ल मार्क्स को भी ये पता नहीं होगा कि एक समय ऐसा आएगा जब हम टेक्नोलॉजी के गुलाम हो जाएंगे और हमारे पास कोई वाइल्डनेस स्पेस नहीं होगी, घट जाएगी वगैरह, इस तरीके का कुछ था। आई कोटेड दैट पैसेज इन माई आर्टिकल, वो छोटा लोकल अखबार था। सुंदरलाल बहुगुणा जी जो हमारे यहाँ के एक एक्टिविस्ट रहे हैं, सर्वोदय वर्कर रहे हैं, अब नाउ ही इज 92, चंडी प्रसाद जी से 3-4 साल बड़े हैं वो, उन्होंने वो लेख पढ़ा, वो अपने 120 दिन की यात्रा में थे, और लेख को पढ़ने के बाद उन्होंने कहा कि ये बदमाश कौन होगा जिसने हर्बर्ट मार्क उसको कोट कर रखा है, और वो हमारी ढूंढ में हमारे गांव चले गए पिथौरागढ़ से। वहां गांव गए तो उन्होंने कहा नहीं वो तो अल्मोड़ा में है और आजकल इम्तहान की तैयारी कर रहा होगा। वो अल्मोड़ा में पहुंचे तो उन्होंने कुंवर प्रसून और प्रताप शिखर को बुला लिया, और शमशेर और हम ऑलरेडी अल्मोड़ा में थे, और अल्मोड़ा में हम लोगों की बात हुई, और ही गेव द वेरी आइडिया कि क्यों नहीं गर्मी में तुम लोग यात्राओं में जाते हो। वो सर्वोदय के कार्यकर्ता थे और उनकी मन में ये इच्छा रही होगी कि हम लोग भी इस तरीके का सोशल एक्टिविज्म, क्योंकि कुंवर प्रसून और प्रताप शिखर उनके स्टूडेंट थे ऑलरेडी, और वो टिहरी से और श्रीनगर से पढ़े थे। मैं और शमशेर जरा सर्वोदयी संस्कारों में पले बड़े नहीं थे, और जैसे यंग लोगों में होते हैं बहुत तरीके के सवाल आते थे मन में, बट वी डिसाइडेड कि हम अगली गर्मियों में अस्कोट अराकोट करेंगे। अस्कोट का तो मुझे पता था क्योंकि हमारे गांव से बहुत ज़्यादा दूर नहीं था, अराकोट के बारे में बिल्कुल पता नहीं था। तो सुंदर जैसे सोशल वर्कर्स में होता है ना कि वो एक बहुत तरीके की इनोवेटिव पावर होती है उनमें, तो उन्होंने कहा देखो इस कोने में अस्कोट है, वहाँ अराकोट है, और उस बीच उन्होंने तकरीबन 650-700 किलोमीटर की दूरी हमें बखान की थी, और एक टेंटेटिव रूट बनाया था जिसमें वो ट्रेवल किए हुए थे कुछ पार्टली एज ए भूदान एक्टिविस्ट, और बाद में अपनी 120 दिन की यात्रा में। गर्मियों में हम शुरू हो गए लेकिन हमारे इम्तहान शुरू नहीं हुए थे। हम आगरा यूनिवर्सिटी की आखिरी बैच के विद्यार्थी थे और कुमाऊं विश्वविद्यालय की पहली बैच के थे, तो हम फंसे हुए थे इम्तहानों के बीच में। ये उस समय की बात है जिस समय उत्तर प्रदेश में बहुत बड़ा रिवेलियन पीएससी का हुआ था, और जयप्रकाश नारायण का आंदोलन वाज बिहार, गुजरात से बिहार जाके उत्तर प्रदेश की ओर आने वाला था, पॉलिटिकल चेंज ओवर हो रहा था, कमलापति त्रिपाठी के बाद हेमंत बगुण आ रहे थे, ऐसे बड़ा क्रिटिकल जंक्शन था। यूनिवर्सिटीज एक एक दो दो साल एक एक दो दो सेशन पीछे चल रहे थे। हम यात्रा शुरू कराए लेकिन बीच में इम्तहान देने के लिए आना पड़ा, जिनके इम्तहान हो गए थे दे कंटिन्यूड, और बीच में करीबन 12-14 दिन मिस करके फिर हम चमोली जिले में फिर ज्वाइन कर दे, फिर वी कंटिन्यू टिल द एंड, और इस यात्रा ने हम लोगों को बिल्कुल बदल दिया। हमारी बदतमीजी सब चली गई और हमको पहली बार लगा कि पूरी दुनिया तो वैसी पड़ी है, हम लोग तो कुछ जानते नहीं है, अपने इलाके के गांव के बारे में नहीं जानते, फ्लोरा फौना नहीं जानते, टेरेन नहीं जानते हैं, ज्योमोर्फोलॉजी नहीं जानते हैं, मोरेन नहीं जानते हैं, ग्लेशियर नहीं जानते हैं, पिलग्रिम सेंटर्स नहीं जानते हैं, इंडो टिबेट ट्रेड के रूट नहीं जानते हैं, ट्राइब्स को नहीं जानते हैं आदि आदि।
और इस तरीके से वो यात्रा एक बहुत महत्वपूर्ण हमारे जीवन के लिए बन गई और हम सब उससे एक तरीके से जैसे मैं एक कभी एक किसी बातचीत में कह रहा था कि यात्राएं हमें इस अर्थ में बड़ा करती हैं कि वो हमें हमारे छोटे होने का भान देती है। वी आर हम कितने स्मॉल हैं इसका अनुभव यात्राएं हमें देती। जैसे पिंडारी से जब हम लौट के आए थे हमने कहा अरे हम तो फतह करके आ गए, लेकिन अस्कोट अराकोट से जब हम आए हमने कहा अरे अभी तो ऐसी बहुत यात्राएं करनी है। तो यात्राएं कैसे आपको हम्बल बनाती हैं, कैसे आपको विनम्र बनाती हैं और आपको जरा सी भूख भी पैदा करती हैं कि और जानो और समझो। और ये अस्कोट अराकोट की यात्रा नहीं, फिर पूरे हिमालय की यात्राओं की दिशा में हम लोगों को धकेला और फिर हम आगे यात्राएं करते रहे और हमारे बहुत सारे साथी उस प्रक्रिया को आगे बढ़ाते रहे। जब हम अराकोट में अपनी यात्रा को समाप्त करके लौटे तो हम बहुत इंटीमेट फ्रेंड थे, हालांकि कुंवर प्रसून और प्रताप सिंह शमशेर और हमारे जो मतभेद थे अपनी जगह पर थे। कुंवर प्रसून कहता था कि मैं तो अहिंसक चप्पल ही पहनूंगा मैं और चप्पल अहिंसक चप्पल समझते हैं ना, जो जानवर नेचुरली मरता है उसका चमड़ा स्किन करने के बाद जो वो बनता है उसी को मैं पहनूंगा। यात्रा पूरी करने के बाद हम आए और उसी साल हमारा फिर एमए का रिजल्ट आया। उन दिनों एमए में अगर कोई ठीक से पास हो गया, फर्स्ट डिवीजन पास हो गया, उसको नौकरी मिल जाती थी। ऐसे नहीं सताया जाता था कि 35-40 साल का हो गया तब यूनिवर्सिटी में पढ़ाने आ रहा है। तो हम लोग 20-22 साल ऐसे में 20-22-24 साल में यूनिवर्सिटी में वो गवर्नमेंट कॉलेज में उसमें लेक्चर हो गए थे। यूनिवर्सिटी अभी बनी नहीं थी, बन रही थी। जो शमशेर थे वो एक्टिविस्ट बने रहे, कुंवर प्रसून प्रताप शेखर एक्टिविस्ट बने रहे, आजन में एक्टिविस्ट बने रहे वो। और इस तरीके से फिर चीज़ें चलती रहीं और मैं जॉब में आने के बाद भी यात्राओं में जाता रहा। 82-83 के बाद ख्याल आया अरे अब 10 साल होने जा रहे हैं। सर्वोदय की यात्राएं एक बार हो जाती थी तो उस रूट पर दोबारा नहीं जाते थे, जैसे पॉलिटिकल लीडर्स का होता है। कभी कभी हमारी जो बड़ी मूवमेंट की यात्राएं चलती हैं एक बार चले गए फिर दोबारा उसको रिपीट करने के नहीं आते। इवन चेगुवारा को भी दोबारा अपनी मोटरसाइकिल डायरी लिखने का मौका नहीं मिला। माओसेतुंग ने भी एक ही बार यात्रा की, लेकिन हमारे कुछ नसीब में ऐसा था कि हमको रिपीट करने का मौका मिला। 84 में हमने बहुत प्लैंड तरीके से, बहुत नियोजित तरीके से अस्कोट अराकोट यात्रा को बनाया, तैयार किया और आगे गए। और उसके बाद 2014 में हमने यात्राओं को बहुत अच्छे तरीके से किया। और जब पिछली यात्रा हमने की तो 40 साल एक तरीके से निकल गए। और इन 40 सालों में किस तरीके का परिवर्तन हुआ, इसमें है अपने लोगों को तुम जानो, अपने गांवों को पहचानो, ये उसका एक स्लोगन था, वो चलता रहा। ये वो चार लोग हैं, इनके नाम आप देखेंगे। मैं एक मिनट की वो दरखास्त मांगता हूँ, जरा सी मेरे गली में हो रहा है, मैं वो करके आता हूँ। ये चार हैं, ये चार के चार दिवंगत हो गए हैं। ये कुंवर प्रसून हैं, ये प्रताप शिखर हैं, ये कमल जोशी हैं, ये शमशेर बिष्ट हैं। कुंवर प्रसून ने फर्स्ट यात्रा और 2004 की यात्रा में पूरी हिस्सेदारी की थी, पहली यात्रा में तो ही वॉज द वर्चुअल लीडर। प्रताप शिखर बाद में बीमार रहने लगे लेकिन सोशल एक्टिविस्ट रहे और उन्होंने 1994 की यात्रा में भी अपने फिर बेटे को भेजा, फिर उसके बेटे ने उस यात्राओं को शुरू किया। कमल जोशी ने तीन यात्राएं की और वो राम के जो इनका ग्रुप था, एक ग्रुप बनाया था ना, इसको पता नहीं होगा, एसोसिएशन ऑफ अस्थमा पेशेंट्स आप तो उसका ये बहुत बड़ा मेंबर था। और दमे के बावजूद ही क्रॉस्ड ओवर 17,000-18,000 फिर सिलेबल, दुर्भाग्य से प्रज्ञाशाली हमारे बीच से चला गया। और शमशेर की अभी हाल में डेथ हुई है, इनको आप सलाम कीजिए, मैं एक मिनट में आता हूँ।
इस अनुशासनहीनता के लिए मैं माफी चाहता हूं। तो ये चारों लोग बहुत ही गहरे लोग थे और इन्होंने अपना पूरा जीवन हिमालय को समझने और बहुत क्रिटिकली उसको देखने की कोशिश की। कमल जोशी बहुत ही मशहूर फोटोग्राफर बना और उसने बहुत सारे इलाके हिमालय के बहुत अच्छे तरीके से कवर किए और वो बहुत अच्छी फोटोग्राफी करता था। हम लोग तो वैसे तो हिमालय में कोई भी क्लिक कर देगा अच्छी ही फोटो आएगी, लेकिन जो एक प्रोफेशनल फोटोग्राफी है वो उसने की। मेरे को नैनसिंह सिंह रावत की डायरी को फाइनलाइज करने में उसने योगदान दिया और बहुत सारे, लेकिन चले गए लोग। शमशेर ने पूरी जिंदगी कोई नौकरी नहीं की, लगातार एक्टिविस्ट बने रहे। तो इनको मैं आपके इस संस्थान में, इन लोगों को मैं ये टॉक आप लोगों को तो करता ही हूं, इनकी याद को भी मैं समर्पित करता हूं। ये वो रूट है जिसमें हम चलते हैं। मैं इसको बहुत ब्रीफली आपको बताने की कोशिश करता हूं। ये आराकोट है। मैंने जैसे बताया था कि 84 में हम लोगों ने पूरी यात्रा को रीइन्वेंट किया और हमने कहा था कि जब जा रहे हैं तो बहुत सिस्टमेटिक तरीके से पूरे डॉक्यूमेंटेशन होना चाहिए। हमने एक फॉर्मेट भी बनाया, हर गांव की एक तरीके से बायोग्राफी एक हम तैयार कर लेते थे, लेकिन उसको हमारे रिसर्च स्कॉलर की तरह नहीं भरते थे कि बैठे और किसी को पकड़ लिया, बल्कि जब लोगों से बात होती थी तो उनसे जो आंसर आते थे फिर वो पीछे हमारे साथी उसको भरते थे। कभी कभी ये होता था पूरे गाँव में जब बात करते थे वो बहुत सारी चीज़ें शेयर नहीं करते थे, फिर जब हमारे साथ की महिलाओं के बीच में बात करती थी बहुत सारी ऐसी बातें जिसको मेल्स नहीं बता रहे थे महिलाएं बताती थी, लेकिन अल्टीमेट तब होता था जब आप बच्चों के बीच जाते थे और बच्चे वो सब बता देते थे जिसको कोई और नहीं बताता था। तो इस तरीके से लेयर्स ऑफ सोशियोलॉजिकल इन्फॉर्मेशन फ्रॉम एवरी विलेज वॉज कलेक्टेड बाय अस। फिर बहुत सारे और एस्पेक्ट होते थे जिनकी अभी चर्चा करने का मौका नहीं है, जैसे कि फोकलोर, जैसे कि फोक गॉड्स, जैसे कि एग्रीरियन डाइवर्सिटी, जैसे कि स्थानीय यात्राएं, जैसे कि कास्ट सिस्टम, जैसे कि महिलाओं की स्थिति, जैसे कि बहुविवाह, जैसे कि गांव में परित्यक्ताएं होती हैं कि शादी हुई फिर अपने हस्बैंड को छोड़ के इस गांव में आ गई, कोई और हादसा हो गया, जैसे कि वॉर विडोज, जैसे कि वॉर हीरोज, जैसे कि फ्रीडम फाइटर्स, सो मैनी, मतलब वो इन्फॉर्मेशन की एक तरीके से खान होती थी और फिर वो कंपेटिटिव हो जाती थी क्योंकि 10 साल बाद जब उसको करते थे तो कोई दिवंगत हो गया मिलता था, कोई नया बन गया होता था। कुछ लोग ऐसे भी हैं जिनको हमने चारों यात्राओं में देखा, यानी कि एक को यंग देखा हमने और 2014 में हमने उसको बूढ़ा पाया, सफेद बालों वाला, और अपने नाती को अपने साथ लिए हुए। तो आप सोशल चेंज को किस किस तरीके से देख सकते हैं उसका वो नमूना था। तो ये रूट जो मैं बता रहा हूं ये 74 में तकरीबन 700 किलोमीटर इसकी दूरी रही होगी क्योंकि बहुत सारे इलाके उसमें कवर नहीं थे। 84 में हमने जब उसको रीइन्वेंट किया तो हमने, ये अस्कोट है और ये आराकोट है, तो हमने सबसे पहले ये पांगू से लेके अस्कोट तक का नया इलाका करीबन 200 किलोमीटर का ये इसमें जोड़ा, ताकि जो ट्राइबल इलाका है भोटिया लोगों का, कैलाश मानसरोवर का रास्ता है, पुराना ट्रेड रूट है, और बनराजी एक बड़ी रेयर ट्राइब है वहाँ की, एबोरिजिन्स हैं वहाँ के जिनकी पॉपुलेशन बहुत कम है, उनको भी हम इसमें कवर कर लेंगे। तो वहां से जब हम यहां तक पहुंचते हैं, ये काली नदी के किनारे किनारे, ये नेपाल का बॉर्डर है, यहां से फिर हम अस्कोट जाते हैं जहां से हमने 74 की यात्रा की थी, फिर पूरी यात्राएं पांगू से अस्कोट से होते हुए आराकोट तक गई। अस्कोट से फिर हम गोरी नदी के, अब हम यहां काली नदी के किनारे हैं, यहां धोरी नदी को छोड़ के आ रहे हैं, यहीं पर एक हाइडल प्रोजेक्ट पिछली बार जो है खत्म हुआ था, कल मैंने उसकी फोटो दिखाई थी, आज भी दिखाऊंगा। अस्कोट से फिर हम ये गोरी नदी जो मीलम ग्लेशियर से आती है पंडित नैन सिंह रावत के गांव से, उसके अलोंग हम यहाँ मुनस्यारी तक जाते हैं, जो मुनस्यारी वन ऑफ द मोस्ट ब्यूटीफुल इलाका, जो लोग आप बायोडाइवर्सिटी पर या किसी भी जियोलॉजी पर या किसी और पर काम करते हैं तो ये इलाके बड़े मशहूर हैं, यानी कि यूरोप से भी जो लोग आए तो उनकी पहली स्टडी जी हेमगेंसिर की पूरी स्टडी जो है इसी इलाके से समर्पित है। एसडी पंत की स्टडी इसी इलाके पर है, जो हिमालयन ट्रेडर्स वाली किताब हमारे वो एक स्कॉलर ने लिखी थी एंथ्रोपोलॉजिस्ट ने, वो भी उसके पल्ली तरफ नेपाल के इलाके से ताल्लुक रखती है। मुनस्यारी में पहुंचने के बाद हम धीरे धीरे आगे बढ़ते हैं, तो अब ये गोरी नदी की घाटी बंद हो जाती है, यहाँ से जो ईस्टर्न रामगंगा है वो आ जाती है और इसमें हम आगे बढ़ते हैं। फिर अब ये मान के चलिए, अभी मैं एक ग्राफ दिखाऊंगा, एक वैली है फिर आप एक टॉप में जा रहे हैं, फिर आप एक वैली आ रही है, फिर टॉप आ रहे हैं, फिर नीचे आ रहे हैं, फिर ऊपर आ रहे हैं, उनकी अभी संख्या आपको पता चलेगी। तो मैं सिर्फ अभी आपको ये बता दे रहा हूँ कि ये कहाँ कहाँ से हम रूट में जा रहे हैं। तो यहाँ पर हमारी रामगंगा की घाटी खत्म हो गई है और यहाँ हम
सरयू की घाटी में आ गए हैं। अब हम बागेश्वर जिले में पहुंच गए जो पुराना अर्स्टवाइल अल्मोड़ा जिला था। उससे जरा सी आगे बढ़े तो सरयू के कैचमेंट से हम पिंडर के कैचमेंट में हो गए। अब पिंडर वो नदी है विच इज फ्लोइंग वेस्टवर्ड्स और कॉन्फ्रेंसिंग विथ अलकनंदा देन मेकिंग द मेन गंगा, और जो इधर की नदियां हैं दे आर गोइंग टू कॉन्फ्रेंस विथ काली रिवर विच बिकम शारदा एंड लेटर ऑन लालू प्रसाद यादव के बिहार में वह जो है गंगा से मिलती है। यहां से जब हम आगे बढ़ते हैं तो अब पिंडर नदी की घाटी में आ गए और बागेश्वर जिला खत्म हो गया और धीरे धीरे हम एक ऐसे रूट में आ गए विच इज नोन एज कर्जन रूट। 1903 में लॉर्ड कर्जन के लिए एक स्पेशल रास्ता बना था नैनीताल से लेकर ढाक तपोवन तक। कहानी यह है कि उसको जंगली जो वो होते हैं क्या बोलते हैं मधुमक्खियों ने उस पर झपट गई और उसको काट दिया, उसको जला दिया, और उसी गुस्से में शायद उसने एक और लासा पर हमला किया और दूसरा बंगाल का विभाजन किया। ये तो मजाक में कहता हूँ लेकिन हुआ ऐसा हादसा, और वो अपने पूरे रूट को पार नहीं कर पाया। और लेकिन उसने वर्णन किया है, उसके जो डॉक्यूमेंट मिलते हैं आर्काइव में उसमें वो लिखता है कि आई एम अवे फ्रॉम टेलीफोन एंड फलाना ये वो दफ्तर, और मैं दुनिया के सबसे सुंदर इलाके में आई एम ट्रेवलिंग इन द मोस्ट ब्यूटीफुल एरिया। और फिर उसमें वो भी लिखता है कि अगर चिड़िया उड़ के जाए तो हार्डली 5 किलोमीटर 7 किलोमीटर पर हिमालय की सबसे बेहतरीन पीक्स हाइस्ट पीक्स इंक्लूडिंग नंदा देवी मेरे सामने। इस तरीके का वर्णन उसका बहुत खूबसूरत है जो नेशनल आर्काइव में मौजूद है। तो उस रूट को भी हम करते हैं, तो वो भी एक हमारी स्टडी थी क्योंकि पिलग्रिम रूट भी इसमें आते हैं। वहां से आगे बढ़ते बढ़ते हम यहाँ बुग्यालों के इलाके में जाते हैं। अब हम पिंडर से पिंडर की ट्रिब्यूटरी केल नदी के इलाके में आ गए, कर्जन रूट को पार करते करते ढाक तपोवन पहुंच गए, और ढाक तपोवन से हम पहुंच गए पूरा का पूरा रेणी जो चिपको का गांव है जहां अब धौली नदी आ रही है। धौली वेस्ट वहां पिथौरागढ़ जिले में धौली ईस्ट नदी थी, यहां धौली वेस्ट नदी है। ये वो नदी है जो बद्रीनाथ से आने वाली विष्णु गंगा में मिलने के बाद अलकनंदा बनती है। अलकनंदा फिर 5 प्रयागों को बना करके विष्णु प्रयाग नंद प्रयाग कर्ण प्रयाग रुद्र प्रयाग बना करके देव प्रयाग में आती है, और देव प्रयाग में अलकनंदा और भागीरथी मिलकर के गंगा को बनाते हैं जिसको आप हरिद्वार में देखते हैं। और फिर एकदम से हम लोग क्या करते हैं, हम आदमी लोग कि 90% पानी जो गंगा का है वो अपर गंजिस कैनाल में डाल देते हैं और गंगा बेचारी फिर उदास होके बहने लगती है, फिर आगे जाके कुछ पानी जमा हो जाता है फिर आगे को आती है। यहां से हम चमोली में आते हैं, ये चिपको का इलाका है। फिर हम इस अलकनंदा से आगे जाके फिर अलकनंदा की एक सहायक नदी है मंदाकिनी उसमें आते हैं, तुंगनाथ जाते हैं, मंडल जाते हैं जो चिपको का बड़ा केंद्र रहा है। फिर वहां से होते हुए आगे मंदाकिनी नदी में फाटा जाते हैं, रामपुर जाते हैं, केदारनाथ जाते हैं, लौटते हैं, फिर ये पवाली बुग्याल पार करते करते हमारा चमोली के बाद रुद्रप्रयाग जिला समाप्त होकर टिहरी जिला आ जाता है। टिहरी के अंतर्वर्ती इलाके में बूढ़ा केदार से होते होते हम लोग फिर उत्तरकाशी जिले में आते हैं। पहले भागीरथी नदी आती है, यहाँ विलंगना होती है, यहाँ भागीरथी होती है, फिर जमुना आती है, फिर टॉन्स आती है, टॉन्स की ट्रिब्यूटरी आती है, फाइनली पब्बर नदी आती है, और हिमाचल की तरफ से यहाँ पर हमारी यात्रा खत्म होगी। तो इस रूट से आपको ये अंदाज आ जाएगा, छोटी घाटी है लेकिन उसमें बहुत सारे गाँव आ रहे हैं, बहुत सारे इलाके आ रहे हैं और बहुत फॉरेस्ट टाइप्स आ रहे हैं। हमारे 2004 की यात्रा में एक अमेरिकन साथी हमारे साथ आए जिनका नाम था डेन जेंसन, तो उन्होंने पहली बार जीपीएस का प्रयोग किया। हम लोगों को न तो मीलों में रुचि थी कि कितने मील हुए, लेकिन लोगों ने कहा भाई पता तो होना चाहिए कितना चले हम नहीं, तो उन्होंने जीपीएस लगाया था और 3-4 लोगों को लगाया था, तो तब पता चला हमें कि हमारे टोटल रूट की जो लेंथ है दैट वाज 1150 किलोमीटर, समटाइम इट मे बी मोर देन दैट, कुछ और होगा क्योंकि बीच में बहुत जगह रूट हमारा बदला भी, बड़ा ग्रुप हो गया तो हमने डाइवर्ट कर दिया तो वो इंक्लूड नहीं किया है, लेकिन मेन रूट में 1150 किलोमीटर हमारे यहाँ बनते हैं। बहुत जगह जीपीएस ने काम नहीं किया, जो आपको ब्लैंक के एरिया दिख रहे हैं वहाँ हम गौर में थे तो जीपीएस बेचारा कमजोर निकला और उस तक रिकॉर्डिंग नहीं जा पाई, लेकिन इससे आपको पता चलता है कि ऐसे ऐसे हम हाईएस्ट पीक जो हैं पार कर रहे हैं। ये कुंवारी पास का हाईएस्ट पीक है, ये शंभू बुग्याल का है, ये इसके बगल में आली बुग्याल के ऊपर का है, ये पवाली कांठा का है, ये फिर उधर के कुछ बुग्याल हैं, और फिर उधर की तरफ कम होता चला गया, ये जमुना और गंगा के बीच का है, इधर पकड़ा नहीं इसने या तो मौसम गड़बड़ थी, और फिर यहाँ आराकोट में कहीं ये खत्म हो गया। यहाँ पर एक जो है उत्तरकाशी में टॉन्स और जमुना के बीच का आता है, तो हाईएस्ट पॉइंट करीबन 16-18 हजार तक रहे होंगे जब बुग्यालों में हम गए। तो ये इस ग्रेप से अंदाज आता है कि किस तरीके के अप्स एंड डाउन्स पूरी यात्रा में होते हैं। कुछ चीजें इसकी बतानी अच्छी लाजमी होंगी कि 74 में पहली बार यात्रा हुई और फिर ये फिफ्थ है 2014 में थी, और फिर 84 94 2004 में यात्रा हुई 10-10 साल में।
और 2014 की जो यात्रा थी वह 21st सेंचुरी की दूसरी यात्रा थी और उत्तराखंड राज्य बनने के बाद की दो यात्राओं में से दूसरी थी। उसके बाद जो पार्टिसिपेंट्स ने 1150 किलोमीटर तय किए मैंने बता दिया। जो टोटल अगर क्षेत्र को देखें तो 350 गांव से हम लोग गुजरते हैं इन 45-46 दिनों में, और आज जो नए उत्तराखंड राज्य में 25 विधानसभा क्षेत्र बन गए हैं वो, और 7 डिस्ट्रिक्ट हैं, 7 डिस्ट्रिक्टों में है वो फैला हुआ इलाका, और करीबन 40 डेवलपमेंटल ब्लॉक से हम गुजरते हैं। और ये जो रूट हमने मेन वाला चुना है वो दरअसल वो वाला इलाका है जो सबसे रिमोट है एक तरीके से, और हाई वोटलैंड से नीचे है, और बीच का जो पहाड़ जिसको हम एक तरीके से मिड पार्ट ऑफ हिमालयाज बोलते हैं उसके उत्तर का इलाका है। तो वह एक पूरे डेवलपमेंट के उसको नापने का ठीक पैमाना हो सकता है, क्योंकि रिमोटनेस के लिहाज से, कठिनाई के लिहाज से, जियोमॉर्फोलॉजी के लिहाज से, टेक्टोनिक्स के लिहाज से वो सबसे सेंसिटिव इलाका है। आज एक और रोचक बात है जो आप लोगों के मन में एक तरीके से रहनी चाहिए वो ये है कि ये 74, 84, 94, 2004 ये बड़े क्रूशियल ईयर्स थे हमारे लोकल हिस्ट्री के। 74 में जब हम यात्रा में जा रहे थे तो चिपको आंदोलन का मैसेज लेके जा रहे थे, तो हमारे लिए भी वो ग्रेट लर्निंग थी और हमारे समाज के लिए भी ग्रेट लर्निंग थी। और हम लोगों ने पहली बार चिपको आंदोलन के जो अलग अलग एक्सप्रेशन थे उनके उनके पार्टिसिपेंट्स को अलग अलग जगहों पर देखा। उनमें आपस में मुलाकात नहीं थी, उत्तरकाशी के कमलाराम नोटियाल गोपेश्वर के चंडी प्रसाद भट्टी से उस तरीके से परिचित नहीं थे, और अल्मोड़े के जो हमारे विपिन त्रिपाठी थे वो चंडी प्रसाद भट्ट को नहीं जानते थे, और हम लोग एक तरीके से उसमें एक कनेक्टिंग लिंक बने। और हर एक से मुलाकात के बाद हम लोगों को लगा कि तो एक देशी बात के लिए लड़ रहे हैं। तो 74 इस अर्थ में बड़ा क्रूशियल था। 84 इस अर्थ में क्रूशियल था कि 84 में नशा नहीं रोजगार दो आंदोलन चला हुआ था, एल्कोहलिज्म के खिलाफ बहुत बड़ा आंदोलन चला था, तो उसका मैसेज एक तरीके से इस यात्रा के माध्यम से गया। फिर 94 में स्टेटहुड के लिए बहुत बड़ा आंदोलन चला हुआ था, तो हमने सिरदेव सुमन का एक पोस्टर बनाया हुआ था, तो अनेक लोगों को यह लगा कि इनको पहले से इंट्यूशन हो गया था कि इस बार राज्य बनने वाला था। ऐसा कुछ भी नहीं था, हम लोग ऐसे एक्सपेरिमेंट करते रहते थे। और सिरदेव सुमन एक बहुत बड़े फ्रीडम फाइटर थे टिहरी रियासत के, ही फास्टेड फॉर 84 डेज मैक्सविनी की तरह, या सरदार वो जो जिन्होंने चंडीगढ़ के लिए भूख हड़ताल की थी उनकी तरह बहुत लंबा उनका भूख हड़ताल रहा, और 84 डेज के बाद उनकी टिहरी की जेल में डेथ हो गई। उनके हाथों में जो हथकड़ियां लगाई गई थी आज भी वो नई टिहरी की जेल में रखे हुए हैं, और उनका बड़ा योगदान था। तो उनके एक स्टेटमेंट को लेकर हमने पोस्टर निकाला था, और लोगों को लगा कि ये राज्य की उद्घोषणा हो गई, लेकिन राज्य के कारण कारक और रहे, जो ओबीसी रिजर्वेशन था वो उसका कारक रहा, और बहुत सारे फ्रस्ट्रेशन समाज के थे, और यूपी का पूरा बिहेवियर था वो उत्तराखंड के लिए नहीं, वो आपके रोहिल वहाँ आपके बुंदेलखंड के लिए भी उतना ही खराब था जितना उत्तराखंड के लिए था, लेकिन उत्तराखंड की चर्चाएं ज़्यादा हो जाती थी। तो 94 में ये आंदोलन चल रहा था, 2004 में भी एजिटेशन चल रहा था जो नई कैपिटल गैरसैंड में बने उसके लिए चल रहा था। तो कुछ संयोग ये रहा कि ये जो हर यात्रा का जो साल था डिकेडल यात्रा का, उसके साथ कोई ना कोई बहुत बड़ी सोशल मूवमेंट की इवेंट या प्रोसेस जो है उसके साथ इको करती थी, उसके साथ साथ आती थी, तो वो भी एक हमारी अंडरस्टैंडिंग को बनाने में मदद करता था। अब 36 रिवर वैलीज हम उत्तराखंड की पार करते हैं, इसमें कोई छोटी मोटी रिवर बीच में छूट भी गई होंगी, तो 36 मेजर रिवर, जो तीन बड़े रिवर सिस्टम है उत्तराखंड के, एक तो टॉन्स जमुना, दूसरा अलकनंदा भागीरथी, और तीसरा कालीगोरी सरयू, इनकी बहुत सारी ट्रिब्यूटरीज मिला करके हम 36 नदियों को पार करते हुए गए। 16 बुग्याल यानी कि जो अल्पाइन पास्चर जिनको कहते हैं, जो मेडिसिनल हर्ब के और फ्लोरल डाइवर्सिटी के बहुत बड़े खजाने हैं, उनसे गुजरते हुए हम गए। 20 खरकों से हम गए, खरक का मतलब है जो जानवरों को जो सीजनल माइग्रेशन में आप अपने जानवरों को अपहिल ऊपर के पहाड़ों में ले जाते हैं, उन टेम्परेरी सेट्स को खरक कहते हैं। जानवर तो खुले में रहते हैं, आदमी अपने लिए झोपड़ी बना देता है, तो 20 खरकों के अध्ययन हमने लोगों ने किए। और भूकंप और लैंडस्लाइड से प्रभावित 15 इलाकों को हमने बहुत अच्छा अध्ययन किया, तो हमारे पास पहली बार लैंडस्लाइड्स की और फ्लड्स की बहुत कंपेरेटिव फोटोग्राफी हमारे पास है, और एक तरीके से पिछले 40 सालों में इनके पूरे जो मिजाज हैं उनकी एक बहुत अच्छी विजुअल्स हमारे पास हैं, जिनका कुछ उपयोग भी करते हैं लोग, और ज़्यादा अच्छा उपयोग किया जा सकता है। उसके बाद 15 डाइंग चट्टी हमने देखी। चट्टी आप लोग जिम कॉर्बेट किसी ने पढ़ा होगा तो उनको चट्टी की याद होगी, चट्टी का मतलब था रेस्टिंग प्लेसेस व्हेन यू आर गोइंग टू चारधाम यात्राज पिलग्रिमेज रूट में जाते थे, तो जहां जहां पर आपका रेस्टिंग पॉइंट होता था वो चट्टी कहलाती थी।
और उस चट्टी में होता क्या था कि पूरा एक ऑल इंडिया जिसको कहते हैं ना, एक इंटीग्रेशन होता था। पूरे देश भर से लोग चारधाम की यात्रा में आते थे और उस चट्टी में रह के उस गांव के बर्तनों का इस्तेमाल पकाने के लिए करते थे, उस गांव से चीज़ें खरीदते थे और पूरे गांव को पता होता था कि आज कहां से लोग आए, बंगाल के यात्री हैं कि कर्नाटक के यात्री हैं कि उड़ीसा के यात्री हैं कि राजस्थान के यात्री। आपको पता होगा ना कि हिमालय के तीर्थ स्थानों पर लोगों के नाम रखने की परंपरा। हमारे मशहूर बॉटनिस्ट जीएस सिंह का नाम सुना होगा बीएचयू में, उन्होंने एक बार पहाड़ के अंक के लिए एक लेख लिखा। हमने कहा ये जीएस सिंह नहीं चलेगा, आप अपना असली नाम बताइए बोला। उन्होंने कहा जमुना शरण सिंह। हमने कहा आपके पैदा होने के पहले साल जमुनोत्री गए थे आपके पिताजी, तुमको कैसे पता? मैंने कहा ये नाम रखने की परंपरा है। तो ये पिलग्रिमेज में पूरे ही ऑल इंडिया कनेक्शन था और ये चट्टियां जो थी वो रेस्टिंग प्लेस थी और वो एक उस पिलग्रिमेज को या जो भी वो टूरिज्म का कोई रूप अगर उसको कहो तो उसमें लोगों की जबरदस्त हिस्सेदारी होती थी। तो ऐसी 15 उजड़ती हुई चट्टियों का हमने अध्ययन किया जिनके खंडहर अभी भी वहां बचे हुए हैं, अब तो वो रूट भी कम प्रचलित होते हैं। चिपको आंदोलन के जो 8 इनिशियल जगहें थी जहां चिपको आंदोलन अभिव्यक्त हुआ उनको हमें अध्ययन करने का मौका मिला। 5 ट्राइबल रीजन्स में से हम गुजरे, भोटिया लोग जिनमें खास तरीके से दारमा, चौदांश, ब्यास, जोहार, तुलछा, मारछा और जाट, ये पूरे उत्तराखंड की 5-6 वैलियों में फैले हुए हैं। इनको बनराजी जो रेयरेस्ट स्पीसीज हमारे यहाँ एबोरिजिन्स हैं जिनकी नेपाल में बड़ी संख्या है, हमारे यहाँ कम संख्या है। हमारे यहाँ करीबन 800 लोग हैं और कुछ डेमोक्रेसी का प्रताप है कि एक उनमें से एमएलए भी बना और दोबारा भी एमएलए बना और क्योंकि वो रिजर्व कॉन्स्टिट्यूएंसी थी इसलिए वो चुनाव जीत सका। और 2 ट्राइब्स थे और दूसरे ट्राइब के मुकाबले बनराजी को लोगों ने सपोर्ट किया तो वो चुनाव जीत गया। दूसरी तरफ जो जौनसार है वो पूरा का पूरा इलाका ट्राइब घोषित किया गया क्योंकि वहाँ फिर रीजन में शेड्यूल ट्राइब का इंट्रोडक्शन किया गया, किसी कास्ट विशेष पर नहीं। तो इन सब इलाकों से गुजर के हम लोगों को जाना पड़ा। इसके अलावा 6 पिलग्रिम रूट से हम गुजरे। 6 पिलग्रिम रूट कौन होंगे? एक जमुनोत्री का, एक भागीरथी यानी कि गंगोत्री का, एक केदारनाथ का, एक बद्रीनाथ का। 2 कौन होंगे आपके मन में आ रहा होगा कि 2 कहाँ से जोड़ दिए इसने, 4 धाम होता है ये, 6 धाम कहाँ से आ गया? जो 5वां है वह सिखों का एक बहुत बड़ा तीर्थ है हमारे यहाँ, हेमकुट साहिब। वो फ्लोरा फौना के लिहाज से भी बड़ा महत्वपूर्ण है। हिमचितुआ, कस्तूरा मृग और क्या बोलते हैं स्नोकॉक्स और बहुत सारे मेडिसिनल हर्ब्स के लिहाज से भी बड़ा महत्वपूर्ण है। नंदा देवी नेशनल पार्क के बगल में वैली ऑफ फ्लावर्स पार्क है, उसका पार्ट है। तो 4था धाम जो हो गया वो, 5वां धाम जो हो गया वो अपना हेमकुंड साहिब हो गया। और जो 6ठा धाम है, क्योंकि कैलाश मानसरोवर की जो ओनली पिलग्रिमेज हमारे यहाँ से चलती थी वो पिथौरागढ़ जिले में धारचूला और कैलाश मानसरोवर के उस रास्ते से काली नदी के अलोंग जाती थी, अब तो अभी सिक्किम से शुरू हो रही है, लेकिन ये सबसे ज़्यादा जब दोबारा इंट्रोड्यूस हुई थी तो दिस वॉज द ओनली रूट अलाउड बाई चाइनीज फॉर ट्रेवलिंग टू कैलाश मानसरोवर रीजन सिंस 1981। 20-25 साल तक बंद रही, फिर वह खोली गई। तो ये 6 बड़े पिलग्रिम रूट से हम गुजरे। 3 इंडो तिब्बत ट्रेड के रूट से हम गुजरे जिनमें से एक माणा वाला था, एक मिलम वाला था और एक लिपुलेख वाला था। और क्योंकि वो समाज अभी भी वहाँ था और पिलग्रिमेज के शुरुआत के बावजूद भी ट्रेड नहीं हुआ और ट्रेड अब खुला तो एक ही रूट में से ट्रेड खुला है। तो लेकिन वो पुराने उनकी स्मृतियाँ जो थी ट्रेड को लेके, इंडो तिब्बत ट्रेड को लेके, उसमें क्या आइटम्स होते थे, एक्सपोर्ट क्या होता था, इंपोर्ट क्या होता था, ट्रांसपोर्ट का पूरा मेथड क्या था, जैसे उसमें बकरी और भेड़ और याक और घोड़े ट्रांसपोर्ट के मीन्स थे। और उनका जो ट्रांसह्यूमन और नोमेडिज्म था, इट इज मतलब इंडो तिब्बत ट्रेड वॉज द एक्सटेंशन ऑफ ट्रांसह्यूमन एंड नोमेडिज्म। तो पूरा परिवार लेके आप अपने अपर विलेजेस में जाते थे, फिर आपके बच्चे और आपकी पत्नी उस गाँव में, जैसे कि मीलम में, जैसे कि गुंजी में, जैसे कि माणा में, जैसे कि नीति में टिक जाती थी। आपके जो मेल्स हैं वो लदे हुए घोड़ों को, बकरियों को और याकों को लेके तिब्बत के मार्ट में जाते थे, जो आपको अलॉट की थी तिब्बत के लोगों ने, जैसे जोहार वालों को या ज्ञानीमा की गई थी, उधर वालों को ताकलाकोट किया था। और वहाँ फिर वो तिब्बत से बार्टर ट्रेड होता था, कैश उसमें बहुत कम होता था, बार्टर ट्रेड में वो वहाँ से एक्सचेंज करके चीज़ें लाते। आपको पता है कि आपके दक्षिण भारत के जितने मंदिर हैं उसमें देवताओं की मक्खियाँ तो नहीं होती, लेकिन देवता के माना जाता है कि देवता को ऐसे पालना झुलाया जाता है, वो क्या होता है आपको याद है? मेरे ख्याल में अभी प्लास्टिक नहीं गया है वहाँ, वो याक की टेल होती है। तो पूरे तिब्बत से आता है वो याक की टेल। और शंकराचार्य, आदि शंकराचार्य जो केरला से गए होंगे, उनके जमाने से हमारे यहाँ नारियल और सुपारी का इंट्रोडक्शन हुआ और इवन तिब्बत तक में भी नारियल चला गया हुआ। तिब्बत के गहनों को देख के हमें आश्चर्य होता था, वो सब समंदर के आइटमों से होते थे, मूंगा यहाँ से जा रहा है, समंदर की सीपी जो है वो बहुत पसंद करते हैं वहाँ, आदि आदि। तो फिलहाल इंडो तिब्बत ट्रेड के पुरानी मेमोरीज को भी
हम लोगों ने डॉक्यूमेंट करने की कोशिश की, हालांकि वो खत्म हो गया वो ट्रेड, लेकिन फिर भी उसका मिजाज कैसा रहा होगा उसको जानने की कोशिश के लिए हमने सामग्री जुटाई। और इस तरीके से ये बहुत सारे और आइटम भी उसमें रहे। 2010 की कैलेमिटी में, वैसे तो हमने जो 1991 का भूकंप आया वो 94 में उसका अध्ययन किया था, इसी तरीके से 1971 की जो अलकनंदा की बाढ़ आई वो 74 में हम लोगों ने उसके अवशेष देखे थे, कितना ठीक हो गया कितना नहीं हुआ ये देखा था। और उसके बाद 1978 में भागीरथी में बहुत बड़ी बाढ़ आई थी, उसको हमने 94 में, उससे हालांकि हम बीच में भी गए थे लेकिन उसको रिलेट करने की कोशिश की थी। इधर के सालों में हमने 2010 की फ्लड, 2012 की फ्लड और 2013 की फ्लड, जिसकी मैंने परसों आपको बहुत ही इंटेंसिव फोटोग्राफी दिखाई थी, और खास तरीके से केदारनाथ के बारे में जो गलतफहमियां थी उनको मैंने ठीक करने की कोशिश की थी कि चोरवाड़ी ताल से लेकर नीचे तक की पूरी फ्लड की कहानी, ये भी हमारी अध्ययन यात्रा में रहे और लोग अपनी आंखों से पूरे फ्लड के उनको देखते थे। और इस ये 2014 की यात्रा जो हुई, शुरू की यात्रा में हम चार लोग नहीं, करीबन हम 9 लोग हो जाते थे, हम चार लोगों के अलावा कुछ लोग भी कुछ कुछ समय के लिए आए, लेकिन 1984 की यात्रा में ज्यादा लोगों ने पार्टिसिपेट किया, पहली बार कोई महिला लड़कियां भी हमारी यात्रा में आई। महिलाओं के आने से आपकी रूरल सोसाइटी में महिलाओं से डायलॉग में बहुत लाभ मिलता था उसमें, और क्योंकि वो ज्यादा खुल करके महिलाओं से बात करती थी। फिर कुछ शिक्षक आए तो बच्चों से बात करने का होता था, तो अगली यात्राओं में हम लोगों ने बहुत सारी चीजें सीखी जो पिछले में मिसिंग थी उसको अगले में करते थे। लेकिन 2014 की यात्रा में 260 लोगों ने हिस्सेदारी की और उसमें 60 से ज्यादा महिलाएं थी, जो बड़ी बात है। इसमें करीबन 12 यूनिवर्सिटी के लोग थे, 6 बाहर की यूनिवर्सिटी से, पता नहीं कहां कहां से आदम के लोग, और उन्होंने कहा ये पैसे कहां जमा करें, क्योंकि वो तो पासपोर्ट और पैसे लेके आए। हमने कहा कि हमारी यात्रा की सबसे बड़ी विशेषता है कोई पैसा लेके उसमें नहीं जा सकता। उन्होंने कहा कि अब क्या करेंगे फिर, तो हमने कहा नहीं आप अनटचेबल नहीं हैं, आप अपने भीतर की जेब में जो है इसको बंद कर दीजिए और इस्तेमाल नहीं करोगे। तो अनेक हमारे जो शहरी दोस्त थे वो कहते थे ये भूखे तो नहीं रह जाएंगे, नहीं पूरे 45 दिन की यात्रा जिन्होंने की हमारे, इस परसों हमारे वो अखिल यहाँ आए हुए थे तो वो इंडियन इंस्टीट्यूट साइंस के रिसर्च स्कॉलर थे, अमेरिका में उनको कोई स्कॉलरशिप मिली, अमेरिका में स्कॉलरशिप को ज्वाइन करके पीएचडी करने के बदले वो अस्कोट आराकोट में शामिल हो गए और अपनी पूरी जिंदगी उसने तबाह कर दी। लेकिन अब वो किसानों के बीच में आंदोलन कर रहा है, किसान यहाँ का जो किसान है उनके बीच में अभी वहां काम कर रहा है। पूरे 45 दिन वो हमारे बीच रहा, उसने कुमाऊनी और गढ़वाली गीत सीख लिए और वो हेडमैन था, वो पूरा हमारे बार्ड का मुखिया था और हर जगह गीत को लीड करता था। और लोग कहते थे ये तो कुमाऊं से है, वो कहता था ये तो गढ़वाल से है, मैंने कहा ये तो कर्नाटका से है, कन्नड़। तो बहुत तरीके के लोग आए और ये हम सबके लिए बहुत लर्निंग थी। अमेरिका की 3-4 यूनिवर्सिटी के लोग आए, एक फोक ड्रमिंग पर काम कर रहा था, सिनसिनाटी या सनसनाटी यूनिवर्सिटी कोई है वहाँ का एक आया था, वो ड्रमिंग का विशेषज्ञ था और हमारे ग्रुप में क्योंकि फोक कल्चरल एक्टिविस्ट भी थे तो वो कह रहा था ये मेरे लिए ग्रेट लर्निंग है, चाहे मैं 4 ही दिन के लिए आ रहा हूँ आपके साथ रहूँगा। एक कोई न्यूयॉर्क यूनिवर्सिटी का कोई एक प्रोफेसर था जो हैप्पीनेस के आइडिया पर काम करना चाहता था, लेकिन वो पहले दिन ही ये अपना क्या बोलते हैं तवाघाट के करीब के पहाड़ों को देख के घबरा गया, उन्होंने कहा कि आई कांट कम और वो ऊपर को नहीं आया, सीधे दिल्ली वापस गया। और करीबन 3 महीने बाद उनका ईमेल आया कि मतलब आई सर्वाइव्ड एंड रिटर्न्ड सेफली टू न्यूयॉर्क और आप लोगों की यात्रा कैसी रही, डर गए वो। लेकिन एक राम तुम्हें याद है पहाड़ के पहले अंक में जिन्होंने एक बिब्लियोग्राफी बनाई थी, जॉन लेबेट, नाउ ही टीचेज इन सम यूनिवर्सिटी इन कनाडा, और वो कनाडा से वहां आ गया और वो बहुत दिन तक हमारी यात्रा में, 12 दिन हमारी यात्रा में रहा। और एक दिन जब उसको जोंक लगी और उसके दोनों पैरों से खूब खून चूस लिया तो उसके बाद खैर वो पहले से जाने वाला था लेकिन उस दिन बहाना जोंक का हो गया। हमने कहा भी उसको कि जोंक सिर्फ अपने पेट भर आपसे लेती है, उसका बिहेवियर कभी कैपिटलिस्ट का नहीं होता है, जैसे ही उसका पेट भर जाता है वो आपको छोड़ देती है और फिर वो मर भी जाती है। तो लेकिन वो इतने दिन के लिए आया। ऐसे ही एक सुषमा नेथानी करके वहाँ पोर्टलैंड यूनिवर्सिटी में पढ़ाती है, बायोलॉजिस्ट है वो भी, और उसने उसकी अभी एग्रीकल्चर पर एक बहुत अच्छी किताब आ रही है एनबीटी से, वो भी 12-14 दिन के लिए आई और उसको कॉन्फिडेंस था कि यात्रा करेगी। लेकिन जैसे ही हमने बताया कि अब यहाँ से यात्रा ज़्यादा कठिन हो रही है और जोशीमठ तक बहुत डिफिकल्ट होगी, भालू भी होंगे, बाघ भी होंगे, जोंक भी होंगे, तो उसको जाना भी था, बहुत दिन के लिए आना मुश्किल भी होता है, पूरे 45 दिन कंटिन्यू करना बहुत मुश्किल होता है। पूरे 45 दिन तक यात्रा करने वाले 5-7 ही लोग हुआ करते थे हर यात्रा में। तो फिलहाल 2014 में जो है 60 महिलाओं का आना और 260 लोगों का शामिल होना मेन यात्रा में, वो हम लोगों की बड़ी उपलब्धि थी और हमारे लिए आपस में भी एक दूसरे को समझने की बात थी। और उसमें पूरे एक
आदमी एक आदमी कितने तरीके का हो सकता है ये अनुभव पूरा होता था। आप बहुत घनिष्ठता से जानते थे। सबसे बड़ी बात उसमें होती थी क्योंकि हम होटल में नहीं खा रहे होते थे, हम कोई आपकी तरह के रिसर्च स्कॉलर नहीं हो कि यहाँ पर विटामिन बी कॉम्प्लेक्स भी रखा है और यहाँ जो है वो क्या बोलते हैं क्या ग्लूकोज के डब्बे रखे हुए हैं, आजकल तो बहुत फ्लेवर के आते हैं। आपने हर चीज़ पर गाँव पर करना है, भूख भी लगती थी, चलना होता था। जब जेनसन करके एक स्कॉलर थे वहाँ के जिन्होंने पहाड़ की वेबसाइट बहुत रीच की है, तो उसको भी एक बार भय लगने लगा कि कहीं भूखा रहने का नौबत नहीं आ गया, लेकिन उसने पूरे 45 दिन की यात्रा पूरी की और कहीं बीमार नहीं हुआ वो। बल्कि कुछ लोगों का हमने वेट लिया था धारचूला में, और जब वापसी में देहरादून में वेट लिया गया तो 2.5-3 किलो बड़ा हुआ वेट मिला, जो हमारे लिए आश्चर्यजनक था क्योंकि खा रहे थे, चल जरूर रहे थे, एवरी डे यू आर वॉकिंग 15-20 किलोमीटर, लेकिन आप इतने खुश थे और लोगों से इतना सीख रहे थे, इतना शेयर कर रहे थे, इतना कम्युनिकेट कर रहे थे, गाने हो रहे थे, वो हो रहे थे, दबाव जरूर था बॉडी पर लेकिन बीमार नहीं हुए। हम पिछली यात्राओं में हम 2-3 बार बहुत जबरदस्त तरीके से बीमार भी हुए थे। तो ये पुराना विवरण है। और बहुत सारे ग्रुप और भी हुए जिनमें यात्राएं हुई, करीबन 6 ग्रुप और हुए जिनमें लोगों ने 8-10 दिन के लिए यात्राएं की, उनको मैं छोड़ दे रहा हूं। अब मैं इससे पहले विजुअल में आऊं और उस तरफ जाऊं, कुछ चीजें मैं बताना चाहता हूं। अब कभी एक रिपोर्ट अगर बन पड़ी, अब ये हो गया कि अस्कोट अराकोट का जो सामग्री है वो इतनी बड़ी हो गई है कि हम छोटे छोटे स्कॉलर उसके नीचे दब गए हैं, और हमारी जो क्षमता है वह इस सामान को डील करने की नहीं है ऐसा लगता है। लेकिन हमने सुरक्षित रखा है, कोई नए बिगड़े लोग आएंगे तो शायद वो इसमें से निकालें कुछ। कितने लोगों को हमने किया तो वो कह रहे नहीं, एक हमें जीबी पंत इंस्टीट्यूट इलाहाबाद के वो दोस्त मिले, उन्होंने कहा हम तो 10 बार गांव के अध्ययन करते हैं, ये तुम्हारे 300 गांव तो हमारे लिए 350 गांव तो बहुत मुश्किल हो जाएंगे, हम नहीं कर पाएंगे। हम ये सोच रहे थे कि जो हमारे फॉर्म से हैं भरे हुए उनको हम उसमें डाल करके करें उन एनालिसिस, बहुत सारी चीज़ों की एनालिसिस हो सकती है, अभी नहीं कर पा रहे। इन 40 सालों में इन 5 यात्राओं में हमने देखा कि एक जबरदस्त तरीके से लैंड पर वहाँ दबाव बना है, लैंड में बहुत बड़ा इंक्रीमेंट हुआ है, एग्रीकल्चरल लैंड चली गई, वैसे ही लैंड बहुत कम है, ओनली अराउंड 10-12% ऑफ टोटल ज्योग्राफिकल एरिया इज अंडर एग्रीकल्चर। और पिछले 55 सालों में लैंड सेटलमेंट नहीं हुआ है, जो पिछला सेटलमेंट था इट वॉज मीन्ड फॉर 40 ईयर्स, जो हो जाना चाहिए था 2000 सन में नहीं हुआ। तो हाउ मच एग्रेरियन लैंड हैज गॉन टू नॉन एग्रीकल्चरल पर्पजेज, ये हमारे यहाँ बिल्कुल पता नहीं है। हम शायद हिमालय में अकेले स्टेट हैं जिनको ये पता नहीं है कि एग्रीकल्चरल लैंड कितने हैं, बहुत कम होती पर कैपिटा। हमारे बगल में जो उत्तर प्रदेश स्टेट है वहाँ 70% ऑफ टोटल ज्योग्राफिकल एरिया इज अंडर एग्रीकल्चर, एंड एग्रीकल्चरल लैंड इज इंडिविजुअली ओन्ड लैंड। हमारे यहाँ स्टेट ओन्ड लैंड सबसे ज्यादा है, 64% तो फॉरेस्टी, करीबन 13% जो है वो नेशनल पार्क्स के भीतर चला जाता है। खैर, तो लैंड पर जबरदस्त हुआ है, जो चारों में हमने यात्राओं में, पांचों यात्राओं में हमने देखा है कि लैंड इंक्रोचमेंट जबरदस्त तरीके से हुआ है और माइग्रेशन नीचे को हुआ है, लोग अपने रिजोर्ट बनाने के लिए नीचे से ऊपर को आ रहे हैं। उसके बाद पानी पर जबरदस्त दबाव हुआ है। कल एक हमारे यहाँ ये यंग स्टूडेंट से बात हो रही थी, बहुत सारे स्प्रिंग्स जो हैं, हमने में से कोई हाइड्रोलॉजी का विशेषज्ञ नहीं था, लेकिन हमने देखा था कि इस पानी में 74 में इतना पानी बहता था, इस धारे में, इस नोली में इतना आउटलेट था पानी का, अब इतना कम हो गया है। बहुत जगह नदियों के बिहेवियर के पैटर्न भी हमको दिखे, जो नॉन ग्लेशियल नदियां हैं उनमें भी दिखा। हमारे पास कोई मेजरमेंट करने का इंस्ट्रूमेंटेशन का कोई तरीका नहीं था, लेकिन विजुअली आप ऑब्जर्व कर सकते थे कि घटा या बढ़ा या किस तरीके का हुआ है। 74 में कहीं पर कोई डैम नहीं था, 84 में कुछ बनने शुरू हो गए थे, 94 में टिहरी की पूरी तैयारी हो रही थी, 2004 में टिहरी डूबा हुआ हमारे सामने था, 2014 में तो बहुत सारे और भी थे, लेकिन 2014 में एक साल पहले ही 24 हाइड्रो प्रोजेक्ट्स 2013 की बाढ़ में पूरे के पूरे बह गए। तो हमारे लिए एक बहुत ही कॉम्प्लिकेटेड जैसा इश्यू था उसको किस तरीके से समझे करके, लेकिन हमने अपने तरीके से उसको डॉक्यूमेंट विजुअली किया। और उसको एक ये भी देखने की बात है कि हम जब 74 में जा रहे हैं वहां जा रहे हैं तो हमारे पास सरकारी कुछ चीजें होती थी, जैसे 71 का सेंसस, 81 का सेंसस, 81 का सेंसस, 91 का सेंसस, 2011 के सेंसस थे, जो हमारे उस 3 साल के बाद हमारी यात्रा के साथ हमारे अपने आंकड़ों के साथ एक तरीके से मदद करते थे। फॉरेस्ट पर जबरदस्त तरीके से इंक्रोच हुआ, जैसे बीच में JFM जैसी परियोजना का आना हुआ। आप लोगों को याद होगा एक बहुत मशहूर सोशल साइंटिस्ट थे, धनागरी साहब, धनागरी उनका नाम था, उन्होंने JFM पर एक बहुत बड़ी रिपोर्ट दी और EPW में छपी थी, और उसमें उन्होंने ये लिखा था कि JFM पूरे देश में फेलियर रहा लेकिन उत्तराखंड में वो डबल फेलियर था। इसलिए कि एक तो उसने बेईमानी सिखाई और दूसरा उसने जो एक पब्लिक इंस्टीट्यूशन था हमारे पास, पीपल्स इंस्टीट्यूशन था वन पंचायत का, उसने भी उसको भी उसने डाइल्यूट और डिस्ट्रॉय कर दिया।
तो ये इस फॉरेस्ट संबंधी बहुत सारी चीजें आई। नए राज्य में नया वन पंचायत एक्ट अच्छा बनाने की बात नहीं हो पाई, वो वैसा ही है, और बल्कि उसमें फॉरेस्ट कमेटी जो उन्होंने बना दी है। तो ये बहुत सारे एस्पेक्ट फॉरेस्ट और उसके रिलेटेड में आए। वाइल्डनेस पर सबसे जबरदस्त असर हुआ, जहां जहां हमने डिफेस किए माउंटेन्स, वहां वहां जो प्राकृतिक सौंदर्य था, मतलब वाइल्डनेस एक इस तरीके का रिसोर्स हम हिमालय का मानते हैं, जिसको कोई प्लानिंग कमीशन, कोई प्रधानमंत्री, कोई प्रधान, कोई स्कॉलर पैदा नहीं कर सकता है। वो नेचर की दी हुई आपको है, और वो तमाम नेचुरल रिसोर्सेज का एक कंबाइंड रूप है। उसमें झरना भी शामिल है, उसमें वो भी शामिल है, पहाड़ भी शामिल है, रॉक शामिल हैं, वनस्पतियां शामिल हैं, वाइल्ड लाइफ शामिल है, और उसमें मौसम शामिल है, वगैरह वगैरह। और उस वाइल्डनेस पर हमने देखा कि जबरदस्त तरीके की डिफेसिंग हुई है, माइनिंग के कारण हुई हो, रोड डायनामाइटिंग के कारण हुई हो, डैम्स के कारण हुई हो, और भद्दे तरीके से सड़क दुगनी जैसे अभी बन रही हैं, नितिन गडकरी वाली जो सड़कें बन रही हैं, 28 मीटर चौड़ी सड़क बन रही है, उस पर क्या ले जाने जा रहे हैं आप, हमें अंदाज नहीं आ रहा, फुटबॉल का फील्ड बना रहे हैं या क्या बना रहे हैं। आप में से ज्यादातर लोग, बहुत सारे लोग दुनिया के पहाड़ों में गए होंगे, दुनिया के पहाड़ों में कहीं भी दो लाइन से ज्यादा की सड़कें नहीं है, न एंडीज में है, न रॉकीज में है, न आल्प में, तिब्बत जैसे प्लेटू में भी चाइना ने दो ही लाइन वाली सड़कें बनाई, वो पर्याप्त है, हमारे यहां इतनी चौड़ी सड़कें बना रहे हैं। जो सड़कें कहीं को नहीं जाती बॉर्डर में, वहां भी जाए, गंगोत्री की सड़क कहीं बॉर्डर में नहीं जाती, वो तो इधर से जाट गंगा जाती है बॉर्डर में, लेकिन गंगोत्री की सड़क भी आप इतनी चौड़ी बना रहे हो, पूरे जंगल पिछली बार 25,000 पेड़ वहां गाड़े हैं। डायनामाइटिंग इतनी हैवी करते हैं, दुनिया भर में टेक्नोलॉजी नहीं आ गई है, लेकिन आप डायनामाइटिंग करने जा रहे हैं, पूरा पहाड़ नीचे आ जाता है। भूकंप के झटके रोज आते हैं, तो जहां पर एक बार डायनामाइटिंग होगी फिर वो पहाड़ नीचे को रड़ता रहता है। फिलहाल वाइल्डनेस पर हमने अपनी आंखों के सामने इन 40 सालों में एक जबरदस्त प्रहार देखा, एक जबरदस्त जो है उसकी हालत खराब होती थी। और फाइनली एनिमल्स और ह्यूमंस की बात है, इसमें डेमोग्राफी हमारे पास उपलब्ध है, जबरदस्त तरीके का माइग्रेशन हुआ। आज अगर उत्तराखंड में तकरीबन 1,10,00,000 लोग हैं, तो उत्तराखंडी मूल के 50,00,000 लोग उत्तराखंड से बाहर हैं, लेकिन ये 2-3 डिकेट की बात नहीं है, ये लगभग पिछले 150 सालों के आउट माइग्रेशनल हिस्ट्री है। इतना डिफिकल्ट डेमोग्राफिक प्रोफाइल हमारे किसी भी प्रांत का नहीं, हमारे दो जगहों का है, उत्तराखंड का और नेपाल का। इवन केरला जैसा जो सबसे ज्यादा माइग्रेंट्स को पैदा करता है, उसके यहां भी उतना माइग्रेशन नहीं है जितना उत्तराखंड से हुआ है, और उसके कितने कितने तरीके के कंसिक्वेंसेज हैं अभी उसका हम ठीक से अध्ययन नहीं कर पाए हैं। उसकी कल्चरल प्राइस क्या है, उसकी इकोलॉजिकल प्राइस क्या है। इकोलॉजिकल प्राइस में एक बड़ा पॉजिटिव बात है, हमने अगर भार कम किया है तो एक तरीके से हमने अपने रिसोर्सेज का दबाव कम किया है, लेकिन हमने कम किया है, आपकी स्टेट उसको उठा ले जा रही है, वो तो लूट ही रही है, सड़क काट रही है, जंगल काट रही है, जड़ी बूटियां ले जा रही है, वाइल्ड लाइफ खत्म हो। पूरे हिमालय में फ्लोरा जैसे बचा हुआ आपको दिखता है, दोबारा आ जाता है, लेकिन फौना को जिस तरीके से डिस्ट्रॉय किया गया है वो अलार्म है। बावजूद इसके कि हमारे पास कम से कम 8-10 नेशनल पार्क है, और मोर अराउंड 13% ऑफ टोटल ज्योग्राफिकल एरिया इज अंडर प्रोटेक्टेड एरिया। 2-3 तो हमारे यहां वो नेशनल, उसमें जो क्या बोलते हैं आपके यूनेस्को के जो इलाके जो घोषित हैं, जैसे कि नंदा देवी नेशनल पार्क और फूलों की घाटी नेशनल पार्क, उसके अंतर्गत आते हैं। फूट हिल्स में भी आपके पास सबसे पुराना जिम कॉर्बेट पार्क और राजा जी पार्क वगैरह हैं, उसके बावजूद भी वाइल्ड लाइफ को बचाना बहुत मुश्किल हो रहा है। बल्कि आज हम एक साथी से बात कर रहे थे कि जिम कॉर्बेट पार्क के भीतर तो बाघ इसलिए सुरक्षित हैं, हालांकि वहां भी संसार चंद वहां भी पहुंच जाता है, स्मगलर वहां भी पहुंच जाते हैं, लेकिन वहां फिर भी जो है फंडिंग है, व्यवस्था है, वन विभाग देखता है, मैनेजमेंट है, कुछ ना कुछ तारवाड़ है कि हर कोई वहां नहीं घुस सकता है। लेकिन जैसे ही कोसी नदी से ईस्ट की तरफ आप रामनगर से इधर को आते हैं, उसमें भी बाघ रहते हैं, उसमें भी टाइगर रहते हैं। उनके लिए एक शब्द हमने गढ़ा है, वो बीपीएल टाइगर है, बिलो पॉवर्टी लाइन टाइगर है, उनके लिए कोई फंड नहीं है, कोई पैसा नहीं है, लेकिन फिर भी सर्वाइव कर रहे हैं। तो पिछले 40 सालों में हमने देखा कि वाइल्ड लाइफ सबसे जबरदस्त तरीके से कम हुई है। कस्तूरा जो हमारा स्टेट एनिमल है, उसकी संख्या जबरदस्त तरीके से कम आ गई है। स्नो लेपर्ड तो गुम हो गए कहा, लेकिन पिछली बार हमको मिल गए तो हमें लगा कि अभी रेड डाटा बुक में जाने के बावजूद भी वो बचे हुए हैं। ऐसे ही भालू की जो पित्ती है उसका इंटरनेशनल मार्केट है, तो बहुत सारे जानवर जो है वो गुम हो गए हैं। और एग्रीकल्चर पर जबरदस्त इंक्रोचमेंट है, एक तो इन्वेसिव जो वनस्पतियां आ रही हैं, और दूसरा जो ये ह्यूमन एनिमल कॉन्फ्लिक्ट है, और इसने बहुत बड़ी दिक्कत हमारे यहाँ पैदा की है, और उसके बहुत सारे डायमेंशन है उसके विस्तार में जाने की। हॉर्टिकल्चर कम हो गया है, मुश्किल ये हो गई है कि क्लाइमेट चेंज को ठीक से समझ नहीं पा रहे हैं।
स्नो लाइन ऊपर जा रही है, ग्रास लाइन ऊपर जा रही है, ट्री लाइन ऊपर जा रही है, और सेव भी कह रहे हैं कि हम जरा ऊपर चले जाते हैं, और साइट्रस कह रहा है हम ऊपर चले जा रहे हैं, और जहां जहां बगीचे हैं उनको आप उठा के नहीं ले जा सकते हैं, तो वो बगीचे छूक रहे। रामगढ़ में सेब नहीं हो रहा है, हमारे बहुत सारे इलाके चंपावत लोहाघाट में है वहां सिट्रस फ्रूट सूखने लगे हैं। तो समझ ली, बसंत ऋतु में अंदाज नहीं आता बसंत ऋतु को कि बसंत ऋतु आ गई है कि नहीं आई है। इस बार क्या हुआ कि जनवरी में रोडोडेंड्रॉन खिल गए, फिर सडनली 26 जनवरी से मौसम चेंज हुआ, सब बंद हो गए, अब दोबारा खिलने जा रहे हैं। तो बहुत अनसर्टेनिटी है। तो क्लाइमेट चेंज की जो कॉम्प्लेक्स कॉम्प्लेक्सिटी है वो आईपीसीसी के ही बस का नहीं है, जो एवरीडे लाइफ में जो जिस तरीके का महसूस कर रहे हैं वो भी समझने लायक है, और हॉर्टिकल्चर पर उसका असर गया है, वैसे ही कॉटेज इंडस्ट्रीज पर गया है। फिर इसके बाद ये जो बच्चों और महिलाओं पर केंद्रित जो विकास का रूप होना चाहिए वो होता हुआ हमने यूपी के जमाने में देखा, ना अभी के जमाने में देखा। इसी तरीके से जो हेल्थ के इश्यूज हैं, एजुकेशन के इश्यूज हैं, कम्युनिकेशन के इश्यूज हैं, सड़क वगैरह के इश्यूज हैं, उनको भी हमने देखा। अभी ये हो रहा है कि सड़क ऐसी बन रही है, लेकिन इतनी बड़ी सड़कें बनाने के बाद भी पब्लिक ट्रांसपोर्ट का कोई आइडिया इवॉल्व नहीं हुआ है, आप सुरक्षित कहीं जाएं नहीं है। आपने सुना होगा पौड़ी जिले में एक बस गिरी, 30 सीटर बस में 46 लोग मारे गए, 12 घायल हुए माई के लाल, और 6 उसके बाद भी सुरक्षित रहे। तो टोटल नंबर ऑफ पैसेंजर्स जो था वो 61 था। पौड़ी जिले से रामनगर को वो बस आ रही थी, वो क्लासिक केस है हमारे हमारे पब्लिक ट्रांसपोर्ट का। तो ये नए राज्य में भी नहीं बदला, उत्तर प्रदेश के जमाने में तो हम रिमोट उस अर्थ में थे ही। आउट माइग्रेशन के प्लस और माइनस एस्पेक्ट जो हैं वो भी हमें समझने का एक तरीके से मौका मिला। कॉटेज इंडस्ट्रीज मोस्टली खत्म हो गई हैं, क्योंकि वन अधिकारी बन के किसी रॉ मटेरियल का इस्तेमाल नहीं करना चाहते, जड़ी बूटी कोई एजेंसी जो उठा ले जाती है, वाइल्ड लाइफ वैसे चली जाती है, और यारसा गुम्बा आ रहा है उसका भी कोई नफा नेपाल में चला जाता है, नेपाल से चाइना में चला जाता है, 10-10, 15-15 लाख रुपया पर केजी उसकी कॉस्ट है, उसका नहीं बन पाता। इसी तरीके से जो शिक्षा के, कम्युनिकेशन के और हेल्थ के और उसके सवाल जो हैं वो अपनी जगह पर बने हुए हैं। नौकरियों की जबरदस्त तरीके से अभाव है, क्योंकि पढ़ा लिखा समाज हो गया है, नौकरियां बहुत कम है। इंटरप्रेनरशिप को कहीं से भी कोई वो नहीं मिलता है, अगर कम्युनिटी इंटरप्रेनरशिप करती है तो रिसोर्स आप नहीं देते हैं, आप जंगल से कुछ नहीं देंगे, मिनरल नहीं देंगे, नदी के जो मटेरियल है उसको नहीं देंगे, इस तरीके से वो भी वो हो जा रहे हैं। टूरिज्म और पिलग्रिमेज ये जरूर जरा सी ग्रोथ में आए हैं, लेकिन मुश्किल ये बनी हुई है कि टूरिज्म के एलिमेंट को हम पिलग्रिमेज में डाल के पिलग्रिमेज को भी डिस्ट्रॉय कर रहे हैं, जबकि पिलग्रिमेज के एलिमेंट्स को हमें टूरिज्म में लेना चाहिए ताकि एक सस्टेनेबल टूरिज्म वहां पर हो। और इसी तरीके से जो नेचर और कल्चर का कंबाइन करके होना चाहिए था स्पोर्ट्स और योगा के साथ। अभी तक हमारे यहाँ हाई एल्टीट्यूड में कोई स्पोर्ट्स कॉलेज नहीं बना है, आप कल्पना कीजिए कि भूचिंग भूटिया अगर उस हाई एल्टीट्यूड में फुटबॉल नहीं खेल रहा होता तो कलकत्ता में छाता कभी हो, जब 17,000, 7,000, 8,000, 10,000 फीट की ऊंचाई पर आप स्पोर्ट्स करेंगे, और जिस दिन भी आप दिल्ली और कलकत्ता में खेलेंगे आप छा जाएंगे क्योंकि आपका स्टेमिना उतना आएगा, लेकिन किसी के मन में भी किसी भी अच्छी बुद्धि वाले नेता के मन में ये नहीं आए कि हिमालय में हम हिमालय में सिर्फ वारफेयर इंस्टीट्यूट बनाएंगे आप, जैसे गुलमर्ग में बनाया या कहीं माउंटेनियरिंग का बना देंगे। स्पोर्ट्स के कॉलेज वहां होते, पूरे देश के लोग खेलते, यंग लोग, फिर वो उनको उस तरीके का स्थान मिलता। फिलहाल वो भी उत्तराखंड राज्य नहीं कर पाया, उसके विस्तार में नहीं जाते हैं। इसी तरीके से साइंस टेक्नोलॉजी का नया इंट्रोडक्शन तो हम कर नहीं पाए, मोस्ट ऑफ द यूनिवर्सिटीज हमारी रुइन कर दी हैं 3-4 सालों में, तो और बुरा हाल हो गया है। देहरादून में 30+ नेशनल इंस्टीट्यूशन है, इंक्लूडिंग FRI, इंक्लूडिंग 3 ब्रांचेज ऑफ सर्वे ऑफ इंडिया, नेवल हाइड्रोग्राफिक फॉरेस्ट, इंदिरा गांधी फॉरेस्ट अकेडमी, उसके बाद उनके नाम ही नहीं, ONGC का हेडक्वार्टर फलाना ये वो, लेकिन कहीं से भी आप एक हिमालयी मुखी किस्म का जो ओरिएंटेशन है वो डेवलप नहीं कर पाए। और जितनी इंडिजिनस नॉलेज सिस्टम थे हमारे यहाँ, जैसे मेटलर्जी को लेके, वैद्यकी को लेके, बर्तन, तांबे के बर्तन हमारे यहाँ अल्मोड़ा में टमटा लोग बनाते, वैद्यकी को लेके यानी कि जो हमारी इंडिजिनस डॉक्टरी यानी कि मेडिकल साइंस था उसको लेके, जो फिर हमारे यहाँ आर्किटेक्चर था, वर्नाक्यूलर आर्किटेक्चर था, पत्थर का काम था, इन सबको लेके कोई भी चीज़ें हमारे यहाँ इंडिजिनस नॉलेज सिस्टम को, जबकि इंडिजिनस नॉलेज सिस्टम को आप इंटरप्रेनरशिप के साथ जोड़ करके बहुत सारी चीज़ें कर सकते थे। 12 लाख लोग आपके बद्रीनाथ जा रहे हैं, हर एक कुछ ना कुछ आइटम ले जाना चाहता है, लेकिन आप कुछ बना नहीं पाते। नैनीताल में इतने लोग आते हैं, आपने कोई आइटम नहीं बनाया। आप लूब्र में भी जाते हैं तो पता चला कि एक दिन में 5-4 लाख मोनालिसा के रिप्रिंट बिक रहे हैं एक दिन में,
बल्कि वो उस दिन कह रहा था ना कि गर्मा गर्म मोनालिसा, मैंने समझा नहीं, मैंने कहा खाने की चीज है देखने की चीज है, उन्होंने कहा नहीं इट इज जस्ट कमिंग आउट फ्रॉम द प्रिंट प्रेस, ताजा, इतना इतना बिकता है हमारे यहाँ, इतने सुंदर हैं, आप पोस्टर नहीं बना पाए, आप वो नहीं बना पाए, उनके चीज नहीं बना पाए, आदि आदि। फिलहाल जो ट्रेडिशनल नॉलेज सिस्टम है उनका भी हमको इस्तेमाल नहीं कर पाए। जो पार्टिसिपेटरी एक उस तरीके की गवर्नेंस होनी चाहिए वो नहीं है। सोशल कल्चरल इकोनॉमिक फ्यूजन जो होना चाहिए माउंटेन सोसाइटीज में, जो कोई भी जो नाजुक समाज होते हैं इकोलॉजिकली, उनमें जिस तरीके का फ्यूजन इन सब चीज़ों का होना चाहिए वो हमारे यहाँ मिसिंग है। डिजास्टर को हम समझते नहीं, क्लाइमेट चेंज को ऐसा है कि जैसे कि वो IPCC का ही ठेका हो, हम लोगों का नहीं, सरकार का नहीं। और ग्लोबलाइजेशन ने दूरस्थ दुर्गम इलाकों को कितना भद्दा, कितना डिफेस किया है, उसकी स्टोरी आप एवरेस्ट में भी देख सकते हैं। जैसे मैंने दिखाया था ना कि वो साउथ पोल में कितने लोग चढ़े हुए थे, उसमें दो हनीमूनर्स भी थे। और यहां ये ग्लोबलाइजेशन जो है गंगोत्री के वहां तक पॉलीथीन, बोतलें, कांच और गंदगी सब वहां तक ले जाती है। और ग्लोबलाइजेशन के जो सबसे बुरे फेस हैं वो रिमोट इलाकों में ही एक तरीके को देखने को मिलते हैं। ये ऐसे पॉइंट हैं जिन पर हमारे साथी मुझे उम्मीद है कि अध्ययन करेंगे, वो देर सवेर कभी आप लोगों के सामने आएगी। अब हम विजुअल दिखाते हैं जिसमें आप ज्यादा दुखी नहीं होंगे। यात्रा जब शुरू करने जाते हैं हम तो पांगू से आगे एक छोटा सा आश्रम है नारायण आश्रम, जिसको एक आंध्रा से गए हुए जोगी ने बनाया था। अब वो जोगी ऐसा नहीं था जैसे आजकल बहुत सारे जोगियों को जेल में भेजा गया है उनके अपराधों के कारण। नारायण स्वामी ऐसे जोगी थे जो अपनी मुक्ति के बारे में उतने कंसर्न नहीं थे जितने कि वहां के समाज के बारे में थे। तो ही वॉज द फर्स्ट एजुकेटर, he was the first doctor, he was the person who first x-ray machine was introduced by him in the remotest part. aur bahut khoobsurat ye ashram banaya, ye gothic native shaili mein banayi hui building hai jo nepal ke bilkul border mein kailash mountains ke raste mein hai. wahan hamari ab mantrana ho rahi hai, baat cheet ho rahi hai ki agle din se hamari yatra pangu se shuru honi hai. ye chandi prasad bhatji baithe hue hain, ek ye teen murti ke prakash upadhyay baithe hue hain, ये वहाँ वो जो अमेरिकन यूनिवर्सिटी की वो बैठी हुई हैं, क्या बोलते हैं, सुषमा नेथानी, ये जो गैस अथॉरिटी ऑफ इंडिया के चेयरमैन थे रिटायर होने के बाद वो यात्रा में करने के लिए आए, ये एक जयपुरिया इंटरप्राइजेज में वाइस प्रेसिडेंट हैं कमल कर्नाटक, आईटी वाले हैं, आईआईटी धनबाद वहाँ वाले हैं, वो हैं ये कमल जोशी हैं हमारे, गिरजा पांडे, और ये एक ये ओपन यूनिवर्सिटी, बहुत सारे लोग वहाँ। मंत्रणा हो रही है कि अगले दिन हमने यात्रा करनी है। जब हम ये यात्रा शुरू करने लगे तो बहुत सारे और ग्रुप्स ने भी यात्रा की। तो एक ग्रुप ने ये सरयू और रामगंगा के संगम से 8 दिन की यात्रा की, फिर हमारे मेन रूट में वो लोग आ गए। तो ये रामेश्वर में ये ग्रुप हमारी यात्रा कर रहा है। एक दूसरा ग्रुप जो है वो बागेश्वर से सरयू घाटी होते हुए रामेश्वर से तेजम जा रहा है, तो इन लोगों ने भी की। एक ऐसे ही देहरादून में वहां के दोस्तों ने की रिस्पना नदी के किनारे, और एक रुद्रप्रयाग के लोगों ने की रुद्रप्रयाग से लेके केदारनाथ तक, क्योंकि डिजास्टर के एक साल बाद हम कर रहे थे, उन लोगों ने वहां यात्राएं की। तो ये यात्राएं भी साइमल्टेनियस चलती रही, और ये यात्राएं पूरी करके फिर ये मेन यात्रा में भी शामिल हो गए। हम लोग पांगू में हैं और यहां से हमारी यात्रा शुरू हो रही है। इसमें एक ऐतिहासिक फोटोग्राफ है जब 84 में पहली यात्रा पांगू से शुरू हुई थी, क्योंकि 74 की यात्रा अस्कोट से हुई थी, वहां के मंदिर में हमारी सभा हो रही है, यहां से यात्रा शुरू होती है। ये यात्रा जो है आपकी 2004 की है, क्योंकि फोटो इतनी है कि मैं न तो सेलेक्ट कर पाया, कहीं ये बना बनाया था मसाला में इसको उठा लाया, इसलिए नमक ज़्यादा मिर्च कम ऐसा हो सकता है। ये जो है 2004 की फोटोग्राफ है, हम वही पांगू से इसी मंदिर के उससे, वही पेड़ है ये जो विटनेस था। और फिर ये 2014 की यात्रा है, इसमें चंडी प्रसाद भट्टी दिखाई दे रहे हैं, कमल जोशी दिखाई दे रहे हैं। तो इस तरीके से यहाँ से यात्रा शुरू होती है। यात्रा क्योंकि लोगों पर निर्भर है पूरी तरीके से, आप टेंट भी नहीं ले गए हैं, कपड़े दो जोड़ी रखे हैं, आपने डायरी रखी है, अब तो कैमरे हो गए, पहली बार तो खाली क्लिक थर्ड था। कल हम बात कर रहे थे कि 3 रीलें थी, 8 फोटो एक में होती थी, तो 8 से 24 होती थी, 2-3 गड़बड़ फोटो हो गई तो 8-8 फोटो को निकली इस तरीके का, दूसरी में ज्यादा हो गई, तीसरी में अच्छे प्रोफेशनल फोटोग्राफर आए, चौथी यात्रा में आपके पास GPS मशीन हो गई, और 5वीं यात्रा में आपके पास वो भी आ गया, क्या बोलते हैं, वीडियो टाइप की क्लिपिंग भी इस तरीके से बनने लगी, GPS मशीन वगैरह आ गई। तो ये 1984 की यात्रा का बड़ा ग्रुप है। जब पांगू से हम चल रहे थे तो मेमोरी के लिए वो मंदिर पर ग्रुप लिया गया, वो सब विद्यार्थी वहाँ के सब आए, जिनमें से बाद में यात्रा करने वाले भी बने, तो वहाँ से यात्रा शुरू हुई। वहाँ से यात्रा में पैदल हम आते हैं तो नीचे धौली नदी बहती है जो काली नदी में मिलती है, काली मेक्स बॉर्डर विथ नेपाल, और धौली इंडिपेंडेंट रूप से धारमा की तरफ से आती है। तो इस तरीके की ये पुराना कैलाश मानसरोवर का रास्ता है,
अभी भी हमारे तीर्थयात्री इसमें जाते हैं अभी भी, और यही रास्ता है जिसमें इंडो तिब्बत ट्रेड उस जमाने में हुआ करता था, और उसी में हम लोग नीचे उतरे। वहाँ से नीचे आके हम धौली नदी में आ जाते हैं, और ये धौली नदी में ये पुरानी यात्रा का ये चित्र है जिसमें ये अभी प्रोजेक्ट बन रहा है, और जब 2014 में आई ये देखिए वो पूरा का पूरा बहा के नदी ले गई। तो ऐसे कंपेरेटिव बहुत सारे विजुअल हैं आपके पास कि एक टिकट में किस किस तरीके से घाटी का पूरा दृश्य बदल जाता है। उस पूरे प्रोजेक्ट को ये बहा के ले गई है नदी, और ये सिल्ट का वॉल्यूम देखिए आप कहाँ तक गया हुआ है, इतनी बड़ी ह्यूज सिल्ट उन नदियों से वहाँ आती है। आगे बढ़ते हैं तो ये काली नदी ने ऊपरली तरफ नेपाल है, इस तरफ इंडिया है, और उस बहुत ज़्यादा उसने किनारों को काटा है। और आगे जाते हैं तो धारचूला में पहुँचते हैं, और इसमें आप देखिए कि ये धारचूला जो है 1994 का धारचूला है, बहुत कम पॉपुलेटेड है, और इस बार का धारचूला है बहुत बड़ा फैल गया है और फ्लड भी इसमें हुई है। ये नेपाल की तरफ का धारचूला है, ये हमारी तरफ का धारचूला है। तो विजुअल से आप डेमोग्राफिक चेंज किस तरीके का हो रहा है, अर्बनाइजेशन कैसे हो रहा है, उसको भी हम एक तरीके से समझ सकते हैं। ये 2014 की फ्लड के नमूने हैं, उस तरफ नेपाल में वहां तक सिल्ट गई है, यानी कि जिसमें फ्लडिंग हुई तो बताते हैं कि काली नदी यहां तक बह रही थी और इतनी चौड़ाई में कभी बहती हुई नहीं दिखी, और यहां ऊपर तक थी इंडियन साइड में, और ये अब बाद में नदी के उतर जाने के बाद एक साल बाद इसकी सिल्ट के ह्यूज डिपोजिट्स इसमें दिखाई देते हैं। ये उसी मार्ग में नीचे आते हैं तो ये काली नदी बह रही है, ये नेपाल का पहाड़ है, ये इंडिया का पहाड़ है, और जो मेन हाईवे था वो इसमें था जहां पर अब ये दोबारा दीवार बन रही है, और इसके आगे ये दुकान थी और ये पूरी नदी इसको उड़ा ले गई और इस मकान के नीचे तक भी वो काट ली गई है। और क्योंकि नदी जब पूरी अपनी पूरी उसमें होती है, रॉ में होती है, तो नदी से ज्यादा वायलेंट कोई और नहीं हो सकता। एक लीलाधर जगुड़ी की कविता थी कि नदियां कहीं नागरिक नहीं होती हैं, और पानी से तेज काटने वाला कोई औजार नहीं होता है, और वाकई वो नदी के इस रूप में है। और यही नदी जब ट्रांस हिमालय में जाते हो बिल्कुल चुप हो जाती है, अपने बचपन में लौट जाती है, लेकिन जैसे ही क्रिस्टलाइन जोन में नदी आती है तो नदी बहुत वायलेंट होती है, किसी को पूछती नहीं है, चाहे बोल्डर आए, चाहे रॉक आए, चाहे कोई लैंडस्लाइड आए, उसको बहा के नीचे ले जाती है। हम नीचे आते हैं तो कहीं कहीं आपको कंपेटिटिव दृश्य मिलेंगे। ये हमारे बड़े मशहूर लोक गायक हैं झूसिया दमाई, ये उनकी पत्नी है, ये उनका बेटा है, और ये एक बाई एक दो देशों के विरासत है, नेपाल के भी गायक हैं, हमारे यहाँ के भी गायक हैं। एक ऐसी भाषा बोलते हैं जो कुमाऊनी नेपाली और जिसमें तिब्बती भोट के शब्द भी आते हैं, बहुत बड़े बैलेट गायक हैं, अब उनकी डेथ हो गई है। तो 1994 की यात्रा में ये जीवित थे, और इन पर हमने बहुत अच्छा काम किया है, कुछ समय बाद पब्लिश होगा, इनकी रिकॉर्डिंग भी रखी है, हमारे एक साथी ने इन पर फिल्म भी बनाई है। लेकिन अगली यात्रा में गए तो वो नहीं है हमारे बीच, उनका लड़का जो है फौज से रिटायर होके आया है और वो अपने पिताजी के इंस्ट्रूमेंट निकाल के बजाता है। तो आप एक परिवार में एक फोकलोर की पूरी विरासत को उजड़ते हुए भी देखते हो। अब इस बार जब हम 2 साल बाद वहां गए तो इसकी भी डेथ हो गई है, अब उनके इंस्ट्रूमेंट को कोई बजाने वाला कोई खेलने वाला नहीं है। आगे बढ़ते हैं तो हम लोग फिर वो जौलजीबी में आते हैं, फिर अस्कोट में आ जाते हैं जहां से 74 की यात्रा शुरू हुई थी। अस्कोट में बहुत बड़ा मिलन होता है और बहुत सारे पुराने यात्री भी आते हैं, इसमें शमशेर भी आए हुए हैं, इसमें जॉन लेबर्ट भी दिखाई दे रहे हैं जो कनाडा के किसी यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं, भट्टी दिखाई दे रहे हैं, बहुत सारे प्रिंसिपल और ये वो दिखाई दे रहे हैं, विद्यार्थी दिखाई दे रहे हैं, और ये लड़कियां जैसे पिछली बार की लड़कियों ने इस बार यात्रा की तो ये अगली बार में यात्रा करेंगे। तो हम अस्कोट में आ गए हैं और अस्कोट से हम आगे की ओर तक बढ़ते हैं। अस्कोट से नीचे उतरते हैं तो ये 29 गाढ़ हैं, पता नहीं आपके यहाँ मछलियों पर कोई काम कर रहा है कि नहीं कर रहा है, जितनी फिश डाइवर्सिटी इस 29 गाढ़ में है उतनी हमारी किसी भी और नदी में नहीं है। प्रकाश नोटियाल ने इस पर काम किया है, पेपर आपने देखे होंगे कुछ और लोगों ने, लेकिन इस पर बड़ी काम करने की जरूरत है कि क्यों कोई खास नदी में इतनी फिश डाइवर्सिटी होती है और किसी बड़ी नदी में बहुत मोनोकल्चर फिश का होता है। जैसे वो जो उधर से जो गोरी नदी आ रही है उसमें महाशीर का डोमिनेशन है, लेकिन इसमें बहुत सारे मछलियों की वैरायटी मिलती है। वो हम गोरी नदी के साथ अब हम मुंशारी के लिए रवाना हो रहे हैं। आगे जाते हैं तो ये बच्चे जिनको स्कूल में होना चाहिए ये घराट में पीसने के लिए अनाज ले जा रहे हैं क्योंकि इनके लिए स्कूल नहीं है। जरा नीचे गए तो स्कूल तो है ही नहीं और बाघ अलग से लगा हुआ है जो लेपर्ड है वो बच्चों को उठा ले जा रहा है। तो गांव के लोगों ने ये टिनसेट बना के एक स्कूल बनाया है और एक कक्षा 10 पास करके एक लड़का आया है उसको फीस जमा करके वो स्कूल दे रहे हैं। तो उस स्कूल में हम खड़े हैं, इस बार वो स्कूल नहीं मिला, ये मेरे ख्याल में 94 का है, अभी भी जो है क्राइसिस बनी हुई है, अभी भी बच्चों के लिए स्कूल नहीं है। मोस्ट ऑफ द सरकारी स्कूल बंद करने में लगे हैं, पब्लिक स्कूल जाने लगे हैं। एक जगह हम गए तो पब्लिक स्कूल था, बड़ा हमारे लिए माला हाला रखी थी, बोर्ड में स्वागतम अस्कोट आराकोट लिखा था। हमने कहा, उन्होंने कहा सर मैंने तो नैनीताल से बीए किया था। मैंने कहा तुम क्या कर रहे हो? उन्होंने कहा कि मैं पब्लिक स्कूल में हूँ। मैंने कहा क्या पढ़ाते हो? उन्होंने कहा अंग्रेजी पढ़ाता हूँ।
फिर मेरे कान की तरफ मुंह करके आया, लेकिन सर हिंदी में पढ़ाता हूं। तो इस तरीके के पब्लिक स्कूलों ने पूरी स्कूलिंग हमारी चौपट की हुई है, और जो जिन स्कूलों से बड़े बड़े लोग निकले वही देसी स्कूलों से, उन स्कूलों का पूरा स्टैंडर्ड जो है गड़बड़ कर दिया। अध्यापकों के लिए सुविधाएं नहीं है, ट्रांसफर में बेमानी होती है, मंत्री घूस खाते हैं, इस तरीके की प्रॉब्लम यहां भी देखी। ये स्कूल इस बार 2014 में हमें नहीं मिला, तो शायद इनके नजदीक में कोई स्कूल खुल गया होगा। वहां की जो मैं ट्राइब बताया था बनराजी, बड़ी यूनिक ट्राइब है, और ये बनराजी उस भाषा को बोलते हैं जो वन ऑफ द ओल्डेस्ट लैंग्वेज ऑफ द प्लेनेट, ऑस्ट्रिक लैंग्वेज उसको कहा जाता है, ऑस्ट्रिक। और उस ऑस्ट्रिक लैंग्वेज की वोकैबुलरी को ये रिप्रेजेंट करते हैं, रखते हैं। नेपाल में इनकी संख्या ज्यादा है 22,000, उनकी भाषा पर काम भी किया है कोई स्कैंडिनेवियन यूनिवर्सिटी ने। ये हमारे यहाँ के बनराजी हैं। ये माना जाता है कि ये पुराने मंगोलॉइड हैं जिनका किसी और हिमालयन ट्राइब से फ्यूजन हुआ। डी एन मजुमदार ने इन पर एक चैप्टर लिखा था कभी, तो ये वहां पर मौजूद है अभी, और धीरे धीरे ये एक तरीके से इनको गुफाओं से तो निकाल दिया गया है, लेकिन मेन स्ट्रीम में यूं ही आना बहुत मुश्किल हो रहा है। जैसे बनराजियों की तरह ही हमारे जो गुजर हैं उनके लिए भी प्रॉब्लम बनी हुई है। गुजरों के मूवमेंट पर आपने रोक लगा दी है, लेकिन रातों रात कोई नोमड ट्राइब सेटल हो जाए, ये कैसे हो सकता है? आपको जरा धैर्य रखना चाहिए बकाया लोगों को, लेकिन वो धैर्य हमारे सिस्टम और हमारे समाजों के पास नहीं है। ये 2004 में जब हम जा रहे थे तो नदी में पुल नहीं था, इतने बड़े बोल्डर थे, और हम एक उसमें एक रोप में एक वो छोटा सा वो जा रहा है, उसमें हमारे रघुवीर चंद जो है नदी को पार कर रहे हैं। 2014 में आप देखिए कि ये बोल्डर सब गुम हो गए हैं, इतना बड़ा फ्लड जो है गोरी में आया है, कोई बोल्डर नहीं, इतना चौड़ा पार्ट हो गया है, बहुत कम चौड़ा पार्ट था, नदी बोल्डरों के बीच में बह रही है, उसी जगह पर इतना वो आ गया। तो 2013 की फ्लड गोरी नदी में भी कितनी वायलेंट थी, कितनी व्यापक थी, उसका अंदाजा है। आज इतने बड़े चेंज के बाद और इंडो तिब्बत ट्रेड के खत्म हो जाने के बाद भी लोग भेड़ पालते हैं, और आज भी उनके कारवां, उनके कारवां जो है ऊपर से नीचे जाते हैं, ऊन का ट्रेड करते हैं, अपनी हर बकरी को पहचानते हैं। आज भी वो सूखा मीट बनाते हैं, कोई बकरी गिर गई तो उसका यूज कैसे करें, तो उसको सुखा देते हैं। और आज भी उनका फोकलोर है जो उनकी बकरियों के ट्रांसह्यूमन नोमेडिज्म के साथ जुड़ा हुआ है। अब करवच नहीं होते, इनके पीठ में वो थैले नहीं होते हैं जिनमें एक जमाने में तिब्बत के लिए राशन जाता था और तिब्बत से फिर उनमें नमक लौटता था, जो साल्ट वा जो रॉक साल्ट होता था जो मेडिसिनली बड़ा रिच होता था वो आता था। इसलिए अब ये देख रहे हैं बकरियों की पीठ में कोई करवच नहीं है, क्योंकि दे आर नो मोर गोइंग टू देयर नेटिव अपर सेटलमेंट्स एंड फाइनली टू तिब्बत। तो अब छोटा मोटा करते हैं, लेकिन अभी भी बकरी पालन यानी कि बना हुआ है। ये हम लोग मुंशियारी से जरा आगे आते हैं तो वहां गांव में बैठे हुए हैं। गांव में सभा के बाद हम विदा करने जा रहे हैं, तो ये गांव की ग्राम प्रधान है, उसने लोगों को बच्चों सबको खाना खिलाया, उसके बाद हम विदा कर रहे हैं। तो इसमें हमारे बहुत सारे साथी इसमें दिखाई दे रहे हैं, इसमें हिमानी उपाध्याय भी दिखाई दे रही है जो अभी अशोका यूनिवर्सिटी में हिस्ट्री की पीएचडी कर रही है, जेएनयू से इसने एमफिल किया था। प्रकाश दिखाई दे रहे हैं, चंदन दिखाई दे रहे हैं, और बहुत सारे ये जॉन लेबर्ट दिखाई दे रहे हैं। जॉन लेबर्ट तो कुमाऊनी बहुत अच्छी बोलते हैं, क्योंकि कुमाऊनी फोकलोर पर उन्होंने काम किया था, तो बहुत दिनों बाद उनको कुमाऊनी बोलने का मौका मिला, तो लेकिन कभी कभी गलत बोल देते थे, फिर संशोधन किसी को करना पड़ता था। फिर आगे जाते हैं, आप देखिए अभी भी कोई भी इंटरमीडिएट टेक्नोलॉजी अप्रोप्रिएट टू द विलेजेस हम इवॉल्व नहीं कर पाए। पंतरगढ़ यूनिवर्सिटी हमारे पास है और बहुत सारे संस्थाएं हमारे पास है, ठीक है कि हम श्री हरकोटा से आसमान में कहां कहां क्या क्या फेंक रहे हैं, अभी चांद के बाद मंगल में जाने वाले हैं, लेकिन ये बेचारी गांव की एक बूढ़ी माँ के लिए धान के खेत के खरपतवार को हटाने वाला कोई ऐसा वो नहीं बना पाए हैं जो बिना जानवर के चला जा सके। इसलिए आगे माताजी लगी हैं, पीछे पिताजी लगे हैं, क्योंकि अगर इसमें बैल को ले जाएंगे तो धान के पौधे क्रश हो जाएंगे। तो खरपतवार को निकालने का ये पारंपरिक तरीका अभी भी बना हुआ है और हम उसमें फेल हुए हैं। दूसरी ओर गर्मियों की छुट्टियां हो रही हैं और बच्चे जो हैं अपनी अगली स्कूल की तैयारी के लिए पत्थर फोड़ने में लगे हुए हैं, ताकि जो पर डे उनको 100+ मिलेगा उससे फिर अगले साल की वो फीस चुकाएंगे। तो ये उस इलाके में ये नॉन भोटिया बच्चे हैं जो अभी पढ़ लिख नहीं पा रहे, क्योंकि वो रिजर्वेशन का लाभ भी उनको नहीं मिला और सोशली रिच भी वो लोग नहीं है। बीच बीच में बहुत अच्छे दृश्य हमको दिख जाते थे, जैसे हम नैनसिंह के दूसरे गांव नीचे वहां पहुंचे, मुंशियारी के नीचे मतकूट में, वहां से पंचचुली का एकदम सनसेट के समय का व्यू हमको मिला। हालांकि ऐसे व्यूज को देखने की फुर्सत इस यात्रा में हम लोगों को बहुत कम होती थी, लेकिन दिख गया तो देखे। फिर मुंशियारी में हम पहुंच गए, मुंशियारी वहां का बहुत बड़ा केंद्र है। तो हमारा एक टारगेट एरिया रहता था कि हम ज्यादा से ज्यादा बच्चों के बीच जाएं, जहां भी स्कूल होता था हमारे साथी उसमें बोलने के लिए जाते थे, उनके अनुभव लेते थे, अपने अनुभव बताते थे। तो ये मुंशियारी के जीआईसी में और ये जीजीआईसी में
सभाएं हो रही हैं और लोगों से संबोधित कर रहे हैं। ये लड़कियों के स्कूल में दूसरे साथी जो टीम गई उनसे भी बातचीत हो रही है। ये वो इलाका है जिन्होंने बहुत बड़े एक्सप्लोरर हमें दिए, पंडित नैन सिंह रावत और किशन सिंह रावत जैसे एक्सप्लोरर हमको दिए नंबर वन। और मोस्ट ऑफ द माउंटेनियर्स आर फ्रॉम दिस वैली, जो एवरेस्ट में चढ़े। जो आपने लवराज धर्म सत्तो का नाम सुना होगा, ही हैड कम बैक फ्रॉम द सेवंथ असॉल्ट, शब्द तो हमने हटा दिया अब क्योंकि एडमंड हिलरी ने कहा था ना कि असॉल्ट, और जब वो ऊपर से चढ़ के आया उसने कहा कि आई टच द बास्टर्ड, कहा क्योंकि उनके मन में जीतने का भाव था। लेकिन हम कह रहे हैं कि आप एक क्षण के लिए पीक पर जा रहे हो फिर उसके बाद अपने औकात में नीचे को आ जा रहे हो, लेकिन उसमें एक आपने शब्द ऐसा जोड़ दिया कि हम उसको विन करेंगे, फलाना करेंगे। लवराज धर्मसत्तो बहुत हम्बल है। उसने कहा मैं वहां गया तो मैंने सबसे पहले नमस्ते करी, फिर मैंने एक फूल चढ़ाया और फिर मैंने फोटो लिए, देन आई कॉल डाउन। जब वो लौटता है तो वो जो बहुत सारे माउंटेनियर कूड़ा करकट ऑक्सीजन के सिलेंडर उन सबको अपने ग्रुप के साथ लेके नीचे आता है। उसके साथ में से चार एक्सपेडिशन ऐसे रहे जिसमें एवरेस्ट में जमा किए गए कूड़े को वो नीचे लाया, फिर नीचे हेलीकॉप्टर से वो काठमांडू भेज के फिर उसको डंपिंग या उसका रीयूज वगैरह वगैरह किया। तो फिलहाल इस घाटी ने बहुत सारे हमें माउंटेनियर दिए हैं अपार्ट फ्रॉम टू ग्रेट सर्वियर्स। वहां से हम आगे बढ़ते हैं क्योंकि जल्दी जल्दी आपको ले जाते हैं। फिर ये बीच में जो पेस्ट्रल जो ये भोटिया समाज है ये जब अपने लोअर सेटलमेंट से अपर सेटलमेंट के लिए जाता है तो इस तरीके के झोपड़े बहुत जगह बना देता है जहां वो एक मेकशिफ्ट काइंड वो होता है। तीन चार दिन इनके जानवर यहां चरेंगे फिर उसके बाद वो आगे चले जाते हैं। अब हम एक जगह पहुंचे कालामुनी में। आपको मैं ये बताऊं ये जो अभी मूर्ति जिनकी बन गई है ये वो बाबा हैं जिन्होंने 84 की 94 की और 2004 की यात्रा में हमारे होस्ट थे, हमें भात खिलाया, आलू खिलाए। अब वो डेथ हो गई उनकी, उनका शिष्य बैठा हुआ है। उसको जब हमने कहा तुम्हारे गुरु ने तो उन्होंने कहा कि गुरु तो ये हो गया, गुरु की मूर्ति बन गई है। तो आप सोशल चेंज को कैसे समझोगे? जैसे हम दो दो तीन तीन जनरेशन से मिल रहे हैं ना, दस दस साल में आपको मिल रहे हैं, बच्चा बड़ा हो गया है, बड़ा बूढ़ा हो गया है। इस बार गए तो बूढ़ा, उनका दादाजी कहाँ है, उन्होंने कहा वो चले गए, दो पर के साल खत्म हो गए। तो बहुत तरीके के एक अनुभव जो है आपको समाज और उनके परिवारों को लेके होते थे। और ये जो योगी हैं इनको पता नहीं था कि इनके गुरु जो हैं वाइल्ड लाइफ के बड़े एक्सपर्ट थे, फौज में रहे थे और उसके बाद योगी हो गए थे, और उनको जड़ी बूटियों का अच्छा ज्ञान था, दो तीन हिरण पाले हुए थे। तो ये कहीं से बाद में आके इन्होंने इस स्थान को आबाद करना शुरू किया। आगे बढ़ते हैं तो अब हम रामगंगा की घाटी में आ गए। ये विलेज लाइफ जैसी होती है, महिलाएं हैं, बच्चे हैं, बकरियां हैं, गाय हैं, सब दिखाई दे रहे हैं। आपको ये नल दिखाई दे रहे हैं जिनमें कपड़े टांगते हैं, ये वो नल हैं जो पानी की किसी स्कीम के अंतर्गत आए, और नलों से पानी नहीं आई, हवा आई तो बाद में लोगों ने उसको खोल करके कपड़े सुखाने का बना दिया। तो जो स्कीम्स की जो वो है एक तरीके से फेलियर है, स्कीम्स को कभी भी तरतीब से न करने का जो एक रोग है हमारे यहाँ, वो बहुत जगह आपको पहले भी 74 में भी दिखा था, 84 में भी दिखा, 94 में, इवन नए राज्य में भी हमने इसको देखा। आगे बढ़ते हैं। आप कह रहे होंगे ये टेलर क्यों दिखाया जा रहा है? जो ये यारसा गुम्बा आया है इसने एकदम से एक इकोनॉमिक एक एक्टिविटी हमारे यहाँ बहुत बढ़ा दी है। इकोनॉमिक एक्टिविटी फिर और एक्टिविटीज को भी बढ़ाता है, विच इंक्लूड्स क्रिमिनलाइजेशन ऑफ द थिंग्स। अब ये पॉलिथीन के वो बना रहा है जो घोग होते हैं बरसात से बचने के लिए, और टेम्पररी टेंट बना रहा है ताकि लोग हाई एल्टीट्यूड में जाएं और स्नो जो स्नो लाइन है स्नो मेल्ट होते ही यारसा गुम्बा का जो बर्ड है वो दिखाई देता है। क्योंकि 10-15 लाख पर केजी आपको दाम मिलता है तो आप सब निकालने में चले जाते हैं। तो ये टेलर की बनाई है, ये यहाँ से बड़े पॉलिथीन के थैले लाता है और घर में वो कहता है मैं आजकल कपड़े नहीं सिलता हूँ, आजकल मैं सिर्फ पॉलिथीन का काम करता हूँ ताकि यारसा गुम्बा कलेक्शन के लिए जो लोग जाएंगे वो अपने आइटम मेरे से खरीद ले जाएंगे। ये यारसा गुम्बा मैंने परसों भी आपको दिखाया था, ये वो यारसा गुम्बा है जो यूनिक किस्म का एक कीड़ा जड़ी बोलते हैं इसको, बहुत सारा राइटिंग इस पर छपा हुआ है। नेपाल में तो इस पर फिल्म भी बनी है और सिविल वॉर की स्थिति भी कभी कभी आ जाती है। और इसकी शुरुआत वहां हुई कि तिब्बत में एक बीमार घोड़ी को लेके एक पेस्टोरिस्ट अपने ऊपर के इलाके में गया, उसने देखा कि और तो ठीक ही था, ये बीमार घोड़ा भी जो है एक हफ्ते में ठीक हो गया। उन्होंने कहा कि ये एक हफ्ते में ठीक कैसे हो गया, इसके तो घाव भी थे वो भी थे। और बाद में पता चला कि उसने जो घास चरी उसमें कोई चीज थी, करते करते कीड़ा जड़ी मिली जो हाफ फ्लोरा हाफ होना है, और उस तरीके से तिब्बत में एक्सप्रेशन ऑफ कीड़ा जड़ी हुआ, यारसा गुम्बा हुआ। और उसके बाद फिर ये नेपाल में हुआ, फिर हमारे यहाँ हुआ, अभी हिमाचल तक नहीं पहुँचा है लेकिन उत्तराखंड के आधे हिस्से में यारसा गुम्बा हुआ। और लाखों का बिजनेस इसमें होता है। कभी आप लासा जाओगे, काठमांडू जाओगे तो दुकानों में कीड़ा जड़ी ही ऐसा आइटम है जिसके डब्बे में लॉक लगा रहता है, जब आप खरीद ही लेंगे तब वो खोलेंगे उसको।
जांच पड़ताल के लिए आपको चैंबर में ले जाते हैं, क्योंकि 15 लाख 20 लाख रुपया होता है, एक चीड़ा जड़ी की कीमत भी 1000 रुपया होती। तो ये एक बहुत बड़ा आइटम इधर के सालों में आया है। हम लोग सोचते थे कि कीड़ा जड़ी आ गई तो वाइल्ड लाइफ बच जाएगी, लेकिन हमारा दुर्भाग्य यह रहा कि कीड़ा जड़ी को लाने वाले लोग वाइल्ड लाइफ की और ज्यादा डैमेज करने लगे, आग जलाने लगे, वह बुश जलाने लगे, जूनिपर जलाने लगे। तो दो तरीके की दिक्कतें हुई उस समय। अब ये कीड़ा जड़ी से पैसा आने लगा। पैसा अगर बॉय को मिला, लड़के को मिला, तो उसने तो शराब में खोया, कभी मोटरसाइकिल में खोया, या बड़े म्यूजिक सिस्टम को खरीदने में खोया। लेकिन जब बाकी हाथ में वो पैसा पड़ा तो वो कीड़ा जड़ी किस में बदल गई? सोने में बदल गई, संपत्ति में बदल गई। हमें चमोली जिले की दो लड़कियां ऐसी मिली जिन्होंने 7 साल में इतनी कीड़ा जड़ा जमा की कि देहरादून में जमीन लेने के बाद एक 3 कमरे का मकान बनाने में वो कामयाब। तो अर्निंग कैसे दे सकती है नेचर कभी आपको, उसका नमूना है। तो ये महिलाओं के हाथ जहां जहां कीड़ा जड़ी का पैसा आया वो एक अच्छे काम में जुटा और उन्होंने अपने परिवार की केयर की और अपनी संपदा में इजाफा किया। ये कारवां जा रहा है, ये कारवां ऊपर पहाड़ों में जा रहा है जहां पर स्नो लाइन के आसपास, जहां पर स्नो मेल्ट होगी और उसके बाद आप कीड़ा जड़ी का इंतजार करेंगे और उसको कलेक्ट करेंगे। वहां के लिए सब सामग्री जा रहा है, मैगी भी जा रही है वहां पर। और एक जगह तो हमें आश्चर्य हुआ, लासा बियर के बोतलें भी वहां मिली, क्योंकि तिब्बत के बॉर्डर से लासा बियर भी वहां हरे बोतल वाली बोतलें जो है वो आ जाती हैं वहां पर। तो यानी कि इतना अर्न करते हैं उससे वो, फिर उसमें इन्वेस्ट करने में भी चूकते नहीं है। खैर हम आगे बढ़ गए तो हम एक जगह पर पहुंचे बिरथी में, जहां मौसम है अभी खेती का, लेकिन उसके बावजूद भी लोग अपना काम करने के लिए आए हुए हैं। तो महिलाओं की सभा हो रही है और हमारे साथी बोल रहे हैं, और इसमें जो गीत को लीड करने वाला है वो वही अखिलेश है जो आपके इसी बेंगलुरु का प्रोडक्ट है और यहाँ इंडियन इंस्टीट्यूट साइंस में पढ़ा, वहाँ से उसने प्रोजेक्ट किया, अभी कहीं और गया हुआ है। मैंने वेंकट से उसकी मुलाकात कराई, वो बहुत ही क्रिएटिव है और कृषि एग्रीरियन डाइवर्सिटी में बड़ी रुचि है, उसने बीजों का बड़ा कलेक्शन किया और अभी किसानों के बीच भी काम कर रहा है। वो कुमाऊनी और गढ़वाली गीतों को लीड करता था, वो यहाँ गीत कर रहा है, बातचीत कर रहा है। गीत गाने के बाद फिर हमारे साथियों की बातचीत उनके साथ होगी। ये करीबन 20 साल पहले का, पिछली 84 की यात्रा का है, जब हम लोग उसी गांव में जा रहे थे तो वहां और महिलाएं किस तरीके से हम लोगों को मिली और बातचीत हुई। और फिर रात में उन्होंने, उस दिन करीबन हम 60 के करीब लोग थे, उन सबके खाने की व्यवस्था की, जैसे शादी ब्याह होता है पूरी सब्जी बन रही है, और खिलाने के बाद उन्होंने बच्चों की तरह अपने रिश्तेदारों की तरह हमको पाला। फिर रात में उन्होंने कहा, खाना तो खा लिया लेकिन नाच यहाँ का जो गीत है वो भी तो आना चाहिए। और रात में करीबन 10:30 बजे के बाद उन्होंने चाचेरी शुरू की, पूरी महिलाएं और बच्चे आए और उस चाचेरी में उन्होंने, हुआ तुम लोगों को यूनिवर्सिटी में ये तो नहीं सिखाएंगे कि हाउ टू स्टेपिंग इन दिस स्कीम ऑफ डांस, तो वो पूरा डांस सिखाया। हमारे बहुत सारे साथी हैं, कुछ हुड़के बजा रहे हैं, टोपी वाले दिखाई दे रहे हैं, और बकाया महिलाएं और वहाँ की लड़कियां और बच्चे हैं जो हैं। तो ये भी एक तरीके की लर्निंग होती थी जिसको हम इंस्टीट्यूशनल वेज में जो है अपने नई पीढ़ी को ट्रांसमिट नहीं कर पाते। अगले दिन वो विदा करने के लिए आए, ये इतना बड़ा ग्रुप था, इनको उन्होंने खाना खिलाया। हम लोगों के लिए ये ग्रुप मैनेज करना संभव नहीं था, तो हमने 3 भागों में इस ग्रुप को बांट के अलग अलग रूट में भेजा और उनको हिदायत दी कि एक हफ्ते बाद वहां मिलेंगे, तुम इस रूट से इन गांवों को कवर करते हुए वहां आओगे। और फिर ये माताजी जाते समय उसी तरीके से पेश हुई जैसे अपने बच्चों को विदा करते समय होती। आपको आश्चर्य होगा कि हर एक को इंडिविजुअल तिलक लगा रही हैं, फूल ले रही हैं, चावल माथे में लगा रही हैं, उसके बाद एक 10 रुपये का नोट भी उन्होंने एक लिफाफे में रखा हुआ है कि ये मेरी ओर से तुम्हें गिफ्ट है। और एक जरा नोटोरियस लड़का था, उससे ये भी कहा, खबरदार बीड़ी मत पीना, हालांकि हमें खर्च नहीं करना था पैसा में। तो एक माँ कितनी माँ होती है उसका अनुभव भी इन यात्राओं में होता था। और हर माँ में हम लोगों को अपनी माँ दिखती थी, हर एक को लगता था कि, और इस यात्रा के अंत में हमें ये लगता था कि हमारी कितनी माताएं हैं, कितनी माएँ हैं हमारी। तो ये इस यात्रा का एक और अनुभव था। फिर हम विदा होने के बाद गए, फिर अलग अलग ग्रुप में बढ़ गए, यहाँ से एक ग्रुप ऊपर को गया घाटी में रामगंगा की, कुछ नीचे से गए। इसमें ये मैं बताना भूल गया, इसमें ये अभी येल में शायद ये एंथ्रोपोलॉजी की रिसर्च कर रही है, उसमें ये जामिया मिलिया में नहीं, दिल्ली स्कूल इकोनॉमिक्स में एमफिल कर रही थी, मैं नाम भूल गया हूँ, कुछ मुस्लिम नाम है, नाम दिमाग से उतर रहा है। तो ये आई थी और बहुत दिन तक हमारे साथ रही थी, और बहुत सारे लोग इसमें हैं। तो इसमें बहुत सारे रिसर्चकर आए जो अभी कहाँ कहाँ दूसरी जगहों में चले गए हैं। आगे बढ़ते हैं,
अब हम ऊपर को जा रहे हैं, हमारा ये ग्रुप छोटा हो गया, अब हम 10-12 लोग हैं और इसमें हम इधर से गुजर रहे हैं। कमल जोशी दिखाई दे रहे हैं, सफेद दाढ़ी वाले सबसे अनुभवी हम हमारे लोगों में हम कहते थे। आगे बढ़ते हैं तो फिर हम एक छानी में पहुंच जाते हैं जहां पेस्टुलिस्ट अपने जानवरों को लेके गए हैं, जड़ी बूटियों का उनको अंदाज है, एक छोटी सी छोटी झोपड़ियां बनाते हैं जिनमें वह रहते हैं और जानवर खुले में रख जाते हैं। और इसी उसमें हम लोगों को बच्चे मिले और पता चला कि 74 में स्कूलों में लड़कियां मिलती नहीं थी, 84 में कुछ लड़कियां दिखने लगी, 94 में जरा बढ़ी, और अभी हमने देखा कि हर जगह हाईस्कूल किसने टॉप किया है, सरिता ने, इंटर किसने टॉप किया है, बिमला ने, हर टॉपर लड़की। तो चेंज किस तरीके से आता है, जिन लड़कियों को हम स्कूल जाने से एक तरीके से कहते थे कि नहीं तुम्हारा स्कूल की नहीं, तुम्हें तो जल्दी काम करो और कुछ साल बाद तुम्हारी शादी हो जाएगी, भाई पड़ेगा, वहां रोती थी लड़कियां हमारे कैंप उसमें यात्राओं में बहुत बार लड़कियां रोती थी कि 5 के बाद भैया को तो भेज दिया हमको नहीं भेजा, 8 के बाद भैया को तो भेज दिया हमको नहीं भेजा, आदि आदि। लेकिन अब लड़कियां बहुत आगे पढ़ने में आई हैं। वो एक लड़की बैठी हुई है, उसने कहा कि मैंने इंटर किया है। हमने कहा कितने नंबर आए, तो उसने कहा मैं फर्स्ट निकली। हमने कहा परसेंट क्या था, उसने कहा 78, 78% था इंटरमीडिएट में यूपी बोर्ड उत्तराखंड बोर्ड से, अब वो पिथौरागढ़ में बीएससी कर रही है। तो ये एक चेंज हमने देखा जो 74 में हम अब ड्रीम में भी नहीं सोचते थे कि लड़कियां इस तरीके से पढ़ के आगे निकलेंगी, वो इस तरीके से आगे आ रही हैं। तो बहुत सारे पॉजिटिव एस्पेक्ट भी यात्राओं से हमें देखने को मिलते हैं। ये मेरे ख्याल में 84 या 94 की यात्रा है, उस नामिक गांव में जो रामगंगा घाटी का आखिरी गांव है, और नीचे एक वो झरना दिखाई दे रहा है पत्तू का, वो नामिक गांव में ही हम लोग हैं, छोटी सी खेती होती है वहां का इलाका दिखाई दे रहा है। नामिक गांव के बाद रामगंगा आ जाती है, रामगंगा ईस्ट, उसके बाद बागेश्वर जिला पुराना अल्मोड़ा जिला शुरू हो जाता है, तो सामने ये गांव दिखता है, उस गांव की ओर जाते हैं और नदी को पार करना होता है बीच में, लेकिन उससे पहले गांव में सभा होती है। ये देखिए जो 2013 की जो फ्लड आई, इसमें पहले पुल नहीं था, पहली बार हम एक तख्ते से इसको पार करते थे, 2004 में ये पुल बनना शुरू हुआ, 2014 में हमको ये पुल मिल गया, लेकिन 2013 की फ्लड की जो सिल्ट है अगर आप देख पा रहे हैं यहां तक नदी, उस बार जो फ्लड आया फ्लड का लेवल यहां तक गया और ये पूरा वनस्पतियां काटते हुए ले गया, और जो सिल्ट है ये पुल के नीचे आपको ये सिल्ट का डिपॉजिट दिखाई दे रहा है, जहां जहां इस तरीके का स्पेस मिलता है नदी छलका करके अपनी सिल्ट को डिपॉजिट कर देती है और आगे निकल जाती है, जहां फैलाव होगा पाट होगा वहां सिल्ट जमा होगी, जहां गोर्ज होगा वहां सिल्ट के रुकने की गुंजाइश नहीं होगी, आगे की फोटो में भी आप देखेंगे। तो हिमालयन रिवर का पूरा बिहेवियर किस तरीके का होता है, जब वो इसमें गुस्से में होती है, यानी कि जब फ्लड उसमें एक्सप्रेशन में होती है, उसमें कभी कभी ये होता है कि उसमें पानी 50-55% होता है और सिल्ट जो है लगभग उसके बराबर होती है, कभी कभी पानी 40% हो जाता होगा, सिल्ट उसमें 40-45 से बढ़ के 50-55% हो जाती है, तो फिर उसकी वायलेंस उतनी ज्यादा नदी की बढ़ जाती है, उतना ही वो इरोड करती है, उतना ही किनारों को काटती है। ये एक तरीके से जहाज है यहां के, क्योंकि जहां आखिरी मोटर हेड है वहां से आगे यही सामान इनमें जाता है। जब हम 74 की यात्रा में गए थे तो आखिरी बस स्टेशन से जो गांव थे उनकी दूरी 8500 किलोमीटर तक थी, आज वो दूरी घटके 25 किलोमीटर तक आ गई, लेकिन 25 किलोमीटर दूर आज भी पैदल आपको जाना पड़ता है, उसमें ये घोड़े यही काम आते हैं, सीमेंट जा रहा है, लोहा जा रहा है, कोई साहब जा रहे हैं, इन घोड़ों का बहुत बड़ा रोल है। आपको पता है खच्चर का दाम क्या है, बायोलॉजिस्ट हैं बहुत सारे यहां, बताइए, खच्चर का दाम एक जोड़ा 3 लाख रुपए का, मारुति कितने में आती है, यानी कि दो खच्चर हैं तो आपके पास एक मारुति तो है ही, तो खच्चर वहां का बहुत बड़ा आइटम है, और खच्चर का कोई ब्रीडिंग सेंटर अभी तक हम नहीं बना पाए, और तिब्बत में भी खच्चरों का बहुत बड़ा रोल था, आर्मी में भी बहुत बड़ा रोल था, मूलप्लॉट तो खच्चर की खोज में आया था। तो ये अभी भी ऐसे इलाके बचे हुए हैं, आज भी आईटीबीपी को, आर्मी को, इन सबको ये सब चाहिए। ये बच्चे स्कूल वाले हैं जो हमें वहां मिले, और उनके हेडमास्टर भी मिले, उनको लगा कि कोई इंस्पेक्टर ऑफ स्कूल्स आ गए, फिर हमने पहले ही आवाज लगाई कि नहीं इंस्पेक्टर स्कूल नहीं, अस्कोट आराकोट वाले हैं, तो ये कहीं आपके नजीमाबाद के रहने वाले टीचर हैं, इसलिए स्थायी रूप से वहां रहता है, सिर्फ लंबी छुट्टियों में जाता है, नहीं तो बहुत जगह एब्सेंटी टीचर्स बहुत ज्यादा दिखाई देते हैं। ये जिस इस तरीके की कैनोपी हर जगह मिलेगी, आपके जो लोकल डाइटी हैं उनको समर्पित जो सैक्रेट ग्रोव्स हैं वो हर जगह इस तरीके के मिलेंगे, जहां पर आपको वहां की रिप्रेजेंटेटिव स्पीसीज और दिखाई देती है। ये नंदा देवी के मंदिर के चारों ओर इस तरीके के पेड़ जंगल आ गया है। आगे बढ़ते हैं, इसमें आपको एक सिम्फनी की फीलिंग हो रही होगी ना, तीन भैंस, तीन मैंस, ये आप एक अनुपात आपको दिख रहा हो,
तो हमारे भी हमको भी अंदाज नहीं आया जब मैं सबसे पीछे जा रहा था क्योंकि मैं गांव में बात करने में रह गया था. मैंने देखा कि कुछ तीन तीन का कुछ खेल है और ब्रह्मा विष्णु महेश है कि क्या है. तो अब सब सावधान हो रहे हैं, उधर भी देख रहे हैं आप. तो ये एक बुग्याल है, एक पास्चर लैंड है और उसमें ये जानवर चरने के लिए आए हैं. और हम अगली घाटी में, अब हम सरयू की घाटी की तरफ निकल रहे हैं. ऐसे बीच में हम लोग बैठ जाते थे, सब थके मांदे, पिट्ठू अपने बिछाते थे. पिट्ठू में कुछ होता नहीं था. नॉर्मल जब हमारी रॉयल ट्रैकिंग होती उसमें बिस्कुट होते थे, कोई विटामिन बी कॉम्प्लेक्स निकालता था, हमारे एक साथी जो है अपना च्यवनप्राश निकालते थे. लेकिन इस यात्रा में आपको अगले गांव में ही कुछ मिलना है, पानी मिल सकता है बस आपको वहां. और कभी कभी हम वाइल्ड फ्रूट्स को बहुत ढूंढते थे, हिसालू किरमड़ वगैरह वगैरह. वो उधर उस तरफ की घाटी से इस तरफ की घाटी में ये लोग अब आ रहे हैं क्योंकि पुराने रास्ते अभी भी चलते हैं. ये रोडोडेंड्रोन का पौधा पीछे दिखाई दे रहा है अभी, क्योंकि फ्लावरिंग का सीजन चला गया है, जून का महीना है. ये हम जब 2004 में गए थे तो इन लोगों ने हमें अपने इस झोपड़ी में शरण दी थी. और 2014 में ये दो भाई अपने बकरियों के साथ जो आए हुए हैं उन्होंने कहा था कि हमारे उसमें रहो. हमने कहा हम 12 जने हैं, इस छोटे से झोपड़े में कैसे रहेंगे. तो वो कहने लगा कि अरे बाहर सो जाओगे, खाना तो पकाई दूंगा मैं. तो यानी कि आप अपनी साधनहीनता का रोना नहीं रोते हैं, आपके पास जो भी है उसको भी शेयर करना चाहते. उन्होंने ये भी कहा अनाज कम होगा तो क्या हुआ, इतनी बकरियां हैं, बकरियों का दूध पिला दूंगा. और दूसरे वाले छाने में भैंस वाले हैं, उनका दूध ले आएंगे. तो लेकिन हम लोगों को अगले पड़ाव में जाना था क्योंकि एक दिन भी अगर पीछे हो जाए तो पूरी स्कीम गड़बड़ा जाती थी. आगे बढ़ते हैं तो ये इस तरीके के जो जहां पर कैचमेंट डिवाइड होते हैं वहां ये एक बड़ा रिवाज है, कोई देवता स्थापित हो जाता है वहां, लकड़ी डालने का, पत्थर डालने का, मेमोरियल स्टोन जैसे आपने तिब्बत में देखे होंगे ना, पत्थर के ऊपर पत्थर के ऊपर पत्थर रख के मिनारेट्स बनाते हैं. ये लेटर अमेरिका में भी है, आल्प्स में भी है, हमारे यहां भी है. तो यहां वो लकड़ियों को रखने का, पत्थरों को रखने का रिवाज है. यहां से हम सरयू के कैचमेंट में चले गए. वहां पहुंचे तो स्कूल के बच्चे तो आ गए थे लेकिन मास्टर नहीं आई थी और हमारे बच्चों हमारे साथियों ने वहां पढ़ाना शुरू कर दिया. हमारे अजीम प्रेम जी फाउंडेशन के लोग भी थे, उनकी कोरस शुरू हो गई थी. उतने में डरी हुई बेचारी मास्टरनी आ गई. उन्होंने कहा मैं तो अस्थायी रूप से हूं, आप लोग कहां से आए. हमने कहा हम आकाश मार्ग से आए, लेकिन तुम घबरा क्यों रहे हो, हम अस्कोट आराकोट वाले हैं. उन्होंने कहा कि जो मेन मास्टर है वो तो चला गया है, मेरे को चाबी भी नहीं दे गया और बच्चों को बच्चे बाहर ही हैं और ऐसे ही चला रहे. तो इस तरीके से स्कूलों की व्यवस्था बहुत बुरी है एक तरीके से, धीरे धीरे वहां हो रही है. तो हमारे लोग कोरस गा रहे हैं बच्चों के बीच में. आगे बढ़ते हैं और सरयू घाटी के ये सेटलमेंट हैं, बहुत डिफिकल्ट ज्योग्राफी है, छोटे छोटे खेत हैं. आगे बढ़ते हैं तो ये आप देखिए कि पहली बार एक जो टेक्नोलॉजी है उसका इंट्रोडक्शन आपको दिखाई दे रहा है. ये जो चादर डुला करके जो हस्क को उड़ाया जाता था उसके लिए एक ये जो विवेकानंद लेबोरेटरी ने एक छोटी सी वो बना दी. तो अब तीन के बदले दो आदमी इसमें कर सकते हैं, वो पंखा चलाएगा और वो हस्क उड़ जाएगा, जो बीज जो अनाज है वो नीचे आ जाएगा. लेकिन अभी तक ये इस तरीके की छोटी छोटी चीजें भी हमारे यहाँ नहीं बन पाई हैं. दूसरी ओर जो इंडिजिनस साइंस टेक्नोलॉजी है वो है, ये एक वाटर मिल है जिसमें आज भी अच्छा खासा पिसाई होती है. लोग बाग धान को वो अपने सरसों भी वो करते हैं और कहीं कहीं उसमें लकड़ी की चिराई भी होने लगी है. ये ट्रेडिशनल हाउसिंग है, देखिए ये घर मिट्टी से लिपा हुआ है, पत्थर का बना हुआ है, लकड़ी का है, नीचे जानवर हैं, ऊपर मनुष्य हैं. और सबसे बड़ी मजेदार बात है कि यहाँ चिड़ियों के लिए घोंसले बने हुए हैं, यानी कि आपके साथ नीचे जानवर हैं पालतू आपके, ऊपर ये चिड़ियों के रहने की व्यवस्था है. और ये जो आपको छेद दिखाई दे रहे हैं ये मधुमक्खी के छत्ते हैं, लकड़ी के एक बड़े उसमें मधुमक्खियों को आप पालते हैं वो भी है. यानी कि एक बहुत तरीके की चीजों का कोएग्जिस्टेंस जो है आज की रूरल लाइफ में हमारे यहाँ दिखाई देता है. आगे बढ़ते हैं, एक बहुत बड़ा हाइडल प्रोजेक्ट बन रहा है तो उसके लिए सड़क भी बनी हुई है, पाइप भी आ रहा है. फिर पता चला वो फेल हो गई तो उसका स्ट्रक्चर जो है भद्दा उस वाइल्डनेस में इन्होंने छोड़ दिया है. 2013 की फ्लड में जितने सरयू नदी में छोटे छोटे प्रोजेक्ट थे उनको वो उड़ा ले गई. अब वो दोबारा बना रहे हैं तो उनको पुल उन्होंने बना दिए हैं. और दूसरी ओर जो आदमियों के लिए जो पुल है उनकी ये दशा है. आप इधर मोटर रोड बना रहे हैं तो एक पैदल चलने वाले पुल के ऊपर आपने मोटर रोड का मलबा डाल दिया, देख रहे हो ना, पूरी पुल में कहीं से पुल में इस तरफ से जा नहीं सकते हैं. तो लोग अब उधर से जाना शुरू कर रहे हैं. तो हमारे यहाँ एक इस तरीके का डेवलपमेंट आता है कि पुरानी कोई चीज ठीक ठाक है उसको भी डिस्ट्रॉय करता हुआ वो नया डेवलपमेंट आता है, लेकिन वो खुद अपना टिकता और रुकता नहीं है. ये एक बहुत ही इंटर रीजनल मोहब्बत का दृश्य है. ये जो भाई साहब हैं ये दानू साहब फौज में थे और ये जो लेडी हैं शी इज फ्रॉम केरला. हमने कहा मोहब्बत कहाँ हुई, उन्होंने कहा दिल्ली कैंट में हुई. फिर उन्होंने बताया कि शादी करके यहाँ आ गए. फिर हमने पूछा आपने कुमाऊनी सीख ली, तो दीदी ने बताया हाँ मैंने कुमाऊनी सीख ली. तो मैंने कहा व्हाट अबाउट यूर सैया, इन्होंने मलयाली सीखी. अरे ये कहाँ सीखेंगे, इन्होंने नहीं सीखी. तो इंटर रीजनल मैरिजेज भी एक
अलग किस्म का नमूना है। मैं आदि शंकराचार्य में जब लंबोदरी ब्राह्मण उत्तराखंड में आए होंगे, उसके बाद मुझे दूसरा उदाहरण मिला जब कोई मलयाली महिला एक रूरल कुमाऊनी के साथ उनके गांव में रह रही है, और इस गांव का जो रेस्टोरेंट है उसमें सबसे बड़ा आइटम क्या होगा बताया आपको? डोसा। पिंडारी जाने वाले जो थे उन्होंने कहा वहां डोसा मिलता है, उसी रूट से चलो। हमने कहा डोसा कौन है? तो पता चला यही मलयाली जो भाभी जी हैं ये डोसा बनाती हैं। तो इस तरीके के इंटर रीजनल अफेयर्स और जो बहुत बड़े अच्छे संकेत हैं उनके उदाहरण भी बहुत जगह हमें मिले। ये जो पाइन नीडल्स हैं उनको जंगल से ला रहे हैं, बहुत ज्यादा आग जला देते हैं इससे, अब तो इस बार बिजली भी इससे बनने लगी है। तो इसका मैनेजमेंट करते थे लोग बाग जानवरों की बेडिंग के लिए, उसके लिए देर सवेर ये गल जाते हैं, लेकिन बहुत देर से गलते हैं, इसलिए जो गर्मी में आग जलाने में, जंगल में आग फैलाने में योगदान देते हैं। आप कहोगे ये क्या है, ये टेलीफोन कहीं से भी नहीं लगता है। तो अब ये यहाँ के जो GIC है, और हम 5 जून को पर्यावरण दिवस वहां मना रहे हैं, तो उन्होंने फोन रखे, उन्होंने कहा था कि कोई वहां से दिल्ली से कोई BBC के संवाददाता बात करना चाहते हैं, और अल्मोड़े से कोई दैनिक हिंदुस्तान के संपादक, बागेश्वर से कोई दैनिक हिंदुस्तान के संवाददाता बात करना चाहते हैं, और फोन नहीं लग रहे हैं, तो आप फोन को मत छूना, और जो वो होता है वो स्पीक जो मुंह में और कान में डालते हैं वो हमें डलवाया उन्होंने, उन्होंने कहा फोन को मत छूना और यहां से बात करते रहना, और बात करने लगे तो कम्युनिकेशन का ये स्थिति है। अगर आप नेपाल के बॉर्डर में फोन मिलाएंगे तो आपका फोन नहीं लगेगा, कोई इंडियन कंपनी नहीं लगेगी और BSNL नहीं लगेगा, नेपाल हेलो नेपाल लग जाएगा और 80 रुपये आपके कट जाएंगे। और अगर आप उत्तरकाशी में हैं तो आपका उत्तरकाशी या उत्तराखंड या देहरादून नहीं लगेगा, शिमला लगेगा, आपका जो कुछ पैसे कटने चाहिए वो 2 रुपये कट जाएंगे। तो उत्तराखंड जैसा इलाका जिसका नेपाल के साथ बॉर्डर है, तिब्बत के साथ बॉर्डर है, वहां यानी कि 20वीं शताब्दी के दूसरे दशक में कम्युनिकेशन का सिस्टम इतना एक तरीके से फेलियर है, वो हम ठीक से नहीं कर पाए हैं ये दूरस्थ इलाकों में, जबकि इसका बहुत बड़ा उपयोग हो सकता है, बाजार में चीजें आने में हो सकता है, दुर्घटनाओं की सूचना देने में हो सकता है, फॉरेस्ट फायर में हो सकता है, लेकिन अभी भी ये बहुत परफेक्ट जो है सिस्टम नहीं बना है। 5 जून हम बच्चों के बीच में मनाते हैं, तो बहुत खुशनुमा माहौल है, हमारे साथी बोलते हैं बहुत सारी चीजों पर, इकोलॉजी पर, गांव के बच्चे अपने दुख दर्द बताते हैं, वो गांव के बताते हैं कि जंगलों में माइग्रेशन किस तरीके का हो रहा है, इनवेसिव स्पीसीज कैसे फैल रही हैं, और जो वाइल्ड लाइफ ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट कैसे हो रही है वगैरह वगैरह शेयर वो करते थे, और बहुत अच्छा कार्यक्रम वहाँ का हुआ। और ये बहुत तरीके की एग्रीकल्चरल डाइवर्सिटी के नमूने हमें दिखते थे कि कितने तरीके के धान, कितने तरीके की दालें, कितने तरीके की तिलहन वहां दिखाई देते हैं, सब्जियों के प्रकार वहां दिखाई देते हैं, तो सूखने के लिए रख लें। बल्कि एक बड़ा मजेदार किस्सा हुआ था पिछली वाली यात्रा में, ऐसे ही सुखाने के लिए अनाज रखा था और उसके बगल में एक बंदूक रखी हुई थी, हमने कहा ये बंदूक क्यों रखी है, उन्होंने कहा अरे वो दादाजी World War I में लड़े थे और इनाम में मिली ये बंदूक ले आए घर। हमने कहा ये सुखा क्यों रहे हो, तो लोहा है, उन्होंने कहा नहीं ये इसलिए रखी है कि इसको देख के चिड़िया नहीं आती। तो ये एक नई किस्म की चीज बनी, तो इससे ये लगता है कि चिड़िया जानने लगी थी कि बंदूक से उनको मारा जाता है, शिकार किया जाता है, तभी तो चिड़िया की मेमोरी में आया होगा ना, अब कैसे आया होगा ये आप लोगों के अध्ययन का विषय है। तो वो कहते थे कि अनाज जब रखते हैं हम तो जंगल को चले जाते हैं, बंदूक वहां पर रख देते हैं, चिड़िया बिल्कुल नहीं आती, और ऐसा बंदरों के बारे में भी कुछ लोगों ने कहा है। ये काफल है, बहुत वहां का मशहूर फल है, बहुत ही रसीला फल होता है, ये स्वागत में एनवायरमेंट डे के दिन हमारे लिए लाए, ये इस महिला के लिए भी कोई टेक्नोलॉजी नहीं है, ये पुराने जो ये रिंगाल की जो हिमालयन बंबू होता है उसकी खपच्चियों से वह जो ये टफ किस्म का जौ है उसके बेल को काट रही है, तो उसको काटने का कोई तरीका नहीं है। तो जैसे कोई ऐसी टेक्नोलॉजी आ सकती है जो इनकी हार्वेस्टिंग और उसमें जो है मदद करे, वो हमारे पास नहीं। पूरी फ्लड आई है 2013 में, जो पिंडर नदी का पूरा पुल बह गया, लोहे का आयरन ब्रिज बह गया है, और लोगों ने इस तरीके से मेकशिफ्ट पुल बनाया, देख रहे हैं इस लकड़ी में जा रहा है, फिर उस लकड़ी में जा रहा है, फिर वहां जा रहा है, आगे जाके फिर ऐसा पुल बनाया है, ये हमारे साथी डरे डरे कदम रख रहे हैं इसमें जा रहे हैं, नीचे वायलेंट आपकी वो है। बल्कि बहुत सारे आपस में मजाक करते थे कि जब तुम पुल पार कर रहे थे तो तुम्हारी आंखों में मृत्यु झांक रही थी, एक इसको सुना रहा था हमारे एक साथी को। ये जो इसमें आगे जो साथी दिखाई दे रहे हैं, ये पूरा नाम भूल रहा हूं, ये पूरा करीबन पिछले 25 साल स्कॉटलैंड में रह के आए हैं और अपनी मां की सेवा के लिए यहां आए हैं, हमारे साथ पूरे दिन, पूरे 45 दिन यात्रा में रहे, और बहुत अच्छी अंग्रेजी बोलते हैं, मैनेजमेंट के बहुत अच्छे गुरु हैं, और बंबई में भी बीच बीच में रहते हैं। ये जहां पर ये पुल बहा है वहां पर इतना बड़ा लैंडस्लाइड है, पूरा पहाड़ नीचे को आ रहा है,
तो हिमालय के बारे में ये बड़ा मुश्किल है कि कब कहां पर लैंडस्लाइड आ जाए, और उसके टेक्टोनिक कारण, जियोलॉजिकल कारण हो सकते हैं कभी कभी. कभी कभी ये हो सकता है कि वो जो डायनामाइटिंग है उसके द्वारा जो दरारें आई उनको किसी फिर अर्थक्वेक ने एकदम से एक्सेलरेट कर दिया हो. अंदाज भी नहीं आता है कि कोई ट्रेजेडी किस किस तरीके से, किन किन कारणों से होती है. बहुत सारे विजिबल कारण होते हैं, बहुत सारे विजिबल कारण नहीं हो पाते हैं. आगे बढ़ते हैं, फिर प्यारे बच्चे यहां मिलते हैं. अब इसमें यह है कि इधर के जो बच्चे हैं ये पब्लिक स्कूल के बच्चे हैं, उधर के स्कूल बच्चे जो हैं वो सरकारी स्कूल के बच्चे हैं, लेकिन एक ही दुकान में चने खाने के लिए आते हैं वो. और इसमें जरा सी फीस ज्यादा है, वहां फीस पूरी तरीके से माफ है. ये एक घर में हम जाते हैं तो आईटीबीपी के एक डिप्टी कमांडेंट हैं, वो अपने घर हमें नाश्ता के लिए ले गए, उनका घर है. उन्होंने कहा था कि देहरादून में जमीन तो मैंने ली है लेकिन मुझे देहरादून पसंद नहीं है, मैं अपने गांव ही में पसंद करता हूं. तो इनके गांव के लिए पैदल चलना पड़ता है आज भी. तो बहुत अच्छा लगा हम लोगों को. आगे बढ़ते हैं तो ये उनके परिवार हैं. देखिए गुलाब क्या खिला हुआ है, बहुत बड़ा, और पानी का स्प्रिंग है इनके पास, धारा है उससे पानी भर रहे हैं, और बहुत संपन्न है. वो कह रहे थे कि वहाँ ये लहसुन की बहुत अच्छी फसल होती है उनके यहाँ, और बहुत अच्छी कॉस्ट इसकी मिलती है, और दूसरी ओर जंगल भी आपको देता है. ये एक फर्न फैमिली का है, इसको लिंगॉन बोलते हैं, बहुत अच्छी सब्जी बनती है. आप सिक्किम जो जाएंगे, भूटान जो जाएंगे, नॉर्थ ईस्ट में जाएंगे, वन ऑफ द मेजर आइटम्स जिसका आप सूप से लेके, अचार से लेके कुछ भी बना सकते हैं, सब्जी से लेके. तो ये यानी कि जो आप एग्रीकल्चरली जो खेत से करते हैं वो, और जो जंगल आपको देता है, जो आपके चारों ओर का जो मिल्यू है, वाइल्ड मिल्यू है, वो जो आपको देता है. ये जब हम जाते हैं, ये वो लड़की हैं जो 94 में रो रही थी कि कक्षा 5 के बाद हमको आगे नहीं पढ़ने दिया गया. इस बार यहाँ 8 तक खुल गया है, तो कह रही थी कि 8 तक तो हम पढ़ गए, अब 8 के बाद 9 में नहीं जाने दे रहे, भाई को वहां भेज दिया नीचे बागेश्वर, हमको नहीं भेज रहे. लेकिन हो सकता है समय में चेंज होगा. ये वो दीदी है जिसने रात को हमको खिलाया और दूसरे दिन सवेरे नाश्ता कराया. रास्ते के लिए दो दो रोटियां बांधी, मडुवे की मोटी, उनमें एक एक गुड़ का डला रखा, और उसके बाद हमको विदा किया. बहुत बार हम लोग गांव में ही देखते थे कि कोई बहन, कोई दीदी, कोई माँ हमारे जाने के बाद हमें रोते हुए दिखाई देती थी, और उनको हमें विदा करने में लगभग उसी तरीके का अनुभव होता था जैसे वो अपने बच्चों को विदा करते हैं. तो ये एक अनदर काइंड ऑफ फीलिंग थी जो हम अर्बन सेटिंग से गए थे ना, जहाँ इमोशंस के लिए, ह्यूमन रिलेशंस के लिए इस तरह का स्पेस नहीं है हमारी साइकी में, तो उन लोगों को अनोखा लगता था. मैंने हमारे बहुत सारे साथी जो रेस्ट ऑफ द कंट्री से आए थे उनको भी बहुत बार रोते हुए देखा, और बहुत इमोशनल होते हुए देखा. ऊपर पहाड़ के डांडे में पहुंच के एक दिल्ली एडमिनिस्ट्रेशन के स्कूल के टीचर हैं, वो पहाड़ के ऊपर बुगाल में पहुंचने के बाद दहाड़ दहाड़ के रोने लगे, क्या मुझे माँ की याद आ रही है. मैंने कहा तुम्हारे आते समय वो भी रो रही थी. तो एक अलग किस्म का अनुभव ये है, एक जो ह्यूमन रिलेशंस के भीतरी हिस्सों में झांकने का जैसा है. नॉर्मली हम इस तरीके के इमोशंस आजकल बनाए रखना, बचाए रखना बहुत मुश्किल हो गया है, लेकिन वो गांव में मिलते हैं. आगे बढ़ते हैं तो ये इसी बुग्याल में यहाँ पर ही उन्होंने रोना शुरू किया था. इसमें जीबी पंत इंस्टीट्यूट इलाहाबाद के एक प्रोफेसर भी हैं जो बहुत सिगरेट पीते हैं. पूरा ग्रुप उनको हड़का रहा है कि भाई ये क्या बात हुई, इतनी अच्छी जगह पर जहाँ इतनी ऑक्सीजन है वहाँ आप बीड़ी सिगरेट जला रहे हो. फिर उन्होंने सिगरेट छोड़ दी. अगली यात्रा में वो नहीं आ पाए, डर गए वो. लेकिन उस बार करीबन 15-20 दिन रहे वो हमारे यहाँ. इकोनॉमिस्ट हैं, लेकिन उनको भी ये लगा कि इतनी सामग्री के साथ मैं एज ए स्कॉलर डील नहीं कर सकता हूँ. उन्होंने कहा था ना कि मैं 15-20 गांव का तो कर सकता हूँ, ये 350 गांवों को डील करना मेरे बस का नहीं है. ये नीचे एक बुग्याली दिखाई दे रहा है और रास्ता है वो पुराना. आगे बढ़ते हैं, अब हम चमोली जिले में आ गए हैं बागेश्वर जिले से, और एक बुग्याल को पार करके हम नीचे आ गए हैं. और ये बहुत अच्छी लहलहाती गेहूं की फसल हो रही है. यही मौसम है लगभग मई के महीने में, और मई के बाद जून के महीने में हम लोग यहाँ पहुँच रहे हैं. बहुत अच्छे खेत हैं, और पीछे वो पहाड़ आपको दिखाई दे रहे हैं. आगे बढ़ते हैं तो उसके बाद हम ये आ गए, ये आली बुग्याल में आ गए. ये बहुत ही खूबसूरत बुग्याल है. इन कुछ इलाकों में ज़्यादा इंक्रोचमेंट नहीं हुआ है. आप देखेंगे कि इन दो फोटो के बीच का जो अंतराल है वो 20 ईयर्स का है. ये 1984 का फोटोग्राफ है, ये 2004 का फोटोग्राफ है. ये आली बुग्याल है, बेदिनी के बगल में, रूपकुंड के रास्ते में. आप देखेंगे कि इवन ये स्पॉट भी वैसा ही है, ये स्पॉट भी वैसा ही है. ये स्पॉट देखिए, ये स्पॉट भी वैसा ही है. ट्री लाइन देखिए. इसमें कोई बड़ा चीज नहीं आया, जानवर आते हैं. और अनेक बार ये गलतफहमी हमारे यहाँ होती है कि जानवर बुग्यालों में जाते हैं तो नष्ट हो जाता है, फलाना हो जाता है. नहीं, वहाँ की ग्रास जो है इट इज मिंट फॉर द वाइल्ड लाइफ, उनको खाने दीजिए. तो ये ठीक है. इंक्रोचमेंट तब होता है जब उसको खोदने लगते हैं आप, कोई टेंट लगाने लगते हैं, कोई अगले में आपको मैं दिखाऊंगा, तब होता है डैमेज. ये वहाँ की लड़कियाँ कुछ कलेक्ट करने के लिए जा रही हैं, जो बांझ का, ओक के जो वो छिक्कल लगते हैं ओक के, उनमें पेड़ों में उनको कलेक्ट कर रही हैं, जिनका दवाओं के लिए इस्तेमाल होता है और चीज़ों के लिए. अब ये है इंक्रोचमेंट. आपने बुग्यालों में इस तरीके के सीमेंट के स्ट्रक्चर बना दिए. आपको
पीछे ये दिखाई दे रहा है, ये नंदा घुंटी है और ये त्रिशूल है. ये दो बहुत ही मेजर माउंटेन्स हैं विथ लॉट ऑफ माइथोलॉजी रिलेटेड विद. नंदा देवी की राजजात इसी मार्ग से जाती है. तो यहाँ आपने इतना बड़ा स्ट्रक्चर बना दिया ये सीमेंट का, जबकि ये मड का था पहले, उसी का बनना भी चाहिए था. ये इतना भद्दा बना दिया. अभी और देखिए आप, भद्देपन की पराकाष्ठा ये है कि वन विभाग ने तारबाड़ भी लगा दिया बुग्याल के भीतर. पता नहीं किससे आप तारबाड़ लगा रहे हो, और ऊपर से दो हट भी बना दिए. और अंग्रेजों ने यहाँ स्कीइंग की. जो ब्रिटिश टीसी गढ़वाल का, ब्रिटिश गढ़वाल का जो डिप्टी कमिश्नर था, उसने बकायदा यहाँ पर स्कीइंग के लिए अपना एक हट बनाया था, और हमने बीचों बीच बना दिया. और ये नीचे किसी ने लोहे का एक स्टेज बना दिया. मतलब आप कहीं भी घुसे जा रहे हो और अपने मनमानी कर रहे हो. कोई आपका उसमें तमीज, कोई सेंस, कोई कुछ भी नहीं है. तो आप नेचर को डिफेस करने में लगे हो. और नए राज्य के बाद भी हमने कुछ सीखा नहीं, और ये सब चीज़ें रिपीट हो रही हैं, और वो और ज़्यादा बलगर तरीके से हो रही हैं. पहले हम दोष देते थे कि यूपी वाले कर रहे हैं, अब हम खुद ही कर रहे हैं, तो इसलिए अपराध माफ. इवन ये एक टूरिज्म कंपनी को आपने अलाउ कर दिया है कि भुगाल के भीतर आप इस तरीके के बनाओ, जबकि हाईकोर्ट की एक पूरी की पूरी निर्णय है, जस्टिस धवन का निर्णय है कि बुग्यालों के भीतर किसी भी तरीके का इंक्रोचमेंट नहीं होना चाहिए. सरकार ने नियम बनाया, तो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया से आदेश आए, और जो ग्रीन ट्रिब्यूनल है उसकी ओर से आदेश आए, उसके बावजूद भी आपने एक ट्रेवल कंपनी को दे दिया. और ट्रेवल कंपनी ने यहां पर एक हेलीपैड जैसा स्ट्रक्चर भी बना दिया है, एक बड़ा टेंट लगाने के लिए, और पूरा देखिए आप इनकूच किया है, जबकि इसको ट्री लाइन से नीचे अपने सेटलमेंट करने चाहिए थे. लेकिन कोई इस तरीके का मॉनिटरिंग वगैरह वगैरह स्टेट की ओर से नहीं है, और ये इतना दूर है कि कम्युनिटी हर बार मॉनिटरिंग कर नहीं पाती है. आगे बढ़ते हैं. ये प्यारे बच्चे हैं जो जाते हुए आपको नमस्ते बोल रहे हैं, और आगे जाते हैं. ह्यूज लैंडस्लाइड है, 2013 का लैंडस्लाइड है. इसके बारे में जिलाधिकारी को, कमिश्नर को, हमारे किसी नेता को, एमएलए को पता नहीं था. और हम भी जब वहां पहुंचे तभी पता चला. उन्होंने कहा हमारे तो सब खेत चले गए, और दूसरे दिन पता चला कि ये कितना मेजर लैंडस्लाइड है. ये तो खैर उस गांव में वो महिला जौ और धान लेके आ रही है. वो जो अभी आपको लैंडस्लाइड दिखाया, वो मलवा यहां आया, यहां ये नंदाकिनी नदी आ रही है, और इधर से वो लैंडस्लाइड का मलवा आ रहा है. आप देख रहे हैं कि पुल के नीचे क्या बह रहा है, बताइए. मलवा पुल के नीचे नदी ने बहना बंद कर दिया, कि नदी यहां शिफ्ट हो गई, और इधर की नदी ने, जो इस तरफ से जो नदी आ रही है जो लैंडस्लाइड जोन से, वो इतना मलवा लाई कि इस नदी को चोक कर दिया. वो नदी उधर से काट के आ रही है, और पुल ऐसा है जिसके नीचे नदी नहीं बह रही. और ऐसे सिनारियो हर साल कहीं ना कहीं ये लोग करते हैं, और हमारी प्लानिंग की भी गड़बड़ी होती है, और हमारी उस अंडरस्टैंडिंग भी गड़बड़ी होती है कि किसी नदी पर पुल बनाने से पहले उसके कैचमेंट के मिजाज का एक अंदाज होना चाहिए आपको, ताकि जो फ्यूचर फ्लड हो सकता है उसका रूप कैसा हो वगैरह वगैरह. ये जंगल से जो आइटम है उनको लेके महिलाएं आ रही हैं. ये दो तरीके के कल्चर आपको पहाड़ों में देखेंगे, एक डाला कल्चर, एक डोका कल्चर. अगर आपको कम कम घास लानी हो तो डलिया को सिर में रखेंगी आधा किलोमीटर एक किलोमीटर से. इफ यू आर गोइंग मच फर्दर तो तब फिर सिर वाला नहीं चलेगा, तब पीठ वाला चलेगा, तब आप रक्षक की तरह बनाएंगे. ये पूरे नेपाल में, पूरे हिमालय में आपको ये पद्धतियां डाला और डोका, यानी कि अगर प्रीडोमिनेंटली एग्रेरियन एक्टिविटी है तो डाला होगा, अगर प्रीडोमिनेंटली पेस्टोरल एक्टिविटी है तो ये डोका होगा, पीठ में लगा के आप ले जाएंगे. ये आप विकास देखिए, वो एक पुराना पुल था वो यूं गिर गया, और नया पुल बनाया तो अब उसके लिए सड़क नहीं है, कहीं से जुड़ नहीं पा रही उससे सड़क, तो हम लोगों को इधर से क्रॉस करना पड़ा. ये रात को फिर वही होता है कि गांव के गीतों में शामिल होना पड़ता है. और ये एक सुंदर सा गांव है, अब हम नंदाकिनी के कैचमेंट में आ गए हैं चमोली जिले में. और इस गांव में स्लेट के छत देख सकते हैं, ये पुरानी वर्नाकुलर टेक्नोलॉजी वहां की है. जो भी अवेलेबल आपके यहां मटेरियल होगा उसी से आप दीवारों और पत्थर बनाएंगे. आगे बढ़ते हैं. तो ग्रुप हमारा विदा कर रहा है, तो हमारे सब साथी इसमें दिखाई दे रहे हैं बच्चों के साथ विदा करके. अब हम कर्जन रूट में आ गए हैं, यहां से हम कर्जन रूट में चलेंगे 3 या 4 दिन. आगे बढ़ते हैं. तो ये कर्जन के जमाने के लिए बनी हुई पुल है. ये बिरही नदी नीचे जाके होती है, ऊपर इसको वीर गंगा बोलते हैं. इसी में फ्लड आया था, इसी के फ्लड के कारण 1971 में अलकनंदा बहुत वायलेंट बनी थी. इसी के साथ जो मलबा गया था उसने अलकनंदा को रोक दिया था. उसके बाद अलकनंदा में जब फ्लड आई तो आपको पता होगा कि कितना डैमेज हुआ. कोई पुल नहीं बचा, करीबन 5 दर्जन लोग मारे गए, कोई बस वो जो किनारे बसें और ट्रक थे वो सब सबके सब बह गए. और जो ये मलवा गया वो हरिद्वार में जाके इतना ज्यादा था कि अपर गंजेज कैनाल को 12 किलोमीटर तक मलबे ने पाट दिया, जिसके मलबे को निकालने में 8 करोड़ रुपए लगे. ये भटजी की लेख है, एक बड़ा मशहूर चंडी प्रसाद भटजी का, जिसमें उन्होंने ये डिस्क्रिप्शन पूरा किया है. यानी कि एक इलाके को अगर इकोलॉजिकली आप
डैमेज करते हो और फिर नेचर की फ्यूरी उसमें ऐड हो जाती है, तो वो इतना डैमेज आपको करती है कि जो उस जंगल से आपको रॉयल्टी मिली थी उसके मुकाबले ज़्यादा पे आपने उस नहर के सिल्ट को निकालने में किया। तो ये पुराना ब्रिज है, अभी बना हुआ है, मेरे ख्याल में 1901 का ब्रिज है, और 1903 में लॉर्ड कर्जन ने इसको पार नहीं कर पाया क्योंकि लॉर्ड कर्जन वॉज नॉट एबल टू गो बियॉन्ड दिस पॉइंट। ये लॉर्ड कर्जन के लिए जो सड़क बनी थी वो ये रूट है जो पुराना दिख रहा है, ये जो नया नकली वो मोटर रोड बना रखी है वो किसी ठेकेदार ने बनाई और पैसे ले लिए उसने, लेकिन वो सड़क फिर बनी नहीं, डैमेज कर दिया, एक पास्टर को भी उसने गड़बड़ा दिया। ये कर्जन रोड का पुराना रूप दिखाई दे रहा है, ये नीचे भी रही गंगा जा रही है। ऊपर चलते हैं तो यहाँ से बहुत बढ़िया व्यू हिमालय का दिखता है, लेकिन इसमें जो डॉक्यूमेंटेशन के लिहाज से बड़ी इंपॉर्टेंट चीज़ है वो ये है जो मैं बताना चाहता हूँ। ये वो लैंडस्लाइड है जिस लैंडस्लाइड ने 1893 में नीचे जाके गौना ये बिरही नदी को रोक दिया था और गौना लेक बन गई थी, 6 किलोमीटर लार्जेस्ट लॉन्ग। अगर आप में से कोई जियोलॉजिस्ट है और आपने एक किताब पढ़ी है गैंसीर और हेम की, सेंट्रल हिमालया, पब्लिश फ्रॉम स्विट्जरलैंड इन 1939, उनकी एक दूसरी भी बड़ी इक्वली सेलिब्रेटेड किताब है थ्रोन ऑफ गॉड्स, जिसमें उन्होंने अपने ट्रेवल मेमोरीज लिखे, बहुत बड़े जियोलॉजिस्ट थे। अभी 101 साल की उम्र में गैंसीर की डेथ हुई है बर्न में, एंड ही प्रिजाइडेड ओवर हिज सेंटनरी सेलिब्रेशन, अपनी जन्म शताब्दी के समारोह को प्रिजाइड किया उन्होंने, देखिए कितनी बड़ी बात, और वो हिमालय में इतना ट्रेवल किया हुआ था। तो उसने, उसकी किताब में भी ये फोटो है, तो यहाँ से ये जो पहाड़ टूटा हुआ है ये नीचे जाके इसने बिरही नदी को रोक दिया और बिरही नदी में करीबन 6 किलोमीटर लंबी लेक बनी। वो लेक आधी तो अगले साल टूट गई लेकिन आधी बनी रही, और 71 में वो पूरी टूटी, और उसने टूटने के बाद नीचे अलकनंदा को रोका, फिर अलकनंदा में एक लेक बनी वो टूटी, और उसके बाद अलकनंदा की फ्लड आई। अलकनंदा की फ्लड हिस्टोरिकल है, जियोलॉजिस्ट के लिए भी, फ्लड एक्सपर्ट्स और कैलेमिटी एक्सपर्ट के लिए भी, और सोशल एक्टिविस्ट के लिए भी, क्योंकि चिपको आंदोलन को जो एक्सेलरेशन मिला वो अलकनंदा की फ्लड से बना, क्योंकि चिपको आंदोलन के लोग इस बात में कामयाब रहे कि जंगलों के कटने का इस फ्लड के साथ रिश्ता है। आगे बढ़ते हैं जल्दी जल्दी। अब गांव में इस दिन हमारा दूसरे किस्म का रूप हो गया है, हर परिवार में दो दो लोग खाने के लिए गए, तो इस परिवार में इस माता और बहू के बाद हम खाने को आए। देखिए चूल्हा जल रहा है, रोटी बन रही है, सब्जी बनी हुई है, उधर घी का कटोरा है, बड़ा बर्तन है, वो सबको हमें खिला रही है, सब अपने अपने यहाँ से खा के आ रहे हैं। बड़ा इनलाइटेंड गांव है, बड़ा रिमोट गांव है। अगले दिन सभा होती है, आप देखिए इतनी महिलाएं आई हुई हैं जबरदस्त तरीके से, बहुत बड़ी सभा हो रही है उनकी। वो महिलाएं कह रही हैं कि पुरुषों को मत बोलने देना, ये शराब पी के आते हैं। और इस गांव में हमने पहली बार ये देखा कि महिलाओं ने 2-3 शराबी पुरुषों को वहां डाल दिया जहां फालतू जानवरों को बांटते हैं गोश्त। और हमने कहा कि हमने कहा कुछ बदले तुम्हारे ये पुरुष लोग बदले, उन्होंने कहा अब हमसे डरते हैं। जो गांव की प्रधान है, इलेक्टेड प्रधान है, वो महिला है। और हम फिर गांव के बच्चों ने भी बताया कि जब से ये ग्राम प्रधान बनी है हमारे गांव के हाल अच्छे हो गए हैं, हमारे कम्युनिटी लाइफ ज़्यादा अच्छी हो गई है। जो मेल थे वो किसी पार्टी के होते थे और वो शहर जाके शराब पीते थे, सामान बेचने जाके उसके बदले में। तो ये गांव में भी इस तरीके के चेंज को, महिलाओं की पार्टिसिपेशन देखिए आप, बहुत बड़ी संख्या में, फोटो पूरा नहीं आ पाया। और उसमें वही हमारे अखिलेश जो हैं वो गाना लीड कर रहे हैं, हमारे सब साथी उधर से खड़े हैं, ये प्राइमरी स्कूल है। आगे बढ़ते हैं, फिर अब हम कुमारी पास की तरफ जा रहे हैं जो कर्जन के लिए जिसमें रूट बनी थी, बड़ा हाई माउंटेन है। तो उसमें ये 84 की एक फोटोग्राफ है, हम इस कैंप में उस छोटे से टेंट में इनके साथ रहे थे और हमें पता नहीं था उस बार, तो हमारे लिए पहली बार नया था 84 में, हमें हर चीज़ एक्सप्लोर करनी थी, लेकिन इस बार जो है हम पूरे इलाके के जानकार थे तो हम गए। तो हम ये कुमारी पास में, और बहुत सारे और नए लोग हमारे यहाँ आए। इसमें एक एविस्टर बैठे हुए हैं, मिस्टर चंदूला, जो 2000 मेरे ख्याल में 10 या 12 में एवरेस्ट चढ़ के आए थे, और वो दिखाई दे रहे हैं। इसमें एक ग्राम प्रधान दिखाई दे रही है, अखिलेश दिखाई दे रहे हैं, और बहुत सारे दिखाई दे रहे हैं, एक फोटोग्राफर दिखाई दे रहे हैं। तो फिर बीच बीच में 4-4, 5-5, 10-10 दिन के लिए तरह तरह के लोग आते थे और उनके अनुभव हमें मिलते थे और हमारे यात्रा के अनुभव उनको एक तरीके से मिलते थे। आगे बढ़ते हैं, ये 2004 में हम जब कुमारी पास को पार कर रहे थे उस समय का फोटोग्राफ है, ये 2014 में हम उसी कुमारी पास को पार कर रहे थे उस समय का है। इस समय जब हम गए तो ये पता नहीं था कि यारसा गुम्बा है कि नहीं, लेकिन इस बार यारसा गुम्बा के लिए वहाँ तहलका मचा हुआ था, हमसे पहले ही कितने लोग वहाँ यारसा गुम्बा को जमा करने के लिए उस इलाके के लोग आए हुए थे। आगे बढ़ते हैं, अब हम धौली वैली में आ गए, यानी कि जोशीमठ से आगे। आप देखिए पूरी धौली वैली नष्ट कर दी गई है, ये चिपको का रैणी गाँव यहीं, पूरी घाटी में इतनी एक्टिविटीज हो रही है, नदी टनल में डाली हुई है, धौली नदी कहाँ है कुछ अंदाज नहीं आ रहा है। इसमें यहाँ पर जरा सी दिख रही है, आपकी नज़र में आ रही होगी, यहाँ पर नदी दिख रही है, यहाँ से टनल में डाल दी है और ये पूरा अब इसमें कोई बैराज बन रहा है, फिर नदी यहाँ नीचे प्रकट होगी।
बहुत ही सेंसिटिव इलाका है और बहुत ही एक्टिव फॉल्ट्स वाला इलाका है, जियोलॉजिस्ट ने अपने अध्ययनों में बताया है। इससे भी आगे एक नया शब्द आया है जिसको कहते हैं, जिसको जियोलॉजिस्ट कहते हैं सेस्मिक गैप एरिया। हिमालय के वो इलाके जहां पिछले 100 साल से 80 साल से कोई मेजर अर्थक्वेक नहीं आया है उनको सेस्मिक गैप एरिया मानते हैं। हमारा उत्तराखंड और पश्चिमी नेपाल सबसे ज्यादा सेस्मिक गैप एरिया वाला है और उनमें कोई ना कोई 8 रिक्टर स्केल वाला भूकंप आना है ये कहते हैं। तो वहां आपने इतनी बड़ी एक्टिविटीज की और 2-3 बार नेचर ने उसका वो भी दे दिया है, लेकिन उसके बाद भी हमारे ये लोग मानने को नहीं है। इसमें बड़ी दुर्लभ फोटोग्राफ आपको मैं दिखा रहा हूं, यहां पर मैं जोड़ने में कामयाब हुआ। ये 84 की यात्रा का फोटोग्राफ है। हम चिपको के बड़े मशहूर गांव जहां महिलाओं ने अपने मेल्स की अनुपस्थित में अपने जंगलों को बचाने में कामयाबी प्राप्त की गौरा देवी की लीडरशिप में, ये वो रैणी गांव है और ये गौरा देवी हैं, इनको नमस्ते की जाए। अब दिवंगत हैं और उनका घर है वहां पर, हमारे सब साथी हैं, कमल जोशी दिखाई दे रहे हैं। उसी घर में हम उसके बाद आपके 94 में हैं, उसी घर में हम 2014 में। गौरा देवी नहीं है उस गांव में। उतना बड़ा जंगल बचाने वालों की जो नीचे की घाटी है पूरी की पूरी ले ली गई है। बगल में नंदा देवी नेशनल पार्क है, उसके अगल में जो है फूलों की घाटी नेशनल पार्क है, फिर भी आप इतना बड़ा इंक्रोच किए जा रहे हो। तो इवन जो इकोलॉजिकल सेंसिटिविटीज किसी सोसाइटी की होती है उनका भी किस तरीके से पराभव होता है, डिक्लाइन होता है, उसका भी नमूना हम एक तरीके से देखा। आप गौरा देवी जैसे फेनोमेनाज को कांस्टेंट समाज में कैसे बनाए रख सकेंगे ना, एक ये बड़ा क्रूशियल सवाल है। यानी कि हर बार समाज अपनी अलर्टनेस को दिखाता रहे उसमें मेरे ख्याल में कहीं ना कहीं हम फेल हो गए। वापस आते हैं तो ये ITBP के लोगों के साथ हमारी मीटिंग रखी गई तो हम उनको संबोधित कर रहे हैं। फिर हम ये JP के विनाश को देखने के लिए गए। JP का आप वो देख रहे हो ना बोर्ड, उसका टाइटल ही है नो ड्रीम्स टू वीक। बहुत बड़ा हाइडल प्रोजेक्ट था और कहता था कि हमारा पूरा सिस्टम इतना है कि अगर मलवा ज्यादा आएगा, बोल्डर्स आएंगे, हमें पता लग जाएगा, हम उसका मुख खोल देंगे। लेकिन ये देखते रह गए, पूरी की पूरी घाटी डैमेज हो गई। आप कुछ फोटो देख लीजिए, ये देखिए, ये विष्णु गंगा है जो बद्रीनाथ की ओर से आ रही है, कितना काट के ले गई है नदी, बिल्कुल सीढ़ियां उतरते हुए जा रही हैं। ये जहां पर से गोविंद घाट को यानी कि वैली ऑफ फ्लावर्स को जाते हैं और एट द सेम टाइम हेमकुंड साहिब को जाते हैं, वहां पूरी की पूरी घाटी तरह खत्म कर दी है, पूरा दोनों तरफ से लैंडस्लाइड है। उसी दिन इनको पता चला कि 7 मंजिली इमारतें वहां बनी हुई हैं जिसको किसी ने देखा ही नहीं। नैनीताल जैसी जगह में 2.5 मंजिली इमारत अलाउ है। यू कैन टेक योर हाउस ओनली टू द हाइट ऑफ 25 फीट। यहां जो है 8 मंजिली इमारतें बनी हुई। कैसे इतने फ्रेजाइल इलाके में, इतने सेंसिटिव इलाके में इतने बड़े स्ट्रक्चर, बद्रीनाथ में भी ऐसी, केदारनाथ में भी ऐसी बिल्डिंग बना दी गई हैं। तो ये 2013 ने बहुत सारा एक तरीके से रास्ता खोला समझने का, लेकिन हमारी जो सरकारें हैं उनमें से कोई समझ नहीं पाई। ये देखिए वही चिल्टे हैं, वो कहाँ कहाँ तक गई है, वहां तक जिसमें फ्लड आया तो वहां तक, जहां तक वो कटा हुआ दिख रहा है, जहां पर ये जो रॉक्स हैं चमक रही हैं वहां तक पानी का फ्लड लेवल था करके बता रहे थे। ये नीचे देखिए फ्लड डेबल वहां तक था और यहां वो शिल्ट छोड़ गया, जरा बेंच मिली तो नदी ने यहां शिल्ट छोड़ दी और वहां उतने ऊपर तक गए। और आगे फिर हम चमोली में आ जाते हैं। हम चिपको का जो मुख्य केंद्र है वहां पर हैं और ये चिपको के कार्यकर्ताओं के बीच उनके गांव में बात हो रही है। चंडी प्रसाद जी कहीं बाहर गए हुए। ये दसौली ग्राम स्वराज मंडल में है जो चिपको की एक तरीके से मदर इंस्टीट्यूशन कही जाती है। इसी छोटी सी जगह से वो विचार और वो पूरी प्रोटेस्ट की पूरी फिलोसॉफी डेवलप हुई जिसको हम लेटर ऑन चिपको आंदोलन के रूप में जानते हैं और जिसकी बहुत सारी टहनियां हैं। इसमें वो बहुत सारे लोग दिखाई दे रहे हैं। ये सिनसिनाटी यूनिवर्सिटी का वो स्कॉलर दिखाई दे रहा है जिसने ड्रमिंग पर, गढ़वाल की ड्रमिंग पर काम किया है। और ये डिफेंस अकाउंट से कोई व्यक्ति हैं रिटायर होकर, वो पूरे लगातार हमारे साथ यात्रा में, और बहुत सारे और लोग दिखाई दे रहे हैं। तरह तरह के लोग आते थे और उनके माध्यम से हम सबकी नॉलेज में इजाफा होता था, एनालिटिकल क्वालिटीज लोगों की बढ़ती थी, बच्चे बहुत सारे सवालों को लेके आते थे, गांव के लोग पूछते थे, तो बहुत सारे लोग उसमें इंगेज होते थे। आगे बढ़ते हैं। अब हम चमोली जिला खत्म हो रहा है, रुद्रप्रयाग जिला आ रहा है। तो रुद्रप्रयाग जिले के लोग जिन्होंने रुद्रप्रयाग से लेकर केदारनाथ तक की यात्रा की थी वो हमारे स्वागत में आए हैं। वो हर एक को मिठाई लगा रहे हैं, गढ़वाली वो काली टोपी पहना रहे हैं, पकौड़ी बना के लाए हुए हैं और ये हमारे साथी, और एक विशेषांक भी उन्होंने निकाला है पिछली यात्रा के कुछ अनुभवों को समेटने के बाद। ऐसा भी लोग करते थे, एक क्योंकि प्रबुद्ध लोग थे। तुंगनाथ जो हाईएस्ट केदार है वहां हमारे साथी गए हुए हैं और ये बहुत सारी मालाएं लेके आए थे और हमारे साथी बड़े हेजिटेंट थे कि ये तो विधायकों का सामान ले आए या हम नेताओं का सामान ले आए, ये माला कहां से ला रहे हो। लेकिन उन्होंने कहा, साहब कितनी मेहनत से हमारे महिला मंगल दल ने मालाएं बनाई हैं, आप कम से कम फोटो के लिए तो गले में डाल दो। तो यहां पर ये टोपियां और मालाएं पहन के सब पूरा ग्रुप हुआ और फोटो ली गई। इसमें जो एक महत्वपूर्ण व्यक्ति आपको दिखाई दे रही है, ये वहां की वो दीदी हैं जिन्होंने ये
रुद्रप्रयाग में और मंदाकिनी नदी में जो हाइडल प्रोजेक्ट हैं उनके खिलाफ सबसे बड़ा आंदोलन किया, बहुत बार जेल गई। ये काफली देवी दीदी ये दिखाई दे रही हैं, ये रमेश पहाड़ी चिपको के बहुत बड़े कार्यकर्ता हैं वो दिखाई दे रहे हैं, जिन्होंने एक पत्रिका का संपादन भी करते थे और पिछले 45 साल से चिपको की लहर को इन्होंने बनाए रखा हुआ। फिर हम नीचे आ गए हैं मंदाकिनी घाटी में। आपको पता होगा कि 2003 में जब फ्लड आई मंदाकिनी में तो कुछ गाँव पूरे के पूरे खत्म हो गए। ये किबाणा गाँव में के जितने मेल थे दे ऑल डाइट इन द फ्लड, कोई बचा नहीं, किसी की बॉडी नहीं मिली, किसी की लाश नहीं मिली। ये उनकी वीडियो है, जो वो सफेद दाढ़ी वाले व्यक्ति मैंने अभी दिखाए थे जोशी जी डिफेंस अकाउंट्स वाले, वो चुपचाप इनके बीच काम कर रहे हैं और इनको हैंडीक्राफ्ट सिखा रहे हैं ताकि ये अपनी इकोनॉमी सस्टेन कर सकें और अपने बच्चों को कर सकें। सरकार तो भूल गई, सरकार ने कोई व्हाइट पेपर भी नहीं निकाला कि आखिर कितने लोग मारे गए, कारण क्या थे। आपने देखा होगा कि IMD इज स्टिल नॉट एबल टू आंसर कि व्हाट रियली हैपन, क्योंकि 8 जून तक IMD यही कह रहा था ना कि 28 जून को उत्तराखंड में मानसून पहुंचेगा, लेकिन 16-17 को मानसून इतने वायलेंट तरीके से पहुंचा और उसके बाद फ्लड आ गया। और IMD के जो करंट साइंस के पेपर हैं वो भी हमले से लोगों को भी कन्विंस नहीं करते, साइंस वालों को तो और कन्विंस नहीं करेंगे, और ये भी नहीं मानते हैं कि हम नहीं ढूंढ पा रहे कुछ चीजें। ये भी होता है कि बहुत बार बहुत दिनों तक आप नहीं ढूंढ पाते। तो ये जो क्लाइमेटिक चेंज, जो वेदर का चेंज जो हो रहा है पैटर्न, उसको ठीक से समझना बड़ा मुश्किल हो रहा है। और IPCC की रिपोर्ट को पढ़ने से और कन्फ्यूजन होता है, क्योंकि वो बहुत सारे हिस्टोरिकल मटेरियल भी अपने रिपोर्ट में इस्तेमाल नहीं करता। आपको ख्याल होगा ना, जब IPCC ने ये कहा कि भाई 2035 मोस्ट ऑफ द ग्लेशियर्स जो है हिमालय के खत्म हो जाएंगे, जयराम रमेश एक बहुत ही पुराने किस्म का दरिद्र किस्म का अध्ययन हिमाचल के किसी ग्लेशियर पर क्या हुआ लेके आए कि नहीं नहीं ऐसा नहीं होगा, क्योंकि कोई डेफिनेटिव अध्ययन थे ही नहीं। और क्लाइमेट चेंज आप रातों रात अध्ययन नहीं कर सकते हो, यू नीड एटलीस्ट 4-5 विकेट्स, तब आपको कंपेटिटिव हो सकता है। और अलग अलग ग्लेशियर का अलग अलग बिहेवियर है, काराकोरम आर बिहेविंग ए बिट डिफरेंट फ्रॉम द हिमालयन ग्लेशियर्स जो नीचे के हैं, आदि आदि। तो फिलहाल ये जो विक्टिम थे उनके लिए रास्ता हमने नहीं निकाल पाए, और लेकिन कुछ सोशल वर्कर और कुछ इस तरीके के इंडिविजुअलों ने इस गाँव की इन सब विधवाओं को बिल्कुल एक नया जीवन दे दिया, ताकि ये अपने बच्चों को पढ़ा सकें और ताकि ये अपनी एक वैकल्पिक इकोनॉमी को बना सकें, डेवलप कर सकें। ये मंदाकिनी है जो केदारनाथ से आ रही है, देखिए फ्लड का लेवल, और ये पॉइंट दिखता ही नहीं था ये संगम जो है कभी भी, लेकिन इस बार जो है ये पूरा बहा के ले गई है तो दिखाई दिया। ऐसे हेलीकॉप्टर गिरे हुए वहां मिलते हैं, बुलडोजर उनको बहा के लाई नदी, कहीं कहीं वो बड़े बड़े जो मशीनें होती थी JBC मशीनें उनको बहाई, उनको बहते हुए तो कभी हम देखते नहीं थे, पहली बार देखा। फिर पुल पर अटक गई तो पुल को तोड़ के ले गई, ऐसे हेलीकॉप्टर भी गिरे हुए वहां बहुत जगह, 2-3 जगह हमें दिखाई दी। ये फ्लड का लेवल देखिए यहाँ पर जो मंदाकिनी आ रही है उसका है। और आगे जाते हैं तो ये जो बच्चे खोए हुए उनके पोस्टर लगे हुए हैं। केदारनाथ की जो क्षमता है वो तकरीबन 5-6-7 हजार से ज्यादा नहीं है, और 16 जून की रात को केदारनाथ में जो टिके हुए लोग थे उनकी संख्या थी 25,000 प्लस। केदारनाथ में बारिश बहुत कम जाती थी, आइदर हेल विल कम डाउन और स्नोफ्लेक्स विल कम। उस दिन केदारनाथ से ऊपर चोरवाड़ी ताल में भी बारिश हुई थी। मैंने पिछली बार आपको पूरा चोरवाड़ी ताल से लेके पिछले लेक्चर में बताया था, अभी मैं उसको रिपीट नहीं करना चाहता हूं, कि एक पानी में और बर्फ में फर्क क्या होता है। बर्फ की सबसे बड़ी विशेषता होती है वर्टिकलिटी, बर्फ ऊपर को खड़ी हो जाती है, जब मौसम आएगा तब पिघलेगी और जाएगी। पानी की फितरत यह होती है कि लोएस्ट पॉइंट ढूंढ के वो बहना चाहता है। तो जब ऊपर तक बर्फ के बदले पानी गिरना हुआ तो पुरानी बर्फ गल गई और नई बर्फ पड़ी नहीं तो पानी आ गया, और उसने जो चोरवाड़ी ताल पर प्रेशर पैदा किया, आर्टिफिशियल नेचुरल आर्टिफिशियल डैम था, एक तरीके से पक्का कुछ नहीं था, वो टूट के आया और उसने पूरा फ्लड कर दिया। फिर कैसे नीचे, मैंने बताया था रामबाड़ा में एक सिंगल ईंट भी नहीं बची, पूरी की पूरी सेटलमेंट को वॉश कर ले गया। तो जो लोग जो बच्चे खो गए थे उनके पोस्टर आज भी वहां लगे हुए हैं। अनेक लोग जो भागे केदारनाथ घाटी से दोनों पहाड़ों को भागने वाले लोगों को ये लगा कि हम ऊपर सुरक्षित होंगे, लेकिन ऊपर फिर वो ज्योग्राफिकल कारणों से क्लाइमेटिक कारणों से उनके मरे। आपको ख्याल होगा कि केदारनाथ में मरने वाले लोगों की संख्या जितनी थी वो तो कभी पता नहीं चलेगी, लेकिन 3 महीने बाद जो स्कल्स मिले, जो डेड बॉडीज मिली भागे हुए लोगों की, उनकी संख्या 250 थी, अराउंड 275। इतने लोग जो भागे अपनी जान को बचाने के लिए वो और कारणों से एक्सट्रीम कंडीशन में वो मारे गए, उनके कंकाल बाद में कलेक्ट किए गए, उनके DNA के नमूने कलेक्ट किए गए, आदि आदि। ऐसे पोस्टर पिछले साल तक भी वहां लगे हुए दिखते हैं। आगे बढ़ते हैं। ये एक बड़ी दुर्लभ फोटो मुझे 74 की मिली, जिसमें 74 में ये प्रताप शिखर, हरी जोशी, शमशेर बिष्ट वगैरह, ये मेरी भी फोटो दिखाई दे रही है। मेरी लंबाई तब भी थी ठीक ठाक,
और ये पिट्ठू हम ITBP से मांग के गए थे, तो उस समय का ये ब्लैक एंड व्हाइट फोटोग्राफ है टेकन फ्रॉम क्लिक थर्ड, अकफा का क्लिक थर्ड। आप हमारे नए लोगों ने देखा नहीं होगा लेकिन आपने शायद देखा हो, उसमें 8 रील आती थी और धोने उसको खींचने के बाद दोबारा लपेट करके रिमाइंड करके फोटोग्राफर के यहाँ धोने को देना होता था, फिर 2 दिन बाद वो धो के सुखाता था तब उसकी प्रिंट आउट निकालता था। दो जोड़ देते ऐसा नहीं था कि आपके टेलीफोन में भी डिजिटाइज कैमरा, तो ये उस समय की एक दुर्लभ फोटो मिल गई सौभाग्य से। आगे बढ़ते हैं, ये एक दूसरी नदी आ रही है उसी में मिलने के लिए मंदाकिनी में। अब हम केदारनाथ के रास्ते हमारे दूसरे साथी गए हैं, हम लोग आगे टिहरी जिले के लिए जा रहे हैं। हमारे 2 जिले बचते हैं, जल्दी जल्दी जरा करते हैं। ये त्रिजुगी नारायण का मंदिर है और मैं ये बताना चाहता हूं कि ये वो जगह है जहां शिव और पार्वती की शादी है, और आप में से आप लोग स्वतंत्र हैं, कोई यहां जाके अपनी शादी कर सकते हैं। बहुत सुंदर जगह है और बहुत भव्य मंदिर है, आर्किटेक्चरली बहुत मंदिर है, पोस्ट गुप्ता आर्किटेक्चर है, और इसमें स्टेच्यू जो इसमें एंटीक भी है वो बहुत भव्य है। और ये पुराना जो केदारनाथ से गंगोत्री वाला पिलग्रिम रूट था, दरअसल उस रूट की ये चट्टी हुआ करती थी, जो मैं आगे चट्टी का जिक्र कर रहा था, ये भी एक चट्टी थी। और यहां से हम आगे बढ़ते हैं, ये एक माता जी मिलती हैं जो मंदिर से आ रही हैं, उनके पुराना लबादा हुई गढ़वाली जो पहनावा है वो दिखाई दे रहा है। और जो एक चांदी की क्लिप जो है ये पैन हिमालयन है, ये बहुत जगह तिब्बत में भी हमें मिली, मैंने पिछली बार तिब्बत की मैंने फोटो दिखाई थी परसों तो उसमें थी, तो ये ट्रेडिशनल वे ऑफ कपड़ों का है। ये वो पुरानी चट्टियाँ थी, ये ऐसी चट्टियाँ थी जिनमें वो पिलग्रिम्स गंगोत्री से केदारनाथ आने वाले रुका करते थे। हम आगे बढ़ते हैं तो हम एक बहुत ही सुंदर बुग्याल में जा रहे हैं, पवाली कांठा, जो आधा रुद्रप्रयाग जिले में है आधा टिहरी जिले में है, और बहुत सुंदर ट्रैक है वो। कभी भी आप लोग भविष्य में जाएंगे तो वो फ्लोरल फोनल डाइवर्सिटी के लिहाज से भी बहुत बढ़िया है, और जो व्यूज हैं जो बहुत बड़े पैनोरमा आपको दिखते हैं, लैंडस्केप दिखता है, वो भी अद्भुत है। कभी जाएंगे तो इसमें जो नए फूल खिल रहे हैं वो हमें मिले। आगे बढ़ते हैं तो अभी बहुत जगह बर्फ थी, उस बर्फ के बीच से हम जा रहे हैं। रोडोडेंड्रोन है झुका हुआ, क्योंकि बर्फ उनको झुका देती है, जूनिपर भी इसी तरीके का होता है। और ये नए फूल जैसी बर्फ गली है तो पहली जनरेशन फूलों की आई है, 15-20 दिन में ये हप हो जाएगी तो फिर नया आ जाएगा, फिर 15 दिन बाद कोई और आ जाएगी। फूलों की घाटी में भी ये होता है, फूलों की घाटी वही नहीं है जो हेमकुंड साहब वाली में है, फूलों की दर्जनों घाटियां उत्तराखंड में है, और हर घाटी की अपनी ब्यूटी है, अपनी विशेषता है, अपनी टोपोग्राफी है, और इवन वैरायटी भी है। बहुत सारे फूल उनके कॉमन है, बहुत सारे फूल उनके कॉमन नहीं भी है। ये पवाली कांठा में हम लोग हैं, ये सुंदर घर जो दिखाई दे रहे हैं ये अपने गुजरों के घर हैं, और गुजरों का जो वर्णकुल आर्किटेक्चर है वो अद्भुत है, और उन्होंने 4 कमरे वाले घर बनाए हैं, और उन 4 कमरों के बीच में एक जगह जो है हाफ दीवार के ऊपर वो लैंप जलाते हैं ताकि 4 कमरों में रोशनी हो जाए। और हम वहां के पहाड़ियों ने गुजरों से हाउसिंग नहीं सीखी, हमने इतने खराब घर बनाए कि उसमें झुक करके जाना पड़ता है, और एक तरफ जानवर रहते हैं एक तरफ आदमी रहते हैं, और गुजरों ने अपने रहने के घर बहुत ही खूबसूरत बनाए हैं। और मुझे लगता है ये ट्रेडिशनल हाउसिंग हमारी हिमालय की रही होगी, जिनसे लॉरी बेकर भी एक जमाने में बहुत प्रभावित हुआ करते थे। तो ये पवाली कांठा में हम लोग हैं और रूट दिखाई दे रहा है, और आगे बढ़ते हैं, और उसके बाद हम पवाली कांठा के अगले पड़ाव में आते हैं। पीछे से हिमालय दिखाई देता है, जरा मौसम खुल गया उस दिन, हालांकि अब जून के एंड वाले हिस्से में हम लोग जा रहे हैं। ये 84 का चित्र है, इसमें राधा कुमार जो एक कश्मीर पर एक वो बना था ना, क्या एक ग्रुप बनाया था मनमोहन सरकार ने, आपको याद है, और टाइम्स ऑफ इंडिया के एडिटर उसके मुख्य थे, क्या ग्रुप था वो, हाँ भटगांवर, हाँ वो उस कुछ कश्मीर संबंधी कुछ क्या उस सम, हाँ तो उसकी जो मेंबर थी राधा कुमार, दैट टाइम शी वॉज स्टूडेंट इन JNU, वो आए मुकुल, दिल्ली यूनिवर्सिटी में पढ़ाते हैं मुकुल मांगलिक, ये सब उसमें 84 में आए हुए हैं। तो ए बनाया है, 3 बनाने के लिए हमारे पास अगला यात्री नहीं था तो कोई वहां पर नहीं था, लेकिन 2014 में इतने लोग थे कि ए बनाया है, फिर क्यू 3-4 ए अस्कोट आराकोट अभियान लिखना था, तो इस बार हमने इस तरीके से फिर लाठियों को रख करके 14 लिखा, क्योंकि बहुत तरीके के लोग होते थे, उनको है कि नहीं फोटोग्राफिकली भी जो है वो मेमोरी में रहना चाहिए, फिर हम मरमुरा जाएंगे लेकिन ये फोटो बची रहेंगी नए लोगों के लिए वगैरह वगैरह। तो हम ये पवाली कांठा में है, बहुत सुंदर जगह है, जो मंदाकिनी और आपकी जो उधर की दूसरी नदी है विलंगना, जो टिहरी में भागीरथी से मिलती है जहां पर डैम बनाया गया है, उनके बीच की। आगे बढ़ते हैं, ये फ्लड जो है 2013 में विलंगना में भी आया है तो उसका नमूना है। आगे बढ़ते हैं, ये लोगों ने जानवरों से बचने के लिए कैसे, ये जो महात्मा गांधी ग्रामीण रोजगार का पैसा है उसको लगा करके 6 फीट ऊंची दीवार बनाई,
तो ये कहते थे कि हमने जानवरों से अपने खेती को बचा लिया है। तो इनोवेटिव जहां भी लोग हैं वहां वो कोई ना कोई वैकल्पिक रास्ता अपनी सुरक्षा का, अपनी हिफाजत का निकाल लेते हैं, लेकिन जहां भगोड़े या इस तरीके के होते हैं तो फिर वहां फिर नहीं हो पाता है। इसलिए उन इलाकों में ये जो इन्वेसिव स्पीशीज की कॉन्फ्लिक्ट और ये क्या इंक्रोचमेंट और ये जो वाइल्ड लाइफ और ह्यूमन कॉन्फ्लिक्ट उन इलाकों में ज्यादा हो रही है जहां जहां गांव के भीतर इनोवेशन नहीं है। पहले गांव में कुत्ते होते थे वो भी मदद करते थे, सामूहिकता होती थी वो भी करते थे, अब वो धीरे धीरे कम हो गई है। फिलहाल ये इन्होंने दीवार बना के, बहुत रिमोट इलाका है, बहुत अच्छी दीवार चारों तरफ बनाई है। ये एक छोटा हाइडिल भी है, तो इसका अंदाज यह है कि नदी में भी ठीक ठाक पानी आ रहा है और हाइडिल का पानी भी इसमें जा रहा है। नहीं तो मेजर प्रोजेक्ट्स में क्या करते हैं कि मोर देन 80% रिवर इज एक्चुअली फ्लोइंग इन टू द टनल्स, और नदी में जो मिनिमम इन्वायरमेंटल फ्लो होना चाहिए वो होता ही नहीं है। मिनिमम इन्वायरमेंटल फ्लो के बारे में भी बहुत सारे विवाद है। हमारे बहुत सारे लोग मानते हैं कि 30 भी हो जाए तो गनीमत है। नॉर्मली कहते हैं कि हाफ ऑफ द लीन पीरियड में हाफ ऑफ द फ्लो ऑफ द लीन पीरियड फ्लो जो रिवर का है वह मिनिमम इन्वायरमेंटल फ्लो होना चाहिए। तो किसी भी नदी के साथ हमारा वो जो बिहेवियर है वो जो हम कानून में मानते भी हैं वो हम लागू नहीं कर पाते हैं। तो ज्यादातर नदियों में जो भी नदी की लाइफ है वो खत्म हो जाती है। जो घराट वगैरह हैं, जो मुर्दा घाट हैं, वो अभी अलग से आप देख रहे होंगे कि एक आंख तो उनकी अपनी जगह पर है, एक आंख बिल्कुल नीचे तक आ गई। एक भालू ने पंजा मारा और इनकी आंख खींच के नीचे ले आए। अस्पताल बहुत दूर था, गांव के लोगों ने ही किसी तरीके से बांध बूंद करके पूरे मांस को खींच करके ऊपर ले गए। हमारे एक साथी डर भी गए पहले इनको देख के, जब कहानी सुनी तो फिर वो बहुत उदास भी हो गए। लेकिन भालू के बारे में ये माना जाता है कि भालू मारता नहीं है, इसलिए भालू के पैसे नहीं मिल सकते। भालू के मारे के बाघ ने मारा होता तो आपको पैसे मिल जाते, वाइल्ड लाइफ एक्ट ऐसा कुछ। इस अब जाके उन्होंने चेंज किया है, तो फिर आंख की रोशनी तो नहीं लौटी उनकी, लेकिन डॉक्टर ने इतना ही किया कि जो मांस नीचे लोच के आया था उसको ऊपर ले गए। तो बहुत जगह डिफिकल्ट लाइफ है आपकी, जो एकदम फाइट होती है वाइल्ड लाइफ से उसमें बच नहीं पाते। बाघ तो आपको खा देता है, बच्चों को उठा ले जाता है या जानवरों को उठा ले जाता है। भालू आपको बिल्कुल घायल कर देता है, हैंडीकैप एक तरीके से बना देता है। उसी का ही नमूना है, ये 94 की फोटोग्राफ है। ये आप देख रहे हैं, ये माता अपनी बेटी के साथ बुग्याल में आई हुई है। इस बार जब हम गए तो बेटी की शादी हो गई है, तो देखा वही माता जी हैं वो सामने, देखिए। अब उनके हस्बैंड रिटायर होकर आ गए हैं। मैंने कहा अच्छा आप तो सयाजी आ गए। हाँ, उन्होंने कहा बेटी चली गई, अब ये आ गए हैं। लेकिन जानवरों को ले जाने का क्रम, ऊपर जाने का क्रम बना हुआ है। तो जो एक लाइफ की कंटिन्यूटी है वो किस तरीके से आप उसको देख सकते हैं हिमालय में, उसका एक नमूना ये है। फिर हम बूढ़ा केदार में आ गए। अभी आपने देखा कि शिव और पार्वती की शादी हुई थी, ये बूढ़ा केदार है। यहाँ एक गजब का आइडिया इवॉल्व हुआ कि अगर शिवजी कभी रिटायर होंगे तो ही विल कम हियर, इसलिए बूढ़ा केदार कहा गया। शिवजी की भी रिटायरमेंट की कल्पना की गई है। ये बूढ़ा केदार का बहुत बढ़िया सेटलमेंट है और यहाँ का टेंपल भी बहुत खूबसूरत है। देखिए भूकंप में पूरा गिर गया था और लोगों ने बिल्कुल ट्रेडिशनल तरीके से पत्थर का ही मंदिर यहाँ बना दिया। आगे जाते हैं हम, लोक विकास जीवन भारती बहुत अच्छी संस्था है जिसमें बहुत सारे लोगों ने काम किया है। वहां से फिर ये गाँव विक्टिम हुए थे 1991 के भूकंप के। हम लोग आगे, ये नई सड़क बनी है, देखिए पूरा जंगल इस तरीके से काटा है इन्होंने, पूरे पेड़ गिरा रखे हैं और इस तरीके से काट करके मलबा नीचे डाला है। और इस गांव में पहुंचते हैं तो इनके गांव में पुल नहीं है, बहुत सारे लोग बह गए हैं, तो वो अपनी व्यथा बता रहे हैं। वो स्वागत के लिए ढोल लेके आए हुए हैं, दर्जनों लोग आए हुए थे, लेकिन हम बारिश हो जाने से हम फंस गए, तो हम देर में आए। फिर उन्होंने, हमने कहा ढोल की जरूरत नहीं है, लेकिन फिर एक ने कहा कि नहीं मैं कुछ तो बजाता हूं, तो ये अपने ढोल में अपना जो मंगल गीत होता है वो गाते हैं। मंदिरों में भी ये लोग गाया करते हैं बहुत सारे, ये क्योंकि पिलग्रिम रूट है, सब्जियां बिकती हैं तो फ्रेश सब्जियां ये उगाते हैं। ये जंगल से लकड़ियां ला रही हैं अभी भी। ये एक 74 की पुरानी फोटो है जिसमें चिपको के बहुत बड़े गायक जो बीच में दिखाई दे रहे हैं आपको, चादर ओढ़े हुए, घनश्याम शैलानी, जिनके गीतों का बहुत सारा अनुवाद भी सुंदरलाल जी की किताबों में मिलेगा, राम की किताब में इनका वर्णन है। और बहुत बड़े फोक सिंगर थे और चिपको के गीतों को इन्होंने बहुत गाया उस जमाने में, उनसे मिले थे। ये 2014 का भागीरथी में देखिए कि कितना मलबे का लेवल आप देख सकते हैं भागीरथी में। ये 74 की एक और दुर्लभ फोटो है जिसमें बहुत सारे कार्यकर्ता हैं, कुंवर प्रसून भी दिखाई दे रहे हैं, शमशेर हैं, कमलाराम नोटियाल एक टिहरी के उत्तरकाशी के बहुत बड़े लड़ाकू थे, और एक भवानी भाई हैं जो सोशल एक्टिविस्ट थे, वो सब इस फोटो में दिखाई दे रहे हैं। आगे बढ़ते हैं तो ये उत्तरकाशी के पीछे का पहाड़ है जिसमें बहुत बड़ा लैंडस्लाइड है, अब वो सीमेंट से पाड़ दिया गया है। और आगे बढ़ते हैं तो ये अकेला बुद्धिस्ट विलेज है उत्तराखंड का, यहाँ डुंडा में। ये इन लोगों की शादी जो है किन्नौर में होती है और ये वहाँ के ऊपर के जो है जाट लोग कहलाते हैं जो बुद्धिस्ट ट्रेडिशन को है। नहीं तो उत्तराखंड में बुद्धिस्ट बेल्ट बिल्कुल मिसिंग है, पूरे हिमालय में हर जगह है, हमारे यहाँ नहीं है। हम सोचते थे कि ब्राह्मणिकल
इंक्रोचमेंट इतना ज़्यादा हुआ कि नहीं है, लेकिन यहाँ भी बुद्धिस्ट ट्रेडिशन है। आगे बढ़ते हैं, ये 84 में इस तरीके से हमारे स्वागत में नाच रहे हैं, और इस बार बूढ़े हो गए हैं, देखिए वो नीचे दिखाई दे रहे हैं अपनी पत्नी के साथ। ये एक मेले में हम लोग जा रहे हैं, ये एक वहाँ ट्रेडिशनल घर है उत्तरकाशी के, ये एक और घर है बहुत खूबसूरत, और ये एक और घर है चार मंजिला जो भूकंप के झटकों को भी बहुत अच्छी तरीके से सहता है। ये महेंद्र कुंवर जिन्होंने बहुत अच्छा काम वहाँ हार्क के माध्यम से किया है, वुमेन्स कोऑपरेटिव बनाई है, उनका नमूना है। ये एक मंदिर है वहाँ का जो लकड़ी और पाथर और पत्थर का बना हुआ है, और इसमें सबसे अच्छा ये लगा कि श्री चंद मिस्त्री का नाम भी लिखा हुआ है। ताजमहल में उसको बनाने वालों का नाम नहीं लिखा है, हम मुमताज महल और रुचि का नाम जानते हैं, यहाँ श्री चंद मिस्त्री का नाम देख के हम गदगद हो गए कि कितने लिबरल लोग रहे होंगे कि देवताओं का मंदिर बनाने के बाद उन्होंने मिस्त्री का नाम इसमें अलाउ किया है। फिर ये आगे बढ़ते हैं, जमुना में फ्लड है ये दिखाई दे रहा है। ये हमें दो हम फोटो बहुत बना के ले जाते हैं, लोगों को देते हैं कि 10 साल पहले ये फोटो आपकी खींची थी, तो ये अम्मा फोटो खींचती है और उतने में ही मुंह बंद कर देती है कि मेरे तो दांत चले गए, लेकिन वो जो दादाजी हैं वो कहते हैं कि लेकिन मेरी मूछें वैसी की वैसी। तो ये फोटो एक्सचेंज करना भी एक बहुत बड़ा काम होता था हमारा, बहुत खुश हो जाते थे। ये नए प्रधान बने हैं गाँव के, ये आप देख रहे हैं ये पुल में कोई नदी नहीं जा रही है, वो नदी तो उधर बहने लग गई है, ये रुपाई लग रही है। अब ये देखिए आप, ये अखिलेश गुम हो गया था तो कहां गया करके देखा तो अखिलेश वहां रुपाई लगा रहा है, देख रहे हैं। ये फिर उधर से हम जाते हैं, आगे जाते हैं, ये घर हैं उनके उत्तरकाशी के, ये गहने वहां के दिखाई दे रहे हैं। ये टॉन्स में भी फ्लड है और ये गुजरों के घर हैं। ये एक लड़की देखिए, एक आंख इसकी बहुत सुंदर अलग सी लगी हमें, वो हमें उस आंख का हमारे साथ ने क्लोजअप लिया। ये वहाँ के ट्रेडिशनल घर हैं और ये मंदिर है, ये टॉन्स का फ्लड है और ये हमारी यात्रा खत्म हो रही है। देख रहे हैं जीरो आराकोट जीरो है, हमारे साथी हैं। ये 2014 की फोटोग्राफ है, ये फिर पुरानी फोटो हैं, और हम फिर अपनी यात्रा को समाप्त करते हैं। ये हमारे गंगाराम हैं जो बहुत बड़े आर्किटेक्ट हैं, इन्होंने ये मंदिर को बनाया है, और इस तरह हमारी यात्रा खत्म होती है। थैंक यू। थैंक यू।